They say life will bring discomfort, and I discovered we all just suffer, cause no one feels that bad. And it comes from one another, we hurt each other just like a lover, and don't think twice about that. And I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah. And I wanna feel something, but all I feel is pain. I wanna make a change, but you either pick yourself up, or you let yourself down. Life will always be tough, so who the fuck are you now? Will you make it alone, or do you need someone else? I don't need anyone, I'll do it all by myself. Get torn apart, I start to feel my heart race faster, it's pumping hard. And all I want is to be something, that's why I just keep on running. Can't stop what you don't see coming, yeah, and you know I'm coming. How can I trust you if you don't trust me? I do what I do, cause it is just me. And nothing is new, no, I'm not lucky. I work my ass off, so I'll be some. You either pick yourself up, or you let yourself down. Life will always be tough, so who the fuck are you now? Will you make it alone, or do you need someone else? I don't need anyone, I'll do it all.
ओके सो वेलकम गाइस, वेलकम, आप सबका स्वागत है एक और नई फ्रेश ब्रांड न्यू लाइव स्ट्रीम में। वेलकम टू अनदर लाइव स्ट्रीम। वी आर बैक अगेन विद द कास्टिंग ऑफ वन शॉट चैंपियनशिप 6.0 के साथ हम वापस आ चुके हैं एंड आज है सेमीफाइनल्स का सेकंड डे एंड काफी कमाल यहां पे हमें कॉम्पिटिशन देखने को मिलने वाले हैं। कल के दिन पे भी हमें काफी खतरनाक कॉम्पिटिशन देखने को मिले थे एंड फर्नी पार्ट कल का अगर मैं आप लोगों को बताऊं तो टीम टीओडी के बंदे थे आई थिंक फ्रोस्ट, जिन्होंने थोड़े फ्लिक शॉट्स मारने के चक्कर में अपना किल गवा दिया था एंड उस वजह से टीओडी के प्लेयर्स वो हारे थे मैच एंड दैट वाज द फनी मोमेंट ऑफ प्रीवियस डे। लेकिन आज के दिन पे देखते हैं कि कौन सा हमें यहाँ पे फनी मोमेंट देखने को मिलता है एंड किस तरीके से यहाँ पे कॉम्पिटिशन चलते हैं आज के दिन पे, बिकॉज काफी कमाल टीम्स आई है, काफी हम बोल सकते हैं कि एक्सपीरियंस्ड प्लेयर्स भी आए हैं खेलने के लिए। दैट मीन्स सारी की सारी टीम्स को यहाँ पे काफी कमाल हम बोल सकते तरीके से कॉम्पिटिशन देखने को मिलेगा एज वेल एज किसी का भी सर्वाइव करना यहाँ पे इतना ईजी होने वाला नहीं है। अगर हम यहाँ पे बात करने जाए तो टीम BODO, देन ब्लर एक्स, UP50, LSM, एनिमी, देन उसके बाद में STA जैसी काफ़ी खतरनाक टीम्स आई है टूर्नामेंट खेलने के लिए, आज के मैचेस खेलने के लिए। सो स्टे ट्यून, कहीं मत जाइएगा एंड मेक श्योर टू लाइक एंड सब्सक्राइब। जिसने भी अभी तक लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब नहीं करा है फटाफट से कर दीजिए एंड फॉर दैट गाइस, जब तक सारे प्लेयर्स आते हैं यू गाइस एंजॉय द म्यूजिक एंड आई थिंक सारे प्लेयर्स आ चुके हैं, बस कुछ ही समय में मैच स्टार्ट हो जाएगा। टिल देन यू गाइस एंजॉय द म्यूजिक एंड आई विल बी राइट बैक जैसे ही मैच स्टार्ट होता है। थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। Things we keep inside, I know I'll be alright. I'll fight with will and time. Yeah, I won't lose mine. Up and every day told me a promise that I would make it one day as an artist. Music's the only thing keeping me honest. I know that I want it, I'm hoping I got it. Addicted to all this remotely melodic. See how some people become alcoholics. Addiction is real but mine isn't as toxic. Although sometimes I feel a little psychotic. I know that I got it in me. Can't stop what sent me to the top. Believe me, I'm not resisting. It's all beginning. I'm all but willing to break the ceiling. No, I take a chance and do it. Take a stance and prove it to yourself and prove it. Every day you're moving. Every day's a new one. Don't fear to lose one. Bounce back and move on. The things we keep inside, I know I'll be alright. I'll fight with will and time. I won't lose my. Some days are my worst days, but every day is a work day. I fell in love with the wordplay. If it's a dream, then you're never really working. Now the tides are turning, and as I keep on learning, I only do. ओके सो हियर वी गो, द मैच हैज बीन स्टार्टेड कम्प्लीटली। हम आ चुके हैं मैच की लॉबी में एंड अगर हम यहाँ पे बात करने जाए फटाफट से हमारे स्लॉट लिस्ट की, तो फिफ्थ स्लॉट पे हमें देखने को मिल रहे हैं ST8 के प्लेयर्स। सिक्स की बात करने जाए तो लाइव क्राफ्ट हमें देखने को मिल रही है। सेवन्थ की अगर बात करें तो ब्लर के प्लेयर्स हमें देखने को मिल रहे हैं, ब्लर एक्स, UP50। देन उसके बाद में एट्थ की बात करने जाए तो LSM हमें देखने को मिल रहे हैं। नाइन्थ की बात करें तो RIP की स्क्वाड हमें देखने को मिल रही है। टेंथ पे टीम KO हमें देखने को मिल रही है। इलेवंथ की बात करने जाए तो हमें देखने को मिल रहे हैं VSG के प्लेयर्स। 12 पे BODO, देन उसके बाद में 13 पे हमें देखने को मिल रहे हैं हमारे सेवन सिस्टर्स एग्जिम के प्लेयर्स। देन 14 पे बात करने जाए तो 14 पे हमें देखने को मिल रहे हैं ज़ेनो ऑफिशियल्स। देन 15th पे एनिमी ईस्पोर्ट्स। देन 16th राइजिंग फैल्कन। 17th टाउंडव। 18th 4ECX। 19th EPM। देन उसके बाद में 20th पे हमें देखने को मिल रहे हैं हमारे रूथलेस के प्लेयर्स। 22nd की बात करें तो इलाइट फोर्स हमें देखने को मिल रहे हैं। 23rd पे हरामी आई डोंट नो क्या नाम रखा है। देन 24th पे UDF। 25th पे लास्ट लेवल हमें देखने को मिल रहे हैं एंड इरेंगल का हमारा मैप है। एक तरीके से हम बोल सकते हैं कि सारी टीम्स का फेवरेट मैप है। सो देखते हैं क्या होता है एंड किस तरीके से यहाँ पे मैचेस जाते हैं। अगर हम यहाँ पे प्लेन पाथ की बात करने जाए तो प्लेन पाथ हमारा जा रहा है फ्रॉम सेवर्नी टिल नोवो रेपनॉय। ओके, मिल्टा पावर तक का हम रखते हैं, चलो तो मिल्टा पावर तक का हमारा प्लेन पाथ जा रहा है। एंड अगर हम यहाँ पे बात करने जाए तो काफ़ी टीमें हमें लैंड होती दिख सकती है इन यासना पोलियाना, स्टैलबर्ग, सेवर्नी एज वेल एज स्कूल अपार्टमेंट, रोजॉक,
फॉर्म मिल्टा, उसके बाद में प्रिजन, लिपोवका एंड मिल्टा पावर भी शायद से कोई ना कोई टीम जाना प्रेफर कर सकती है। लेकिन अगर हम अभी बात करने जाए तो फिलहाल के लिए हमें देखने को मिल रहे हैं हमारे टीम 22 के प्लेयर जो इस वक्त जा रहे हैं हमारे आई वुड से जॉर्जपुल सिटी के साइड में जाने की कोशिश कर रहे हैं। एज वेल एज उनके साथ में हमें टीम 18 की भी स्क्वाड देखने को मिल रही है जो है फिलहाल के लिए 4ECX की स्क्वाड। सो देखते हैं किस तरीके से यहाँ पे इन दोनों टीम्स के फाइट चलती है, कौन सी टीम यहाँ पे जीत पाती है। अगर हम यहाँ पे बात करने जाए तो हमें देखने को मिल रहे हैं टीम 17 के प्लेयर्स भी जो इस वक्त सेवन साइड पे अपनी लूट कंप्लीट कर रहे हैं। वी कैन सी सम अर्ली फाइट बिटवीन टीम 17 एज वेल एज टीम 14 रियली सून ओवर हियर। ज़ेनू के प्लेयर्स हमें देखने को मिल रहे हैं एज वेल एज अगर हम टीम 17 की बात करने जाए तो हमें देखने को मिल रहा है टांडव के प्लेयर्स। इन दोनों टीम्स की हमें काफी खतरनाक फाइट देखने को मिलने वाली है। लेकिन उससे पहले अगर हम बात करें जाए तो इधर हमारा गेम ग्लिच हो चुका है, जस्ट वेटिंग के हमारा गेम फिक्स हो जाए, जल्दी से चालू हो जाए, जस्ट वेटिंग फॉर दैट। देखते हैं क्या होता है यहाँ पे। एंड गाइस जिसने भी अभी तक लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं कराया, मेक श्योर टू लाइक एंड सब्सक्राइब अगर आप लोगों ने अभी तक नहीं कराया, एंड शेयर करना भी मत भूलिएगा, मेक श्योर टू शेयर ऑल्सो। ओके सो अगर हम यहाँ पे बात करते हैं तो ज़ेनू की स्क्वाड से हमें देखने को मिल रहा है रेज ओपी, देन इनसेन बेप हमें देखने को मिल रहा है, मोस्ट देन फ्यूरी आर द फोर प्लेयर स्टैंडिंग फ्रॉम ज़ेनू एट दिस मोमेंट। टीम 17 की बात करने जाए तो हमें देखने को मिल रहा है विजेता, देन खुशी, क्रेटोस एंड डेविल हमें देखने को मिल रहे हैं फ्रॉम स्लॉट 14। अगर हम बात करने जाए तो बे के पास में हमें फिलहाल के लिए एक ही हम देखने को मिल रही है विद 4x यहाँ पे स्टेबिलिटी कोशिश कर रहे हैं। देखते हैं उनके एक प्लेयर यहाँ पे नॉकआउट हो चुके हैं। अगर हम मोस्ट के पास जाते हैं तो मोस्ट अभी काफी डिफिकल्ट सिचुएशंस में फंस चुके हैं, उनको यहाँ से निकलना पड़ेगा, खुद को रिवाइव लेना पड़ेगा उनको, बट यहाँ पे उनके लिए काफी मुश्किल हो सकता है उनके टीम मेट्स के पास जाना। अगर हम विजेता की बात करने जाए तो विजेता अभी हमें देखने को मिल रहा है ग्रेनेड करने की यहाँ पे कोशिश कर रहे हैं, और अगर एक ग्रेनेड कनेक्ट होता है तो शायद से यहाँ पे फ्यूरी का पीक आउट भी निकाल सकते हैं वो अपनी टीम के लिए, काफी अच्छा ग्रेनेड था। लेकिन फ्यूरी को पता था कि वहां पे ग्रेनेड आने वाला है, इसलिए टाइम रहते फ्यूरी वहां से निकल गए एंड काफी अच्छा। यहाँ पे राइजन रेजन ओपी ने भी उनकी तरफ में फायर करा एंड विजेता इज ऑन 50 HP एट दिस मोमेंट। देखते हैं क्या करते हैं, किस तरीके से हमें उनकी यहाँ पे फाइट कंटिन्यू होते हुए दिखाई देती है। अगर हम अभी बात करें जाए तो खुशी हमें देखने को मिल रहे हैं फ्रॉम स्लॉट 17 एंड उनकी बात करें सो ही शी इज होल्डिंग हर प्लेसेस क्वाइट वेल एट दिस मोमेंट, घर के अंदर अपनी पोजीशन होल्ड कर रहे हैं। एंड अगर हम अभी बात करने जाए तो एज सच उनको कोई डरने की बात नहीं है क्योंकि एक पिक उन्होंने ऑलरेडी निकाल लिया है, मोस्ट कैन बी फिनिश्ड आउट इजीली वो फिनिश आउट यहाँ पे हो जाएंगे एंड तीन ही प्लेयर अब हमें यहाँ पे बचते हुए नजर आ रहे हैं टीम एक्सो के। देखते हैं क्या होता है, किस तरीके से यहाँ पे इन टीम्स की फाइट चलती है। ग्रेनेड करने की यहाँ पे कोशिश कर रहे फ्यूरी, अगर ये ग्रेनेड कनेक्ट होता है तो शायद से यहाँ पे विजेता नहीं तो डेविल का मेरे ख्याल से पीक आउट में निकालते हुए मुझे दिख सकते हैं। एलएफ की बात करें जाए तो एलएफ के प्लेयर हमें देखने को मिलेंगे जो डेफिनेटली यहाँ पे प्लेयर को नॉकआउट करेंगे, सो लेट्स क्विकली गो टू हिम, देखते हैं कि वो क्या कर रहे हैं, उनके पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं मैच को। एनिमी के प्लेयर भी हमें देखने को मिलेंगे, एनिमी की बात करने जाए सो लेट्स क्विकली फाइंड द अमाउंट के कौन से स्लॉट में हमें देखने को मिल रहा है। सो स्लॉट 15 के प्लेयर्स है एंड दे आर टेकिंग सम गुड फाइट अगेंस्ट टीम 23 एट दिस मोमेंट, एंड टीम 23 की बात करने जाए तो हमें देखने को मिल रहे हरे हमारे हम हरामी के प्लेयर्स हैं, हरामी के दो प्लेयर्स को यहाँ पे फिनिश आउट कर दिया गया है, ऐसे दो प्लेयर बचे हुए हैं जो है मूबा एज वेल एज रफ्तार। सो मूबा भी यहाँ पे नॉकआउट हो जाएंगे, रफ्तार इज द लास्ट प्लेयर स्टैंडिंग फ्रॉम हिज टीम एंड उनके लिए भी यहाँ पे थोड़ी मुसीबतें बढ़ चुकी है। ड्रोनियो की अगर मैं यहाँ पे बात करता हूँ तो यू कैन क्लियरली सी आउट के एनिमी के प्लेयर चारों तरफ हम बोल सकते हैं कि बिखरे हुए हैं, जोकर काफी क्लोज में आ चुके हैं रफ्तार के एंड किसी वक्त यहां पे जोकर एंड रफ्तार की हमें फाइट होती हुई दिख सकती है। रफ्तार ने यहां पे स्पॉट कराया जोकर को, जोकर की तरफ में फायर भी करेंगे उजी एंड उनको यहां पे 10 HP पे कर भी दिया है। जोकर थोड़ा सा पीछे आएंगे, होल्ड करेंगे अपनी पोजीशन, रफ्तार यहां से पीछे भागने की कोशिश करेंगे, देखते हैं क्या सक्सेसफुल हो पाते हैं यहां पे बचने के लिए या नहीं। अपने टीममेट को रिवाइव करने का तो वो यहाँ पे सोच भी नहीं सकते क्योंकि अगर उनको यहाँ पे रिवाइव करने जाते हैं तो ही विल बी फिनिश्ड आउट इजीली एंड अगर ये यहाँ पे फिनिश आउट हो जाते हैं तो पूरी की पूरी टीम पूरे मैच से फिनिश आउट हो जाएगी। देखते हैं क्या कैसे ये मैच कंटिन्यू कर पाते हैं। एनिमी जोकर की बात करने जाए तो वो उन्होंने अपने आप को यहाँ पे इजीली हील आउट कर लिया है, जोकर ने रफ्तार ने यहाँ पे खुद को पीछे फॉल बैक करवा लिया है एंड अपनी पोजीशन होल्ड करने की कोशिश कर रहे हैं, फ्री फायर दिया थोड़ी यूजी की मदद से, लेकिन अनफॉर्चुनेटली यहाँ पे किसी भी प्लेयर को नॉकआउट करते हुए हमें दिखाई नहीं देंगे। चारों प्लेयर एक साथ में घुस चुके हैं रफ्तार की तरफ में, रफ्तार अब धीमी पड़ती हुई हमें नजर आ रही है एंड रफ्तार विल बी फिनिश आउट, लेकिन अपने जाते जाते एक प्लेयर को जरूर से नॉकआउट करेंगे यहाँ पे, लेकिन इस नॉकआउट का कोई फायदा उनको मिलेगा नहीं बिकॉज पूरी की पूरी टीम यहाँ पे फिनिश आउट हो चुकी है एंड नॉक भी करा है। सो आई डोंट थिंक सो कि कोई प्लेयर कोई टीम उनके पास में है, सो इजिली एनिमी की स्क्वाड अपने प्लेयर को रिवाइव करके आगे का मैच अपनी कंटिन्यू करते हुए हमें दिख सकते हैं। अगर जोन की बात करें जाए तो जोन हमारे इस वक्त फॉर्म हो चुका है इन दी
एरियाज ऑफ वेस्टर्न साइड साउथ वेस्ट साइड में हमारा जोन इस समय फेवर करता हूँ हमें दिखाई दे रहा है, एज वेल एज फेरी पियर का एरिया रहेगा सेंटर में जहाँ पे हर एक टीम की नजर रहेगी, वहाँ पे जाने नमनी पोजिशन होल्ड करने की, देखते हैं कौन सी टीम वहाँ पे टाइम रहते जा पाती है। उससे पहले अगर हम बात करने जाए तो हमें देखने को मिल रहे हैं हमारे टीम रूथलेस के प्लेयर्स जिन्होंने अपनी पोजिशन होल्ड करके रखी है नियर द एरियाज ऑफ फार्म एंड उनके पास काफ़ी पास में हमें देखने को मिल रहे हैं हमारे ST8 के प्लेयर्स भी। सो वी कैन सी सम अर्ली फाइट बिटवीन टीम रूथलेस वर्सेज ST8 एंड देखते हैं कौन सी टीम इन दोनों में से जीत पाती है यहाँ पे। एंड गाइज आप जिस भी टीम को सपोर्ट कर रहे हो फटाफट से स्पैम कर दो यार, स्पैम रुकना नहीं चाहिए, प्लीज़ मेक श्योर टू स्पैम द नेम हैशटैग एंड अपनी टीम का नाम स्पैम करते जाओ जिन्होंने भी अभी तक नहीं करा है, जिस भी टीम को आप सपोर्ट कर रहे हो फटाफट से गाइज करते जाइए स्पैम। अगर हम यहाँ पे बात करने जाए तो हमें अभी तक फाइट होती दिख रही है इन दी एरियाज ऑफ सेवर्नी एंड सेवर्नी की बात करने जाए यहाँ से अगर मैं आप लोगों को ड्रोन व्यू दिखाता हूँ तो काफ़ी कमाल आप लोगों को मज़ा आ जाएगा ड्रोन व्यू देखने में, बिकॉज टीम 14 के प्लेयर्स ने थोड़ा यहाँ से फॉल बैक ले लिया है, एज वेल एज टीम 17 की बात करने जाए तो डेफिनेटली मैन एडवांटेज में इजिली पोजिशन करके भी फिनिश आउट कर सकते हैं टीम 14 को, लेकिन उन्हें भी पता है कि इतनी कोई आसान टीम है नहीं हमारी टीम जेनो एंड दैट्स वाई दे आर होल्डिंग देयर प्लेसेस। अभी तक उन्होंने अपनी प्लेसेस होल्ड करके रखी हैं एंड कोशिश कर रहे हैं कि जेनो के कोई ना कोई प्लेयर अपनी दूसरी गलती करे जिसका फ़ायदा यहाँ पे उठा सके हमारे टीम 17 के प्लेयर्स। देखते हैं किस तरीके से यहाँ पे अपना मैच इंप्लीमेंट कर पाते हैं एंड कौन सी टीम यहाँ पे फाइट जीतेगी। मैन एडवांटेज हमें डेफिनेटली यहाँ पे हमारी टीम टांडव के पास में देखने को मिल रहा है, बट टांडव के प्लेयर्स यहाँ पे अभी तक होल्ड करके रखे हैं, देखते हैं कब तक यहाँ पे होल्ड करते हैं, किस तरीके से हमें उन दोनों टीम्स की फाइट होती दिखाई देती है। फ्यूरी की तरफ में फायर आउट करते हमें नजर आ रहे हैं एंड फ्यूरी भी कुछ कम नहीं है अपनी पोजीशन फिलहाल के लिए होल्ड करके रखी है एंड बिल्कुल भी यहां से पीक देना नहीं चाहते। फ्यूरी के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम देखते हैं तो छत पे चढ़ के बैठे हैं, अच्छी पोजीशन है, थोड़ा हाइट एडवांटेज देने की भी यहाँ पे कोशिश करी है, बट ये हाइट एडवांटेज उनके डिसएडवांटेज में भी बदल सकती है अगर कोई टांडव का प्लेयर उनके पास आ जाता है फ्लैंक मार के तो वो ही कैन बी नॉक्ड आउट, बट फ्यूरी टाइम रहते चले जाएंगे पीछे की साइड में उतरेंगे डासिया लेके अपने टीममेट के साथ में फॉल बैक कर लेंगे एंड जोन के अंदर जाना उन्होंने सही समझा यहाँ पे, विच इज़ अ गुड डिसीजन ऑन माई साइड, दिस इज अ रियली गुड डिसीजन कि आप जोन के अंदर जाइए फाइट अवॉइड करें क्योंकि फर्स्ट ऑफ ऑल आपके पास में मैन डिसएडवांटेज है, आप क्लोज इन कर नहीं सकते एंड अगर आप लोग क्लोज इन भी करते हैं तो भी आप लोग फिनिश होने के चांसेस आपके ही ज़्यादा हो सकते हैं बिकॉज हर एक प्लेयर ने टांडव के हर एक प्लेयर ने अपनी अपनी पोजिशन कायम करके रखी थी होल्ड करके रखी थी जिसकी वजह से यहाँ पर फिनिश आउट भी हो सकते थे हमारे टीम जेनो के प्लेयर्स। टीम बीओडीओ के हमें काफ़ी सपोर्टर्स यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं एंड अगर हम टीम बीओडीओ के पास जाते हैं फटाफट से तो हमें स्लॉट नंबर 12 की टीम देखने को मिल रही है एंड उनके एक प्लेयर यहाँ पे फिनिश आउट हो चुके हैं जो हमारे दो केडी टीबीओ एंड उनकी बात करें तो वो उन्होंने अपना अर्ली पिक यहाँ पे दे दिया है लेकिन उनके टीममेट यहाँ पे कंटिन्यूसली मॉली करने का ट्राई कर रहे हैं अगेंस्ट टीम 7 प्लेयर जो होंगे हमारे ब्लर KSR होंगे हमारे जिनकी तरफ में मॉली कंटिन्यूसली यहाँ पे करी जा रही है लेकिन ब्लर ने यहाँ पे स्पॉट कर लिया है TD पावर को एंड TD पावर की तरफ में यहाँ पे फायर करते हुए भी हमें दिखाई दिए लेकिन अनफॉर्चुनेटली उनको यहाँ पे नॉकआउट नहीं कर पाएंगे, काफ़ी लो एचपी हुए थे फिलहाल लेकिन देन ऑल्सो उनको नॉकआउट कर नहीं पाएंगे यहाँ से। अगर हम यहाँ से ड्रोन व्यू की बात करते हैं तो यहाँ पे फायर करने की कोशिश कर रहे हैं टीम 7 के प्लेयर, अनफॉर्चुनेटली यहाँ पे टीम BODO के कैदी को यहाँ पे और नॉकआउट करते हुए हमें दिखाई नहीं देंगे। कैदी की बात करें तो आ चुके हैं क्लोज इन करने अगेंस्ट टीम 7 एंड उनके लिए यहाँ पे थोड़ी मुसीबतें बन सकती है बिकॉज ही इज द ओनली प्लेयर उनके टीम में से उनको सपोर्ट करने के लिए अभी तक नहीं आए हैं। तीनों प्लेयर अगर यहाँ पे चढ़ जाते हैं हमारे टीम BODO के कैदी के ऊपर तो ही मच बी फिनिश डाउट एंड उनके जस्ट ऊपर हमें नजर आ रहे हैं हमारे पावर एंड पावर की बात करें तो उनकी तरफ में ग्रेनेड आएगा, ऑलरेडी लो एचपी पे थे एंड कैसे तैसे बच के घर के अंदर आए एंड अपनी पोजीशन होने की कोशिश करी लेकिन अभी देखते हैं क्या कर पाते हैं। यहाँ पे स्पॉट जरूर से करा था यहाँ पे टीम 7 के पांडा को, उनकी तरफ में फायर भी करा, 40 एचपी पे उनको यहाँ पे छोड़ा है, लेट्स सी क्या कर पाते हैं अभी। पांडा के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम देखते हैं तो ही इज ऑन 50 एचपी, अपने आपको हील करने की कोशिश करेंगे लेकिन कहती थे यहाँ पे काफी कमाल नॉकआउट कर दिया है स्टोनी को एंड अब टीम BODO के प्लेयर को जो लास्ट प्लेयर एग्जिस्ट ही है उनको मौका मिल चुका है अपने टीममेट को सपोर्ट करने के लिए एंड आ चुके हैं कंप्लीटली एंड यहाँ पे हमें कुछ भी देखने को मिल सकता है, या तो टीम BODO जीतेगी या तो टीम ब्लर, देखते क्या हो पाता है यहाँ पे। टीम कैप्टन को यहाँ पे नॉकआउट कर दिया है हमारे पांडा ने एंड ऑन द स्पॉट फिनिश आउट भी कर देंगे।
पावर की बात की जाए तो पावर एंड एग्जिस्टिंग ऑफ द लास्ट टू प्लेयर स्टैंडिंग फ्रॉम बीओडीओ दिस मोमेंट ग्रेनेड करने की आप एक कोशिश करें हमारे पावर के पावर जो है टीम बीओडीओ के ग्रेनेड करेंगे। अगर एक ग्रेनेड कनेक्ट होता है तो यहाँ पे पीक निकाल सकते हैं। यस डेफिनेटली ग्रेनेड कनेक्ट होगा, यहाँ पे पीक और भी निकाल दिया है पांडा का एंड इट्स गोइंग टू बी अ 2v2 फाइट एंड यहाँ पे दो प्लेयर को नॉक करता है, वन प्लेयर यहाँ पे रिमेनिंग है हमारे ब्लर के एसआर। देखते हैं कि अपनी टीम के लिए यहाँ पे 1v2 कर पाते हैं या नहीं। काफी डिफिकल्ट सिचुएशन उनके लिए यहाँ पे बन चुकी है। अगर पावर की एंड एग्जिस्टिंग की बात करें तो 3v4 की सिचुएशन थी जिसको टीम बीओडीओ ने टोटली अपने फेवर में पलट दिया है अब, एंड अब उनको यहाँ पे फेवर मिल सकता है यहाँ पे लास्ट प्लेयर को फिनिश आउट करके अपने खाते में 4 किल टीम ब्लर का लेने के लिए। देखते हैं क्या कर पाते हैं यहाँ पे। ओमेगा में देखने को मिलेंगे, इनसेन के प्लेयर को यहाँ पे नॉकआउट करा है जो होंगे हमारे आई थिंक सो टीम आई डोंट नो कौन सी टीम के, ओके टीम जेनो के ही प्लेयर थे एंड उनके पास अगर हम जाते हैं तो टीम जेनो इज रिमेनिंग विद ओनली लास्ट टू प्लेयर्स एंड उन्होंने शायद से यहाँ पे फिनिश आउट कर दिया किसी न किसी स्क्वाड को, दैट्स व्हाई इज ऑन लो एचपी। देखते हैं क्या कर पाते हैं अभी यहाँ पे। अगर हम फटाफट से जाते हैं फिर से हमारे टीम बीओडीओ के पास में उनकी फाइट यहाँ पे कंटिन्यू होते हुए दिखाई देते हैं। देखते हैं हम तो अभी तक अपनी पोजीशन सोल्व करके रखी है एंड ब्लर के एसआर अब यहां से निकलने की कोशिश कर रहे हैं। लेट्स सी क्या होता है, किस तरीके से यहां पे अपने आगे की फाइट कंटिन्यू कर पाते बिकॉज लास्ट प्लेयर बचे अपनी टीम की तरफ से एंड उनके लिए काफी मुश्किल होगा यहां पे आगे सर्वाइव करना। देखते हैं हो पाते कर पाते यहां पे या कुछ नहीं अपनी टीम के लिए। एंड आफ्टर 11 मिनट्स अगर हम बात करें जैसे वी आर स्टिल रिमेनिंग विद 20 टीम्स एज वेल एज 66 प्लेयर्स आर स्टिल अलाइव इन द मैच, दैट शोज कि कितना खतरनाक हमें कंपटीशन देखने को मिल रहा है इस कस्टम्स में। सो मेक श्योर टू लाइक एंड सब्सक्राइब एंड अगर आप लोगों को भी ऐसा खेलना है तो नेक्स्ट टूर्नामेंट जब आएगा मेक श्योर कि आप लोग उसमें अपनी टीम का रजिस्ट्रेशन करिए एंड इन लोगों के साथ खेलिए एंड अपने आप को भी थोड़ा प्रिपेयर करके आइएगा क्योंकि काफी कमाल आप लोगों को कंपटीशन देखने को मिलने वाला है भाई। बहुत गाड़ियां निकली पास से, बहुत सारी बहुत निकली भाई बहुत सारी। अगर हम अभी बात करने जाए तो हमारा पूरा का पूरा सर्कल इस बार फेवर कर रहा है हमारे साउथ वेस्ट साइड को एंड ड्रॉप के पास अगर हम जाते हैं तो ड्रॉप हमें कम्प्लीटली पानी के अंदर दिखेगा लेकिन फिर भी अगर हम ड्रॉप की बात करें तो ड्रॉप में हमें देखने को मिल रही है AWM +20 एमओ लेवल 3 वेस्ट लेवल 3 एमओ लेवल 3 बैकपैक 8x स्कोप भी हमें देखने को मिल रहा है एंड AWM इज नॉट जस्ट अ गन इट इज एन रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड एक ऐसी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि कोई भी प्लेयर अगर इस गन को लेकर के तो उनके कंधों पे एक अलग सी रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाती है कि आपको अपनी टीम के लिए स्टार्टिंग पीक्स निकालने हैं एंड स्टार्टिंग पीक से मेरा मतलब है स्टार्टिंग नॉक्स जिसकी वजह से आपकी टीम के मेंबर्स आपके टीम के प्लेयर्स आगे क्लोज इन कर सके। अगर हम यहाँ पे बात करने जाए हमारे टीम 25 जो होंगे हमारे इस समय लास्ट लेवल के प्लेयर्स एंड उनकी बात करने जाए सो दे आर हैविंग सम गुड नंबर ऑफ गन्स ओवर हियर, काफी अच्छी गन्स है उनके पास में DPS वेल एज M4 भी हमें स्पॉट करा यहाँ पे हमारे टीम 19 के प्लेयर्स को एंड टीम 19 की बात करने जाए तो हमें EPM के प्लेयर्स देखने को मिल रहे हैं एंड EPM वर्सेस टीम लास्ट लेवल हमें किसी भी वक्त देखने को मिल सकता है यहाँ पे। EPM के पास अगर हम जाते हैं तो शुभम हमें देखने को मिल रहे हैं, समीन एज वेल एज अरबाज हमें देखने को मिल रहे हैं फ्रॉम स्लॉट 19। देखते हैं किस तरीके से अपनी यहाँ पे मैच कंटिन्यू होते करते हुए हमें दिखाई देते हैं। गाइस प्लीज मेक श्योर टू सब्सक्राइब, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब एज वेल एज स्पैम करना मत भूलिएगा, मेक श्योर टू स्पैम ऑल्सो। आप जिस भी टीम को सपोर्ट कर रहे हो फटाफट से स्पैम कर दो उसका नाम एंड मेक श्योर कि नेक्स्ट मैच में भी आप लोग स्पैम करिए क्योंकि अगर आप लोग स्पैम नहीं करेंगे तो आप लोगों की टीम को कॉन्फिडेंस नहीं मिलेगा अच्छा परफॉर्म करने का। मेक श्योर कि आप लोग फटाफट से स्पैम करते रहिए। अगर हम यहाँ पे बात करने जाते हैं तो फिलहाल के लिए हमें ऐसा सच कोई फाइट देखने को नहीं मिल रही है एंड अगर हम यहाँ पे बात करने जाते हैं हमारे टीम KO के प्लेयर्स की तो KO ने अपनी पोजीशंस काफी अच्छी है फिलहाल होल्ड करके रखी है, जोन के एजेस पे है, जोन के एजेस पे अपनी पोजीशन होल्ड करके रखी, एक तरीके से पैसिव खेलने की यहाँ पे कोशिश कर रहे हैं ताकि जितना हो सके अपनी टीम के लिए पोजीशन पॉइंट्स हासिल कर सके एंड अभी तक टॉप 19 टीम्स अभी भी अलाइव है मैच में, दैट मीन पोजीशन पॉइंट्स अभी भी मिलना किसी भी टीम को स्टार्ट नहीं हुआ है। इन टॉप 16 जैसे ही आपकी टीम टॉप 16 में आएगी आप लोगों को पोजीशन पॉइंट मिलना स्टार्ट होगा एंड सारी टीम उसी पल का इंतजार कर रही है कि जैसे ही वो पल आएगा हम लोग रश इन करेंगे ताकि थोड़े बहुत पोजीशन पॉइंट्स मिल जाए एज वेल एज स्किल पॉइंट्स, तो तब आपके पास आई थिंक थोड़े बहुत रहेंगे ही। अगर हम यहाँ पे बात करना चाहते हैं तो हमारा सेकंड सर्कल भी यहाँ पे आ चुका है, थर्ड सर्कल भी हमारा कुछ ही देर में यहाँ पे शिंक आउट होना स्टार्ट हो जाएगा एंड सर्कल की बात करने जाए तो कम्प्लीटली हमें फेवर करता हुआ दिखाई दे रहा है इन द एरियाज ऑफ प्रिज्मॉक एंड प्रिज्मॉक की बात करने जाए सो थर्ड सर्कल हमारे यहाँ पे आ चुका है एंड प्रिज्मॉक की बात करने जाए तो प्रिज्मॉक काफ़ी बड़ा एरिया है, काफ़ी टीम्स हमें यहाँ पे अपनी पोजिशन सोल्व करते हुए दिखाई दे सकती है जिसमें से पहली टीम रहेगी हमारी एनिमी एंड एनिमी की बात करने जाए सो दे आर स्टिल स्टैंडिंग विद 4 प्लेयर एज वेल एज अगर हम यहाँ पे बात करने जाए तो काफी एडवांटेज उनके पास में है, 4 किल ऑलरेडी उसके खाते में है
उन्होंने यहाँ पे स्पॉट कर लिया है हमारे टीम 13 को, जो होंगे हमारे इस समय सेवन सिस्टर्स के प्लेयर। देखते हैं क्या कर पाते हैं यहाँ पे, काफी कमाल हमें इन टीम के पास देखने को मिलने वाली है। जी शॉक को यहाँ, ओके जी शॉक यहाँ पे नॉकआउट कर देंगे, सिकोपी को ऑन द स्पॉट फिनिश आउट बी कर देंगे। एंड नाउ टीम एनिमी इज स्टैंडिंग विद ओनली लास्ट थ्री प्लेयर्स। एंड अगर हम यहाँ पे बात करते हैं तो सेवन सिस्टर्स ने यहाँ पे कंप्लीटली क्लोज इन कर दिया है। एंड सेवन सिस्टर के लेजेंड के बाद अगर हम जाते हैं तो रोटेशन देने की यहाँ पे कोशिश कर रहे हैं वो। WNL की बात करें तो उन्होंने यहाँ पे जोकर को नॉकआउट कर दिया है, एज वेल एज जी शॉक की बात करें तो जी शॉक भी यहाँ पे बिल्कुल नहीं कतरा रहे हैं। सेवन एस के एटम लेजेंड ने भी यहाँ पे एक प्लेयर को नॉकआउट कर दिया, ओमेगा भी हमें देखने को मिलेंगे। ही इज ऑन 50 एचपी, अपने आप को इजीली यहाँ पे हील आउट भी कर दिया है। एंड फिर से अगर हम यहाँ पे एनिमी के बाद जाते हैं तो एनिमी इज रिमेनिंग विद ओनली लास्ट टू प्लेयर्स। एंड उनके जस्ट पीछे हमें देखने को मिल रहे हैं हमारे टीम राइजिंग फाल्कन के प्लेयर्स। तो देखते हैं क्या कर पाते हैं अभी यहाँ पे। RF के प्लेयर्स की बात करने जाए तो दे आर रियली गुड गन्स एट दिस मोमेंट एंड दे आर टेकिंग फाइट अगेंस्ट टीम UDF। एंड UDF की बात करने जाए तो काफी कमाल स्क्वाड है, काफी खतरनाक यहाँ पे कंपटीशन भी देती है काफी टीम्स को। सो देखते हैं क्या कर पाते हैं, किस तरीके से यहाँ पे इन दोनों टीम के मैचेस चलते हैं। ओमेगा की बात करें जाए तो ओमेगा ध्रुव ने यहाँ पे नॉकआउट कर दिया है पावर गो। एंड उनके पास अगर हम जाते हैं सो लेट्स रियली फाइंड एम आउट कि कौन सी टीम में हमें देखने को मिल रहे हैं। एंड देखते हैं कि कैसे यहाँ पे फाइट ले रहे हैं। लेकिन उससे पहले अगर हम बात करें जाए तो TOD के एग्जिस्ट भी अपनी टीम से लास्ट प्लेयर बचे हुए हैं। ड्रॉप के पास अगर हम जाते हैं सो थर्ड एयर ड्रॉप हमारा यहाँ पे आ चुका है, जिसके अंदर हमें देखने को मिलेगी M249 विद 100 एमओ लेवल 3 वेस्ट लेवल और लेवल 3 हेलमेट एज वेल एज लेवल 3 बैकपैक भी हमें देखने को मिलेगा। एंड इट इज नॉट जस्ट गन, इट इज एंड 100 बुलेट्स ऑफ पोएट्री हम बोल सकते हैं कि पोएट्री है एक तरीके से कि आप लोग जितनी चलाइए खत्म ही नहीं होगी जब तक इसकी 100 बुलेट पूरी तरीके से आप किसी बंदे में ना ढूंढ दे। बात करने जाए तो इस वक्त हमें देखने को मिल रहे हैं RF के प्लेयर्स। एंड RF के दो प्लेयर यहाँ पे फिनिश आउट हो चुके हैं, एक प्लेयर यहाँ पे नॉक, एक प्लेयर यहाँ पे फिनिश आउट हो चुके हैं। एंड ब्लैक को यहाँ पे रिवाइव करने की कोशिश भी जा रही है, लेट्स सी क्या होता है, किस तरीके से यहाँ पे रिवाइव दे पाते हैं या नहीं। ग्रेनेड काफी अच्छा करा है यहाँ पे, के काफी अच्छा ग्रेनेड कर रहा था, फिर से यहाँ पे नॉकआउट कर दिया है ब्लैक को। बेचारे अभी अभी तो रिवाइव हुए थे, फिर से नॉकआउट कर दिया है। एंड लैंसर क्या ही कर रहे हो भाई, खतरनाक, क्या ही ग्रेनेड करे यहाँ पे। एक प्लेयर को दो बार नॉक कर दिया है, रिवाइव होने का चांसेस यहाँ पे दे ही नहीं ले। यहाँ पे आ चुके हमारे टीम 24 के प्लेयर। एंड नाउ ही इज ऑन 1 HP एंड चाइनीज में कुछ लिखा है मेरे को समझ नहीं आ रहा। उनको पीछे से नॉकआउट कर दिया जाएगा, ऑन द स्पॉट फिनिश आउट बी कर दिया जाएगा। नाउ टीम UDF इज ऑल्सो स्टैंडिंग विद लास्ट थ्री प्लेयर्स। देखते हैं क्या कर पाते हैं यहाँ पे। UDF के मोशी लीडर एज वेल एज लेंसर आर द थ्री प्लेयर स्टैंडिंग, द लास्ट थ्री प्लेयर स्टैंडिंग फ्रॉम टीम 24। एंड यहाँ पे लास्ट प्लेयर को स्पॉट करा है टीम RF के, उनको यहाँ पे फिनिश आउट कर दिया जाएगा। साइलेंस फिनिश आउट। एंड नाउ इट्स गोइंग टू बी अ फाइट बिटवीन टीम ENR वर्सेस टीम UDF। देखते हैं कौन सी टीम इन दोनों में से जीत पाती है। ओके टीम 8 के प्लेयर्स भी आ चुके हैं, क्या हो रहा है ये पूरी खिचड़ी बन चुकी है, मेरे को कुछ समझ नहीं आ रहा है। LSM नूब को यहाँ पे फिनिश आउट कर चुके हैं। पीयूष के पास अगर हम जाते हैं तो पीयूष एंड बीस कैंड इज गोइंग टू बी द लास्ट टू प्लेयर्स स्टैंडिंग फ्रॉम LSM एट दिस मोमेंट। एंड फिर से अगर हम ENR के पास जाते हैं तो ENR के प्लेयर्स काफी लो एचपी पे हमें देखने को मिल रहे हैं, अपनी पोजीशन फिलहाल के लिए होल्ड करने की कोशिश कर रहे हैं। लेंसर के पास अगर हम जाते हैं तो लेंसर द ग्रेनेडियर द ग्रेनेड मास्टर यहाँ पे ग्रेनेड करने की कोशिश कर रहे हैं, देखते हैं कि ये ग्रेनेड कनेक्ट कर पाते हैं या नहीं। काफी अच्छा ग्रेनेड था, डैमेज भी यहाँ पे दिया है, अनफॉर्चुनेटली ये ग्रेनेड कनेक्ट नहीं हो पाएगा, बट देन ऑल्सो वेरी गुड ट्राई फॉर हिम फ्रॉम हिम। लैंसर यहाँ पे फिनिश आउट करने की कोशिश कर रहे हैं, नॉक करने की आई थिंक कोशिश कर रहे हैं यहाँ पे जस्ट गिल को, देखते हैं कि यहाँ पे नॉक करते हुए हमें दिखाई देते हैं या नहीं। गिल अपने आप को बचाने के लिए फिलहाल के लिए तो स्मोक करने की कोशिश कर रहे हैं। एंड काफी अच्छी हम बोल सकते हैं कि कोशिश हमें इनकी तरफ से देखने को मिल रही है, प्रोन डाउन है स्मोक के अंदर। एंड काफी कमाल तरीके से हम बोल सकते हैं कि अपने आप को बचाने की जंग इनकी अभी तक जारी है। ओके UDF लीडर को यहाँ पे नॉकआउट कर दिया गया है, उनको किसने नॉकआउट करा भाई, ये क्या हो रहा है, कौन किसको नॉकआउट कर रहा है यार, कसम से क्या मैच आ रहा है। ओके तो नेट्स और AS ने यहाँ पे नॉकआउट कर दिया लीडर को विद हिज ग्रेनेड। एंड ग्रेनेड मास्टर तो कोई और ही बंदा फिर रहा है यहाँ पे, लैंसर को स्पॉट करा है, उनकी तरफ फायर भी करा है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली काफी गंदा स्प्रे हमें उनकी तरफ से देखने को मिला है AKM का। अगर ये अच्छा स्प्रे करते तो शायद से यहाँ पे फिनिश आउट होते हमें दिख सकते थे। लैंसर मोशी गाड़ी लेके निकलने की यहाँ पे कोशिश कर रहे हैं, देखते हैं कि यहाँ पे निकल पाते या नहीं। लेंसर की बात करें तो अपने टीममेट को यहाँ पे रिवाइव करने की कोशिश कर रहे हैं। AS के पास अगर हम फिर से जाते हैं तो AS ने भी गाड़ी निकाल ली है, बोला अपने टीममेट को बैठो भाई निकलते हैं यहाँ से, छोड़ो इन्हें, इनके चक्कर में हम भी मारे जाएंगे, चलो निकलते हैं यहाँ से। लेकिन अचानक से दिमाग यहाँ पे पलटा एंड फिर से उन्हें मारने के लिए चले गए।
लीडर की बात करते हैं तो लीडर यहाँ पे रिवाइव हो चुके हैं अपने टीम में, जो बेचारे उनको रिवाइव करने आए थे उनको यहाँ पे नॉकआउट छोड़ दिया है। एंड लीडर की बात करें तो उनके ऊपर पूरी दामोदरी आ चुकी है कि वो यहाँ पे 1v2 करे, एक प्लेयर को नॉकआउट कर दिया है, उनको भी काफी कमाल तरीके से यहाँ पे नॉकआउट कर दिया, ऑन द स्पॉट फिनिश आउट भी कर देंगे। भाई साहब लीडर आपने तो एकदम लीडर वाली यार जाबाजी दिखाई है, दो प्लेयर को गवा, ओ भाई खतरनाक लीडर, बहुत ही खतरनाक खेलेगा। सो एज वी आर इन टू द फोर्थ सर्कल, फिफ्थ सर्कल पे हम आ चुके हैं, सिक्स सर्कल हमारा कुछ ही देर में यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगा। एंड नाउ वी आर स्टैंडिंग विद 14 टीम एज वेल, 38 प्लेयर्स आर स्टिल अलाइव इन द मैच। LSM के पास अगर हम जाते हैं तो LSM 20 का हमें देखने को मिल रहा है, एनिमी के प्लेयर्स हमें देखने को मिलेंगे, KO के हॉक हमें देखने को मिलेंगे, यूट्यूब से मेन को यहाँ पे फिनिश आउट कर दिया गया है, UDF लीडर यहाँ पे उनकी वजह से नॉकआउट हो जाएंगे, KO के हमें देखने को मिलेंगे, KO के प्लेयर भी हमें देखने को मिलेंगे, फिर यहाँ पे फिनिश आउट कर दिया। आरबी की बात करें जाए तो आरबी के प्लेयर्स हमें देखने को मिल रहे हैं, जैकॉब हमें देखने को मिल रहे हैं एज वेल एज सर वर्सेक्स, देन उसके बाद में लिक वाईटी एंड कैन ओजी हमें देखने को मिल रहे हैं फ्रॉम RIP एट दिस मोमेंट। अगर उनके ड्रोन व्यू की हम यहाँ पे बात करते हैं सो दे आर ऑल्सो प्लेइंग रियली गुड एट दिस मोमेंट। फिफ्थ सर्कल हमारा आ चुका है, सारी टीम की अब हमें यहाँ पे क्लोज फाइट देखने को मिलेगी। अगर हम यहाँ पे VSG के प्लेयर्स की बात करने जाए सो दे आर स्टैंडिंग विद 3 प्लेयर्स एट दिस मोमेंट। एंड यहाँ पे वैम्पायर ने अपना अर्ली एग्जिट करवा दिया है मैच से एंड अपने तीनों प्लेयर्स पे अब सारी दामोदरी छोड़ दी गई है, देखते क्या कर पाते यहाँ पे टीम VSG के लास्ट 3 प्लेयर्स। जोन की बात करने जाए तो आधा पानी में है, आधा ग्राउंड पर है, एंड ग्राउंड पे जो है वो भी ओपन एरिया है, तो सारी टीम को यहाँ पे रेंगना पड़ेगा, सारी टीम को यहाँ पे होल्ड करके रखनी पड़ेगी अपनी पोजीशन की, अगर होल्ड करके नहीं रखते हैं तो दे विल बी फिनिश आउट। टीम एटिंग के प्लेयर हमें देखने को मिल रहे हैं, ओमेगा की स्क्वाड है एंड दे आर रिमेनिंग विद ओनली लास्ट टू प्लेयर जो होंगे हमारे इस समय स्वैंकी एंड बॉयज। ओके बाय बाय बॉयज, दी इज गोइंग टू बी द टू प्लेयर्स स्टैंडिंग फ्रॉम ओमेगा एट दिस मोमेंट। ओके टैप शॉट थी, टैप शॉट आ रहे हैं यहाँ पे, एक था स्वैंकी की तरफ, स्वैंकी है क्या नाम है भाई, कैसे नाम रखते हो गाइस, कमाल है। टीम सिक्स की बात करें जाए तो टीम सिक्स के प्लेयर्स भी हमें देखने को मिल रहे हैं, एलक्राफ्ट के प्लेयर्स हैं, एलक्राफ्ट की बात करने जाए तो दे आर रिमेनिंग विद 4 प्लेयर्स, एक प्लेयर यहाँ पे हमें काफी लो एचपी भी देखने को मिल रहे हैं, शिनचैन यहाँ पे नॉक हो चुके हैं, 4 किल हमें इनके खाते में देखने को मिल रहे हैं, स्मोक करने की यहाँ पे कोशिश कर रहे हैं, अपनी गाड़ी के टायर फोड़ दिए ताकि थोड़ी कवर बना सके, गाड़ी भी फोड़ देंगे यहाँ पे ताकि यहाँ पे जितना हो सके कवर बनाए एंड अपने अपने टीममेट को यहाँ पे रिवाइव करने के चांसेस भी बना सके, लेकिन शिनचैन को यहाँ पे रिवाइव नहीं कर पाएंगे, काफी बड़ी मुसीबत में फंस चुके हैं। एंड अगर हम यहाँ पे बात की जाए तो RIP की भी यहाँ पे मुसीबतें बढ़ चुकी है, बिकॉज RIP के 3 प्लेयर यहाँ पे नॉक है, सिर्फ लास्ट प्लेयर बचे रहेंगे जो हमारे वर्सेक्स, देखते हैं क्या कर पाते हैं यहाँ पे। स्मोक करने की कोशिश कर रहे हैं, जोन के अंदर जाने की कोशिश कर रहे हैं, लेट्स सी क्या होता है, क्या जोन के अंदर जा पाएंगे नहीं, जोन का डैमेज भी यहाँ पे बढ़ चुका है तो जोन भी अब इन्हें छोड़ने वाला नहीं है फिलहाल के लिए, तो जोन के अंदर हमें नजर आ रहे हैं। VSG के पास अगर हम जाते हैं तो VSG इज गोइंग टू स्टैंड विद ओनली लास्ट प्लेयर जो होंगे हमारे हर्ष, एंड हर्ष हमें अपनी टीम से थोड़ा दूर, थोड़ा नहीं काफी बहुत दूर नजर आ रहे हैं एंड उनको छोड़ के एक तरीके से बच गए हैं एंड अपनी टीम को यहाँ पे पोजिशन पॉइंट दिलवाने की भी कोशिश कर रहे हैं, लेट्स सी क्या होता है यहाँ पे। टीम सिक्स के पास अगर हम जाते हैं तो एलक्राफ्ट के प्लेयर्स हमें देखने को मिल रहे हैं, ग्रीड एज वेल एज किंग AF इज गोइंग टू बी द लास्ट टू प्लेयर्स स्टैंडिंग फ्रॉम एलक्राफ्ट, क्या ये दोनों प्लेयर्स मैच जीत पाएंगे, इट्स गोइंग टू बी अ रियली बिग क्वेश्चन, देखते हैं क्या कर पाते हैं यहाँ पे। एंड गाइस मेक श्योर टू लाइक एंड सब्सक्राइब, जिसने भी अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा फटाफट से कर दीजिए, किंग AF को यहाँ पे नॉक कर दिया जाएगा, फिनिश आउट भी कर दिया जाएगा उनको ऑन द स्पॉट। एंड अगर हम यहाँ पे ड्रोन व्यू की बात करते हैं तो काफी कमाल हमें देखने को मिल रहा है, आफ्टर 23 मिनट वी आर गोइंग टू स्टैंड विद ओनली लास्ट 8 टीम एंड इट्स गोइंग टू बी One versus one versus three versus one versus four versus two versus two versus one fight. देखते हैं कौन सी टीम यहाँ पे जीत पाती है, जोन की वजह से यहाँ पे फिनिश आउट होने के एनिमी एम्पायर एंड आई थिंक एनिमी की पूरी स्क्वाड। ओके एनिमी के सिर्फ लास्ट प्लेयर यहाँ पे बचे हुए हैं जो होंगे हमारे कैस्पर, एंड कैस्पर की बात करने जाए तो फिलहाल के लिए अपनी पोजिशन होल्ड करने की कोशिश करें, उनके यहाँ पे क्लोज इन आ चुका है, एक प्लेयर को नॉकआउट करेंगे, दो प्लेयर को नॉकआउट करेंगे, लेफ्ट प्लेयर यहाँ पे बच्चे हमें नजर आ रहे हैं, टीम डालेंगे डीपी से उनको फिनिश आउट करने की कोशिश कर रहे थे, अगर यहाँ पे फिनिश आउट नहीं करते हैं उनको तीसरे प्लेयर को यहाँ पे मारने जाते तो शायद से यहाँ पे क्लच भी कर सकते थे, काफी बड़ा यहाँ पे हम बोल सकते हैं कि उन्होंने मौका गवा दिया 3 किल अपने खाते में लेने का। टीम 13 एक और प्लेयर को यहाँ पे स्पॉट करें, लेकिन LSM 20 का यहाँ पे जोन की वजह से फिनिश आउट हो जाएंगे। नाउ इट्स गोइंग टू बी अ 1v1v1v3v2v1 fight, देखते हैं कौन सी टीम यहाँ पे जीत पाती है। बॉयज की बात करें जाए तो बॉयज अभी भी बचे हुए हैं, बगी का टायर उनका यहाँ पे फटा हुआ है एंड जोन के अंदर हमें एक ही टीम देखने को मिल रही है जो हमारी टीम 18 की स्क्वाड है। अगर उनके नाम की बात करें हम तो हमें 4 ECS की स्क्वाड देखने को मिल रही है,
काफी अच्छा। यहाँ पे हमें स्प्रे देखने को मिला उनके तरफ में। हर्ष हर्ष यहाँ पे शायद से फिनिश आउट हो सकती है, बट यहाँ पे हमें बचते हुए नजर आ रहे हैं। जी शॉक ने भी यहाँ पे एक प्लेयर को फिनिश आउट करा है एंड इज गोइंग टू बी अ मैच विनिंग मैच फॉर दिस टीम। 7-8 शायद से ये मैच भी जीत सकते हैं, काफी बड़े मैन एडवांटेज में हमें देखने को मिल रहे हैं। लेट्स सी क्या कर पाते हैं, क्या ये मैच जीत पाते हैं, इज गोइंग टू बी अ रियली बिग क्वेश्चन। पहली चीज जो उनको करनी है वो है जोन के अंदर जाना, देखते हैं क्या जोन के अंदर जा पाते हैं या नहीं। वीएसजी हर्ष की बात अगर हम करने जाए तो वीएसजी हर्ष भी हमें देखने को मिल रहा है। M4 है उनके हाथ में। ड्रोन व्यू की बात करते हैं तो यहाँ पे आ चुके हैं हमारे टीम 13 के प्लेयर्स। यहाँ पे ओके स्पॉट कर लिया यहाँ पे हर्ष को एंड ओमेगा, उनको फिनिश आउट भी कर देंगे। नाउ इज गोइंग टू बी अ 2 vs 3 फाइट, देखते हैं कौन सी टीम यहाँ पे जीत पाती है। बॉयज की बात की जाए तो बॉयज यहाँ पे फाइट करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पे एक नॉक निकाल दिया गया है। ओमेगा यहाँ पे नॉकआउट हो चुके हैं। टीम 13 इज गोइंग टू स्टैंड विद ओनली लास्ट प्लेयर, टीम 18 इज गोइंग टू स्टैंड विद लास्ट प्लेयर। इज गोइंग टू बी अ 1v2, देखते हैं कौन सी टीम जीत पाती है। इज गोइंग टू बी अ रियली अमेजिंग फाइट। WNL एंड जी शॉक इज गोइंग टू बी द लास्ट टू प्लेयर स्टैंडिंग फ्रॉम टीम 13 एंड टीम 18 के जो लास्ट प्लेयर है वो है बाय बाय बॉयज, देखते क्या कर पाते हैं। बाय बाय बॉयज भी यहाँ पे फिनिश आउट होते होते बच जाएंगे एंड उनको अभी यहाँ पे फिनिश आउट कर दिया जाएगा। एंड टीम जी शॉक आई थिंक दे हैव वन द मैच। ओ नो, 1v2 यहाँ पे कर दिया है हमारे बाय बाय बॉयज ने एंड दे वन द चिकन डिनर। वाओ अमेजिंग अमेजिंग 1v2 हमें देखने को मिला उनके साइड से एंड दे हैव टेकन द चिकन डिनर विद अ टोटल ऑफ 88 किल्स। सेकंड पे हमें देखने को मिल रहे हैं सेवन सिस्टर के प्लेयर विद They've taken a really, really good number of kills with total of 11 kills. They have come on second position. Third पे हमें देखने को मिलेंगे VSG के players with 2 kills. Fourth पे हमें देखने को मिलेंगे RIP के players with 3 kills. Fifth UDF के players हमें देखने को मिल रहे हैं with 6 kills. Sixth पे हमें बात करें तो sixth पे हमें देखने को मिल रहे हैं Lcraft के players with 4 kills. Seventh पे LSM. Eighth पे हमें देखने को मिल रहे हैं Enemy with total of 6 kills. Also ninth पे EPM हमें देखने को मिल रहे हैं with total of 4 kills. थर्ड टेंथ पे हमें देखने को मिल रहे हैं ब्लर के प्लेयर्स विद टोटल ऑफ 2 किल्स एंड सो ऑन। इज गोइंग टू बी द स्लॉट लिस्ट टोटल टीम्स जो भी पोजीशंस पे आई है। सो दिस इज द कंप्लीट मैच, काफी कमाल मैच हमें देखने को मिला। एंड मेक श्योर टू लाइक एंड सब्सक्राइब गाइस, जिसने भी अभी तक लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं करा है फटाफट से लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए। एंड थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग द स्ट्रीम, प्लीज शेयर भी कर दीजिए स्ट्रीम को, लाइक सब्सक्राइब भी कर दीजिए एंड कहीं मत जाइएगा, स्टे ट्यून हमारे कुछ ही समय में एक छोटे से ब्रेक के बाद जैसे ही हमारे नेक्स्ट मैच का आईडी पास आता है। टिल देन यू गाइस एंजॉय द म्यूजिक एंड आई विल बी राइट बैक। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग। What's worth it? Do it's my time cause I earned it. Never got rid of the thirst, so much it hurts. Listen to my words, everyone's the worst. That's why I'm immersed in my own universe. And I know it's a curse, probably put me in a hearse. But I still write a verse, maybe time will reverse. If I put in the work while everything hurts, take a chance, make a plan. You can do it, yes you can. Take a stand in your land and command of your brand. The things we keep inside, I know I'll be alright. I'll fight with will and time. I won't lose my mind. I'm losing my mind. Everything will be fine. Know that I'll be alright. That I'll be alright. I'm losing my mind. Everything will be fine. Know that I'll be alright. That I'll be alright. I'm losing my mind. Everything will be fine. Know that I'll be alright. That I'll be alright. I'm losing my mind. Everything will be fine. Know that I'll be alright. That I'll be. Sometimes it appears that we're reaching a period when our senses and our minds will no longer respond to moderate stimulation. Trapped in a nightmare, in my mind everything that I might fear. And I fight to get by, get my mind clear. Everything's picking sides and I'm right here. I'm running from things that I've done in my past, hoping to become someone that could last. Get out of my way, I'm on the attack. Got something to say and I'm not holding back. Don't be a little bitch in my way, I'll say it to your face. I'd say it to myself and I'll put you in your place. And this world is my prey, I kill without a trace. Give a fuck what you say, cause they'll go my way. Make a buck from the pain, not enough, I'm insane. Wanna leave a stain on this world, on your brain. You won't ever be the same, grab the wheel, grab the reins. Gotta talk to yourself, scare away all the pain. Who are you? Inside, I'm sick of never feeling quite right. I'm gonna make a change this time. You better do the same and climb. Are you just a regret? Are you always upset? Do you need to reset? Figure out what's up next. Trust me, take a deep breath. Everything you'll forget. This is now a real threat to every doubt in your head. Thank you.
health. How about you go help out your fucking self? Take control of your life, don't need no one else. It's about time that we all get help from ourselves, like a fucking shelf. Stack the chairs up and find a way to do it all by yourself. We're always deferring to somebody else. The key is to show everybody, don't tell my God. Are we all to blame? We should feel ashamed. It drives me insane. It feels like a game. We all lose and blame someone else because we feel like they rigged the game. But no, ain't nobody ever gonna stop you. Put your mind to it, nobody will drop you. All the way to the top, never stop you. Got one life to live, so see it right through. Who are you inside? I'm sick of never feeling quite right. I'm gonna make a change this time. You better do the same and climb. Are you just a regret? Are you always upset? Do you need to reset? Figure out what's up next. Trust me, take a deep breath. Everything you'll forget. This is now a real threat to every doubt in your head. Nothing at all, but pain and the chill. Yeah,
cold and I'm all alone, yeah. I can't even see shore, yeah. And I got nowhere to go, yeah. Hoping I could stay afloat, yeah. It feels like I've been dreaming, but I know I'm not sleeping. I just need hope. Said I'm cold in the water, broken and still feel nothing at all but pain and the chill. Said I'm cold in the water, broken and still feel nothing at all but pain and the chill. Yeah, the waves crash, oh so slow. White foam overload. My mind never knows quite where to go, yeah. And I feel so unknown, misunderstood, alone. Miles away from coast, but no one knows, yeah. Gotta get it, no I gotta get it. Got the sun setting fast, cause the winner always winning. And I'm so sick of class, always feeling like I'm in it. My mistakes never pass, going back to the beginning. I steal lies, that's my prize. And to my surprise, I really came to my side. Cause they recognize that all I do is try. And I ain't gonna hide what I got inside. I'm a mind in a cast, cause it's broke from the past. Good things never last, bad things get a pass. Got scars on my back from the scratch in the past. If I got nothing left, then what's left shouldn't last. If a life's so vast, then we shouldn't waste that. Keep your head up, pick yourself off the mat. And you gotta fight back, make a name, make a pass. Make a change that'll last and the pain's just a fad. Hold me down, I'll still make it. I won't be left out. A good time is waiting and I'll make me proud. Just as time is fading, I'll look back and doubt that my time was wasted. Hold me down, I'll still make it. I won't be left out. A good time is waiting and I'll make me proud. Just as time is fading, you didn't plan, the vision can't give a better chance, and I land on my feet and stand up. Never gonna give up till my dream's real. Never gonna give up till I'm a big deal. Never gonna give up till I can heal others who are giving up in the real world. I don't wanna feel hate inside. I would rather try to live than die. I would rather tell the truth, not lie. That way I got nothing to hide. I ain't never gonna let me down. Would rather face fears than a lesson me now. Staring back in the mirror like you could've been proud. Oh hell no, nah, I'ma make it somehow. Down, I'll still make it. I won't be left out. A good time is waiting and I'll make me proud. Just as time is fading, I'll look back and doubt that my time was wasted. Hold me down, I'll still make it. I won't be left out. A good time is waiting and I'll make me proud. Just as time is fading, I'll look back and doubt that my time was. I'm here to stay. I'm here.
Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's faking now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off, best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold. Break down. I always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now. I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane now. I remember better days on the playground, hoping I can find my way to even when I'm feeling down. I fight, even when I don't know what is right. I'ma pick a side and I'ma take pride. I will decide my fate and I will never let them tell me who I am. If you try to shape me, I'll be damned. Planet on the ground is where I stand. Never give up, that was always the plan. So cold outside, I'm alone, I'm alright. It's so cold. ओके सो वी आर बैक गाइस, वी आर बैक विद द सेकंड मैच. सेकंड मैच के साथ हम वापस आ चुके हैं. देखते हैं क्या होता है इस वाले मैच में. प्रीवियस मैच में हमें देखा कि 4ECX के प्लेयर्स ने लिया था चिकन डिनर एंड काफ़ी कमाल. लास्ट में दो प्लेयर्स बचे हुए थे जिसमें से बाय बाय बॉयज ने आई थिंक सो 1v2 क्लच करा था एंड दैट वॉज एन अमेजिंग क्लच. काफ़ी अमेजिंग क्लच उन्होंने करा था एंड आई एक्सपेक्ट कि यही सेम परफॉर्मेंस हमें उनसे इस मैच में भी मिले. देखते हैं क्या होता है एंड किस तरीके से यहाँ पे हमें मैच देखने को मिलता है. एंड गाइस जिसने भी अभी तक लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब नहीं करा है, मेक श्योर टू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब फटाफट से कर दीजिए. एंड मेक श्योर कि आप लोग अपनी टीम्स का नाम स्पैम करते रहिए जिस भी टीम को आप लोग सपोर्ट कर रहे हैं. एंड मैच इज गोइंग टू स्टार्ट इन जस्ट सम मिनट, सम सेकेंड्स में मैच स्टार्ट होने वाला है. एंड हियर वी गो, द मैच हैज बीन स्टार्टेड बट प्लेयर हमारे यहाँ पे ग्लिच हो चुके हैं. सो लेट्स जस्ट वेट, देखते हैं क्या होता है एंड किस तरीके से यहाँ पे हमें मैच इंप्लीमेंट होता हुआ दिखता है हर एक टीम की तरफ से. अगर हम अभी बात करें जाए तो हमारा प्लेन पाथ जा रहा है फ्रॉम ला कुब्रेरिया टिल जंक यार्ड. दैट मींस काफी टीमें हमें लैंड होती दिख सकती हैं इन द एरियाज ऑफ सैन मार्टिन हासियंदा. देन इम्पाला साइड में भी काफी टीम जाती हुई हमें दिख सकती है एज वेल एज जंक यार्ड, मिनाज द जनरल, ला बेंदेता, लॉस लियोनीस, चुमा शेरा साइड में भी शायद से कोई ना कोई टीम जाना प्रेफर करेगी. जो भी टीम यहाँ पे हम बोल सकते हैं कि ज़्यादा पैसिव खेले एंड अकॉर्डिंग टू देयर पोजीशन पॉइंट्स के लिए जाए वो टीम्स हमें जाते हुए दिख सकती है इन द एरियाज ऑफ चुमाशेरा. देखते क्या होता है इनके तरीके से हमें यहाँ पे फाइट देखने को मिलती है. अगर हम यहाँ पे बात किया जाए तो टीम 24 के प्लेयर्स हमें देखने को मिल रहे हैं जो है हमारे इस समय टीम UDF के प्लेयर्स एंड लीडर हमें देखने को मिल रहे हैं. देन मोशन, देन चाइनीज, देन लेंसर हमें देखने को मिल रहा है फ्रॉम स्लॉट 24. देखते क्या होता है इनके तरीके से यहाँ पे मैचेस आते हुए हमें दिखाई देते हैं. अगर हम अभी बात करने जाए तो टीम 24 के साथ में हमें लैंड होते दिख रहे हैं हमारे टीम 8 के प्लेयर्स एंड दे आर काइंड ऑफ ओके टीम 8 के प्लेयर्स जो है हमारे LSM के प्लेयर्स एंड दे आर रियली क्लोज टू देम एंड वी कैन सी सम अर्ली फाइट बिटवीन बोथ ऑफ दीज टीम्स. लेट्स सी क्या होता है किस तरीके से हमें यहाँ पे फाइट देखने को मिलती है दोनों टीम्स की तरफ से. अगर हम बात करने जाए तो LSM के नूब हमें देखने को मिल रहे हैं एज वेल एज हमें बीस्ट काइंड, पीयूष एंड पढ़ाई हमें देखने को मिल रहे हैं फ्रॉम LSM एट दिस मोमेंट. देखते हैं क्या होता है किस तरीके से इनकी यहाँ पे फाइट जाते हुए हमें दिखाई देती है. पीयूष की बात करने जाए तो पीयूष भी हमें लैंड होते हुए दिख रहे हैं, अलग अलग साइड में लैंड हो रहे हैं. स्प्लिट बूट करने की यहाँ पे टैक्टिक्स इस्तेमाल कर रहे हैं LSM के प्लेयर. देखते हैं क्या कामयाब हो पाते हैं या नहीं. अगर हम अभी बात करें तो लास्ट के सागर काफी लेट उतरे, उनकी तरफ में शॉट आना स्टार्ट भी हो चुका है. बेचारे को समझ नहीं आ रहा कि करे तो करे क्या, यहाँ पे फंस चुके हैं काफी बड़ी मुसीबत में एंड कोई गन भी नहीं है उनके पास में. देखते हैं क्या कर पाते हैं यहाँ पे. एज वेल एज हालत हमें मुझे तो उनके टीममेट्स की सेम ही दिखाई दे रही है क्योंकि किसी के पास में भी ऐसा कोई अच्छी गन नहीं है एक्सेप्ट
कार 98 के पास में सिर्फ एक अच्छी गन हमें नजर आ रही है जो है इस वक्त M4 प्लस विंग 94। देखते हैं विंग 95 है विंग 94 है आई डोंट नो, मैं इस राइफल को चलाता नहीं। सो ये दोनों गन्स हमें इनके बाद देखने को मिल रही है, एज वेल एज अगर हम अभी बात करें जाए तो पेगासस हमें यहाँ पे नॉक नजर आएंगे जो है हमारे लास्ट के प्लेयर। देखते हैं क्या कर पाते हैं यहाँ पे इन, किस तरीके से यहाँ पे अपनी फाइट कंटिन्यू करते हुए हमें दिखाई देते हैं या यहाँ पे फिनिश आउट हो जाएंगे इस घंटे पे। रियली बिग क्वेश्चन टू सी ओवर हियर। अगर हम टीम 20 की बात करें जाए तो RFX के प्लेयर्स हमें देखने को मिल रहे हैं, विशन सरप्राइज एज वेल एज रोहित रोहन ओपी, दीज आर द थ्री प्लेयर्स स्टैंडिंग राइट नाउ। एहन ओपी ने अपना स्टार्टिंग में ही पीक दे दिया है, स्टार्टिंग में ही अपना नॉक फिनिश करवा लिया अपने आप को। सो अब यहाँ पे सारी दामोदरी आ चुकी है तीनों प्लेयर्स के कंधों पे, देखते हैं क्या कर पाते हैं यहाँ पे ये दोनों तीनों प्लेयर्स। टीम 21 की बात की जाए तो ENR के प्लेयर्स हमें देखने को मिल रहे हैं, दे आर होल्डिंग दे प्लेसेस का ड्वेल राइट नाउ। अच्छी गन्स तो हमें इनके पास भी देखने को नहीं मिल रही है फिलहाल के लिए। अगर हम बात की जाए तो रेडियन के पास में हमें देखने को मिल रही है UMP 45 एज वेल एज Uzi, एंड शायद से ये वैलोरेंट भी बहुत ज़्यादा खेलते होंगे इसलिए रेडियंट नाम रखा है, एज वेल एज मैं भी खेलता हूँ, काफ़ी बढ़िया गेम है बट अपने पबजी से नहीं। सो इनके पास में हमें एज सच कोई लॉन्ग रेंज वेपन देखने को नहीं मिल रहा है। सो देखते हैं कैसे अपनी पोजीशन होल्ड करते हैं, किस तरीके से यहाँ पे हमें मैच कंटिन्यू करते हुए दिखाई देते हैं। अगर हम अभी बात करें जाए और उनके टीममेट्स के पास अगर हम जाते हैं तो कैनेक्स हमें देखने को मिल रहा है जिनके हाथ में हमें देखने को मिल रही है Uzi एंड M16, एंड M16 इज अ रियली गुड वेपन इन लॉन्ग रेंज। देखते हैं क्या कर पाते हैं किस तरीके से हमें इनकी फाइट कंटिन्यू होती हुई दिखाई देती है। अगर हम यहाँ पे बात करें जाए तो SoAS भी हमें देखने को मिल रहा है, NetSoAS, एंड NetSoAS ने पिछले मैच में काफी अच्छा प्रदर्शन दिखाया था, एंड रोहिन ने यहाँ पे इसलिए को नॉक कर दिया है। एंड रोहिन की बात करने जाए तो ही इज ऑल्सो प्लेइंग एब्सोल्युटली ग्रेट एट दिस मोमेंट, Uzi की मदद से यहाँ पे नॉक देने की कोशिश कर रही है, लेकिन रोहिन यहाँ पे कैसे तैसे करके शॉट करने की कोशिश करे बट UMP या लॉन्ग रेंज में काम नहीं है ये बेचारे, उनकी भी कोई गलती नहीं है यहाँ पे, आई कैन अंडरस्टैंड दैट, बट काफी कमाल हमें स्टफ देखने को मिला रोहिन की तरफ से भी। नेट्सो की बात करने जाए तो नेट्सो ने एक तरीके से क्लोज इन कर दिया है अगेंस्ट टीम RF, देखते हैं अगर पाते हैं यहाँ पे टीम RF के प्लेयर्स अब अपने बचाव में, बिकॉज इट्स गोइंग टू बी अ 4v3 फाइट बिटवीन टीम 20 एंड टीम 21। देखते हैं कौन सी टीम यहाँ पे जीत पाती है। अगर हम यहाँ पे दूसरी टीम्स की बात करने जाए तो फिलहाल के लिए हमें काफी अच्छी फाइट होती है दिख सकती है इन द फेवर ऑफ टीम EPM, EPM वर्सेस टीम ब्लर वर्सेस टीम RIP हमें काफी जल्दी देखने को मिल सकता है। टीम RIP के पास अगर हम जाते हैं तो टीम RIP स्टैंडिंग विद ओनली लास्ट थ्री प्लेयर्स वर्सेस यहाँ पे फिनिश आउट हो चुके हैं, नाउ दे आर स्टैंडिंग विद ओनली थ्री प्लेयर जो होंगे हमारे कैन OG फ्लिक एंड ISO। देखते हैं ये तीनों प्लेयर्स यहाँ पे क्या कर पाते हैं, किस तरीके से इनके यहाँ पे मैचेस चलते हुए हमें दिखाई देते हैं। टीम 23 की बात किया जाए तो टीम 23 के प्लेयर भी हमें देखने को मिले, हरामी की स्क्वाड है जिसमें से खेल रहे फिलहाल के लिए रफ्तार पंजाबी बॉट एंड नेमेसिस आर गोइंग टू बी द फोर प्लेयर स्टैंडिंग फ्रॉम टीम हरामी एट दिस मोमेंट। टीम 23 की बात करने जाए तो उनका परफॉर्मेंस हमें प्रीवियस मैच में काफ़ी ख़राब देखने को मिला था, अर्ली एग्जिट उन्होंने मैच से ले लिया था, आई एक्सपेक्ट कि इस मैच में वो अपना गलती सुधारे अपनी वो गलती सुधारे एंड इस वाले मैच में ज़्यादा किल्स लेके पोजिशन पॉइंट्स में भी आगे ले सके एज कम्पेयर टू डिफरेंट टीम्स। एंड गाइस मेक श्योर टू लाइक एंड सब्सक्राइब, जिसने भी नहीं करा है मेक श्योर टू लाइक एंड सब्सक्राइब फटाफट से कर दीजिए। अगर हम अभी बात करने जाते हो टीम KO के प्लेयर्स हमें देखने को मिल रहे हैं, डार्क किंग फॉक जोकर एंड फेट इज गोइंग टू बी द फोर प्लेयर स्टैंडिंग फ्रॉम स्लॉट 10 एट दिस मोमेंट, एंड KO काफी कमाल टीम है, कल के मैच में भी हम काफी कमाल परफॉर्मेंस हमें देखने को मिल रहा था टीम KO की तरफ से, आई एक्सपेक्ट कि ये दिन में भी सेम परफॉर्मेंस अपना कायम रखे एंड कल की तरह ही हमें आज भी परफॉर्मेंस देके दिखाए। टीम 22 की बात करने जाते हैं तो TF के प्लेयर हमें देखने को मिल रहे हैं, जोड IGL देन उसके बाद में ब्राउनी, हेलो भाई देन K9Z पैक्स देन अयाम। भाई ऐसे नाम आप लोग कैसे लाते हो गाइस, इतने खतरनाक नाम आप लोग कहां से लाते हैं। मेरा नाम है भाई IMB मास्टर, बच्चा हूं भाई मैं 14 साल का, क्या बोलूंगा इसमें, आई कैन से एनीथिंग। आप भी बच्चे हो। हां भाई ओके, ब्राउनी को यहां पे नॉकआउट कर दिया गया है, ब्राउनी को ऑन द स्पॉट फिनिश आउट भी कर दिया जाएगा, KO को यहां पे स्पॉट करा, आई डोंट नो व्हाई पैक्स ने यहां पे फायर आउट नहीं करा, अगर फायर करते तो शायद से यहां पे फिनिश आउट नॉक एंड फिनिश आउट ऑफ करते हुए हम दिख सकते थे हॉक को, लेकिन हॉक यहां पे बचते हुए हमें नजर आ रहे हैं। पैक्स को यहां पे फिनिश आउट कर दिया जाएगा जोकर की तरफ से, जोकर की बात करें तो गाड़ी लेके अब यहां पे निकलते हैं, हॉक को यहां पे स्पॉट कर रहे हैं, हॉक को यहां पे नॉकआउट भी कर देंगे IGL, एंड नाउ इट्स गोइंग टू बी अ 1v2 फाइट, देखते हैं 2v2 फाइट, देखते हैं क्या कर पाते हैं यहां पे टीम 20 की, टीम 22 वर्सेस टीम 10 के प्लेयर, एंड कौन सी टीम यहां पे जीत पाती है, इट्स गोइंग टू बी अ रियल इंटरेस्टिंग थिंग टू वॉच।
टीम के ओ की बात करें जाए तो टीम के ओ के प्लेयर्स हमें देखने को मिल रहे हैं, डार्क किंग हमें देखने को मिल रहा है, एज वेल एज हॉक, जोकर एंड फेट इज गोइंग टू बी द फोर प्लेयर्स स्टैंडिंग फ्रॉम टीम 10 एंड टीम 10 एट दिस मोमेंट। टीईएफ की बात करें जाए तो टीईएफ के हमें बचे हुए प्लेयर्स दिखाई दे रहे हैं, आईजीएल एज वेल एज है, हम देखते हैं दोनों प्लेयर्स यहाँ पे क्या कर पाते हैं। एंड ड्रॉप की अगर हम बात करें जाते हैं तो फर्स्ट ईयर ड्रॉप हमारे यहाँ पे आ चुका है, एंड फर्स्ट ईयर ड्रॉप को अगर यहाँ पे स्पेक्टेट करते हैं तो हमें देखने को मिल रही है M249 विद 100 एमओ लेवल 3 वेस्ट, लेवल 3 हमें लेवल 3 पैपेक एज वेल एज 4x स्कोप भी हमें देखने को मिल रहा है। दैट मींस इट इज एन रियली अमेजिंग ड्रॉप, काफी कमाल हमें ये ड्रॉप देखने को मिल रहा है, एंड सारी सारी टीम्स का ध्यान इस ड्रॉप में भी रहेगा बिकॉज M249 इज एन डीमन वेपन, 100 बुलेट 100 बुलेट ऑफ पोएट्री हम बोल सकते हैं इस वेपन को। एंड अगर आप ये वेपन लेते हैं किसी की गाड़ी की तरफ फायर करते हैं तो 100 बुलेट उनके, मैं बोल सकता हूँ कि 20 से 30 बुलेट तो डेफिनेटली लगेगी एंड फिनिश आउट भी हो सकती है वो पूरी स्क्वाड। सो M249 इज डेंजर वेपन, काफ़ी डेंजर वेपन है भाई, देखते हैं क्या वो कर पाते हैं यहाँ पे टीम 7 के स्टोनी इस वेपन के साथ में। स्लॉट 11 की बात करें तो VSG के प्लेयर्स हमें देखने को मिल रहे हैं जिसमें से खेल रहे फिलहाल के लिए हर्ष एम वैम्पायर डॉगवुड देन उसके बाद में इस शॉट हमें देखने को मिल रहे हैं शॉट फ्रॉम टीम ब्लर, देखते हैं क्या कर पाते हैं यहाँ पे। एंड गाइस इतने कमाल नाम आप लोग कहाँ से लाते हो यार, काफी कमाल नाम है। अगर हम यहाँ पे बात करें जाए टीम 11 के प्लेयर्स की तो उन्होंने अपनी पोजीशन होल्ड कर रखी है इन द एरियाज ऑफ वासी अंदर, देखते हैं कि आप कर पाते हैं यहाँ पे एंड इसीलिए अपनी लूट कंप्लीट कर रहे हैं। आगे की साइड में हमें जाते हुए भी नजर आएंगे एंड अपनी फाइट कंटिन्यू भी करते हुए नजर आएंगे। जोन की बात करें तो जोन हमें इस वक्त फॉर्म होता हुआ दिख रहा है इन द सेंटर एरियाज, एंड सेंटर एरियाज की बात करें जाए तो ईजिली अपनी पोजिशन यहाँ पे होल्ड करेंगे एंड हमें फाइट कंटिन्यू करते हुए भी देख सकते हैं। बाद में टीम 6 की बात करें जाए तो टीम 6 के प्लेयर्स हमें देखने को मिल रहे हैं जिसमें से गॉड हमें ऑफलाइन नजर आ रहे हैं एंड एल क्राफ्ट के सिर्फ दो प्लेयर यहाँ पे बचे हुए हमें नजर आ रहे हैं जो है किंग एफ एज वेल एज शिनचैन, देखते हैं ये दोनों प्लेयर क्या कर पाते हैं यहाँ पे, इन किस तरीके से अपनी फाइट कंटिन्यू कर पाते हैं। अगर हम यहाँ पे बात करने जाते हैं तो ऐसा हमें किसी भी टीम की हलीफा देखने को नहीं मिलेगी एक्सेप्ट टीम एनिमी वर्सेस टीम 18, एंड टीम 18 नहीं थी हमारी 4EXCR की स्क्वाड जिन्होंने प्रीवियस मैनवेज कंटेनर लिया था एंड बाय बाय बॉय ने क्या ही खतरनाक 1v2 करा था, दैट वॉज अमेजिंग, देखते हैं क्या कर पाते हैं यहाँ पे। यहाँ पे स्पॉट करा एनिमी के प्लेयर्स को, एनिमी की तरफ में फायर आउट करते हुए देख सकते हैं उनके पास में हमें मिराडो देखने को मिल रही है जो एक टट्टी गाड़ी है एंड अगर इस गाड़ी को आप 5 बुलेट भी कनेक्ट करते हो तो फट जाती है काफी जल्दी, एंड यहाँ पे प्लेयर को नॉकआउट कर दिया है। अरे भाई, भाई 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 क्या कर रहे हो ये, ओ माई गॉड एनिमी के तो वांदे लग चुके हैं भाई, दो प्लेयर यहाँ पे नॉकआउट हो चुके हैं एंड यहाँ पे फिनिश आउट भी हो जाएंगे। लेट्स सी क्या होता है इनका किस तरीके से यहाँ पे हमें फाइट कंटिन्यू करते हुए दिखाई देते हैं। एनिमी इज गोइंग टू रिमेन विद ओनली लास्ट टू प्लेयर जो होंगे हमारे वैम्पायर एज वेल एज सेकोपी, एंड इन दोनों की बात करने जाए तो से वैम्पायर तो काफी लो एसपी भी हमें देखने को मिल रहा है, सेकोपी मिराडो लेके निकल चुके हैं, मुन्ना भाई की गाड़ी चली पम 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 टकरा भी गई गिर भी गई पलट भी गई लेकिन हम निकल जाएंगे गाड़ी लेके फिर से एंड देखते हैं क्या मुन्ना भाई अपनी गाड़ी अच्छे से चला पाएंगे या नहीं। मुन्ना भाई की तरफ में फायर आएगा, वैम्पायर को यहाँ पे नॉक कर दिया गया है, से कॉपी इज द गोइंग टू बी द लास्ट प्लेयर स्टैंडिंग फ्रॉम हिज टीम, सी कॉपी भी सलमान भाई बनते फिर रहे थे उनको भी फिनिश आउट कर दिया भाई, ये मजाक हो रही है, एक सेकंड भाई मजाक हो रही है ये भाई, गाड़ी ले जाने दो यार बेचारों को, गाड़ी तो ले जाने दो, मतलब व्हाट इज दिस बिहेवियर, व्हाट इज दिस बिहेवियर गाइस, गाड़ी भी नहीं ले जा पाए यार बेचारे, फीलिंग रियली बैड फॉर देम, बट कोई नहीं। अगर हम अभी बात करें जाए तो हमें टीम 22 पे टू स्लॉट 22 पे देखने को मिल रहा है टीईएफ के प्लेयर्स, एंड टीईएफ की बात करने जाए तो डे आर होल्डिंग दे प्लेसेस क्वाइट वेल ऑन द एजेस ऑफ द जोन एंड उनकी हमें फाइट होती हुई दिख सकती है अगेंस्ट टीम ST8 रियली सून, एंड ST8 की बात करने जाए तो काफी कमाल स्क्वाड हमें देखने को मिलती है ST8 के पास। अगर हम जाते हैं तो हमें देखने को ST8 की जगह पे IMB के प्लेयर, ओके तो ST8 ही होगी एक्चुअली, तो ST8 की बात करने जाए तो शेफ हमें देखने को मिल रहे हैं, क्रिस हमें देखने को मिल रहे हैं, एज वेल एज मास्टर गॉड भी हमें देखने को मिल रहे हैं फ्रॉम स्लॉट 5, देखते हैं क्या कर पाते हैं यहाँ पे। डोप ने अपना किल अर्ली यहाँ पे गवा दिया है, लेट्स सी क्या कर पाते हैं इन किस तरीके से यहाँ पे फाइट कंटिन्यू करते हुए हमें दिखाई देते हैं। टीम 7 की बात करें जाए तो टीम 7 पे हमें देखने को मिल रहा है स्टोनी 2 एज वेल एज UP50 सरकार हमें देखने को मिल रही है, एंड शॉट 7 की बात करें जाए तो हमें ब्लर एज UP50 की टीम देखने को मिल रही है। लेट्स सी क्या हो पाता है इन किस तरीके से अपनी यहाँ पे फाइट कंटिन्यू करते हुए हमें दिखाई देते दे है। ENR शो प्लीज शो ENR ओके ओके दिखाते हैं ब्रदर, डोंट वरी, जिस जिस भी तरफ मेरे को फाइट देखने को मिलेगी मैं उसको दिखाऊंगा, डोंट यू वरी गाइस,
फिलहाल के लिए हमें फाइट होती है दिख रही है अगेंस्ट टीम 7 वर्सेस टीम 5, एंड टीम 5 की बात करने जाए तो तीन ही प्लेयर के साथ यहाँ पे अलाइव है एंड इज गोइंग टू बी अ 4v3 फाइट। अगर यहाँ पे शेफ को स्पॉट कर लेते, स्पॉट भी कर लिया इजीली, यहाँ पे फायर आउट करके नॉकआउट भी करते हुए हमें दिख सकते हैं। स्क्रेलर्स को भी यहाँ पे स्पॉट कर लिया है, नॉकआउट करने का काफी अच्छा चांस यहाँ पे मिल चुका है स्टोनी को, लेकिन फिर भी अभी तक वेट कर रहे हैं कि एक क्लियर कट यहाँ पे हम बोल सकते हैं कि मौका मिल जाए उन्हें, एंड मौका जब भी इनको यहाँ पे मिलता है तो फिनिश आउट भी कर सकते हैं। एग्जिस्ट ही हमें देखने को मिलेंगे बीओडीओ के, जिन्होंने यहाँ पे काफी कमाल एक तरीके से यहाँ पे नॉक निकाले हैं। एंड अगर हम यहाँ पे बात करते हैं तो शेफ का यहाँ पे बोल्ट बच गया, शेफ को यहाँ पे फिनिश आउट भी कर दिया। एंड अगर हम यहाँ पे बात करने जाए तो टीम 5 इज रिमेनिंग विद ओनली लास्ट प्लेयर गॉड यहाँ पे निकलने की कोशिश कर रहे हैं, एंड उनका निकलना एक तरीके से काफी मुश्किल हो चुका है। शेफ की बात करें तो शेफ भी हमें देखने को मिल रहे हैं, शेफ की बात करें तो बैरल उनके हाथ में, बैरल इज अ रियली गुड वेपन इन क्लोज रेंज, देखते हैं अगर बातें, फायर रेट भी काफी अच्छी है, डैमेज भी काफी अच्छा है बैरल का, सो आई एक्सपेक्ट के इजीली यहाँ पे नॉक कर सके। बोलने तो भले भाई आप तो खुद ही नॉक हो गए, ठीक है भाई बेइज्जती करा दो भाई मेरी, मैं भाई IMB के सपोर्ट में था भाई, फिनिश आउट हो गए, मजाक हो रहा है क्या भाई, ठीक है भाई कोई नहीं। तो ब्लर के प्लेयर्स ने यहाँ पे 3 kill अपने खाते में ले लिए हैं, एंड काफ़ी अच्छे तरीके से मेरी बेइज्जती भी हो चुकी है यहाँ पे, एंड काफ़ी कमाल तरीके से यहाँ पे खेलते हुए हमें दिखाई दे रहे हैं। अगर हम यहाँ पे बात की जाए तो टीम 22 के प्लेयर्स हमें देखने को मिल रहे हैं, TEF एज वेल एज आयाम हमें देखने को मिल रहे हैं, एंड आयाम की बात करने जाए तो आयाम एंड उनके प्लेयर्स जा रहे हैं टू कैप्चर द मिडल सर्कल, मिडल में जाने की कोशिश कर रहे हैं, लेट्स सी अगर बात है किस तरीके से यहाँ पे फाइट होती है हमें दिखाई देती है। उससे पहले अगर हम बात की जाए तो टीम 17 की स्क्वाड हमें देखने को मिल रही है, टीम 17 की बात की जाए तो टांडव के प्लेयर्स, एंड टांडव की बात की जाए तो दे गोइंग टू स्टैंड विद ओनली लास्ट 3 players, एंड बात की जाए तो डेविल, खुशी एंड विजेता इज गोइंग टू बी द लास्ट 3 players स्टैंडिंग फ्रॉम टांडव एट दिस मोमेंट। एंड अगर हम बात करें जाए तो टीम 14 की स्क्वाड भी हमें देखने को मिल रही है, एंड फ्लॉट नंबर 14 भी हमें देखने को मिल रहा है, एक्सोन के प्लेयर एक्सोन की बात करने जाए तो हमें देखने को मिल रहे हैं इनसेन बेप, एंड उनके हाथ में फिलहाल के लिए हमें देखने को मिल रही है मिनी 14+8x, एंड इट इज़ एन रियली ऑसम कॉम्बो इन लॉन्ग रेंज, लॉन्ग रेंज में ईजिली यहाँ पे अपनी पोजिशन होल्ड करेंगे, एंड अपनी यहाँ पे हम बोल सकते हैं कि नॉकआउट करते हुए देख सकते हैं काफ़ी प्लेयर्स को। टीम 23 की बात करें जाए तो हरामी के प्लेयर्स हमें देखने को मिल रहे हैं, एंड हरामी एक तरीके से प्रीवियस मैच में अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाते, आई एक्सपेक्ट कि इस मैच में अच्छे परफॉर्म कर पाए। टीम 17 की बात करें जाए तो 3 players सैलमन भाई बन के निकलने की कोशिश कर रहे हैं, बगी है हाथ में, तीसरे प्लेयर दूसरे प्लेयर के पास में खुशी के हाथ में हमें गाड़ी देखने को मिल रही है, एंड 2 players यहाँ पे बगी लेके निकल चुके हैं, दैट मीन्स काफ़ी अमीर है, 3-3 गाड़ियाँ आसान नहीं होता, काफ़ी अमीर है। एंड अगर हम बात करें यहाँ पे सो पोजिशन होल्ड करने की कोशिश करें, काफ़ी अच्छी रिचेस यहाँ पे होल्ड कर ली है, लेट्स सी क्या कर पाते हैं अभी यहाँ पे। टीम 24 की बात करें जैसे टीम 24 इज गोइंग टू स्टैंड विद ओनली लास्ट प्लेयर मोक्षी यहाँ पे नॉकआउट हो चुके हैं, लीडर ने फिर से अपना लीडर बना दिखाया, एंड अब यहाँ पे हम बोल सकते हैं कि तीनों प्लेयर को फिनिश आउट कर दिया। भाई लीडर आप क्या ही कर रहे हो, प्रीवियस मैच में भी 1v2 करा, इस मैच में भी 1v2 करके भाई क्या दिखाना क्या चाहते हो। हाँ भाई आप हो जोनाथन, ठीक है ना, बोलता हूँ आप, चलो ठीक है आपको कोई बोले आप नू बोले, लेकिन मेरी तरफ से आप जोनाथन लीडर, ठीक है भाई, क्या भाई मारता गया बंदा भाई खतरनाक हमेशा इसके। मैं प्रीवियस मैच में भी अगर आप लोगों ने देखा होगा तो सेम सिचुएशन थी, सारे प्लेयर नॉकआउट हो चुके थे, लीडर अकेले बचे हुए थे अपनी टीम की तरफ से, एंड उन्होंने फिर भी क्लच करा था, एंड इस मैच में भी उन्होंने क्लच कराया, दैट शोज दैट के इस प्लेयर की क्या ही कंसिस्टेंसी है एंड किस तरीके से ये परफॉर्म करते हैं, दैट इज रियली अमेजिंग। अगर हम अभी बात की जाए तो टीम 7 के प्लेयर्स हमें देखने को मिल रहे हैं, ब्लर के प्लेयर्स हमें देखने को मिल रहे हैं, दे विल स्टैंड विद ओनली लास्ट 3 players, एंड स्टोनी 2 यहाँ पे फिनिश आउट हो जाएंगे, जिनके हाथ में हमें M249 देखने को मिल रही थी वही प्लेयर यहाँ पे फिनिश आउट हो चुके हैं, एंड मेरी काफ़ी उम्मीदें थी यार, मेरा फेवरेट वेपन है M249 यार, ऐसे कैसे मर सकते हो आप, कोई नहीं चलो। अगर हम बात करने जाए तो टीम 6 के प्लेयर्स भी हमें देखने को मिल रहे हैं, एलक्राफ्ट की बात करने जाए तो दे आर गोइंग टू स्टैंड विद ओनली लास्ट 2 players, किंग AF एज वेल एज शिनचैन इज गोइंग टू बी द लास्ट 2 players स्टैंडिंग फ्रॉम स्लॉट 6, लेट्स सी क्या होता है, एंड किस तरीके से अपना मैच यहाँ पे इंप्लीमेंट करते हैं, एंड आगे की फाइट्स हमें कैसे लेते हुए दिखाई देते हैं यहाँ पे एलक्राफ्ट के प्लेयर्स। बाय बाय बॉयज की बात करने जाए तो ये प्लेयर तो रुकने का नाम ही नहीं ले रहा है भाई, कभी K98 कभी M4, भाई पता नहीं किस से यहाँ पे नॉकआउट निकाले जा रहे हैं ये प्लेयर एज वेल एज उनके टीममेट जो हमें देखने को मिल रहे थे। आई थिंक स्वैंकी एंड स्वैंकी भी काफ़ी अच्छा, हमें उनका रिकॉल कंट्रोल देखने को मिला था AKM+6X, एंड दैट वाज रियली अमेजिंग। अगर हम अभी बात करें तो बॉयज ने K98 की मदद से एक और यहाँ पे नॉकआउट निकाला था, अब M249 डेली अपने हाथ में है। विनोद ओपी की बात करने जाए तो विनोद ओपी अपने प्लेयर को यहाँ पे धूम्रपान दे रहे हैं, एंड धूम्रपान सेहत के लिए काफ़ी हानिकारक होता है, बट नॉट इन PUBG, PUBG की बात अलग है, असलियत पे नहीं करता गाइस।
एंड अगर अभी बात करने जाए तो बैरल प्लस 4x बाजी चल रही है गाइस इधर। एंड अगर ये रिकॉइल कंट्रोल कर लिया इतनी लॉन्ग डिस्टेंस पे, मैं भाई जो बोलोगे मैं दे दूंगा भाई। मतलब बैरल 4x स्प्रे थे लॉन्ग रेंज में भाई मेरे लिए तो बहुत डिफिकल्ट है, मैं तो कभी नहीं कर पाता, बट देखते हैं ये कर पाते या नहीं। एंड गाइस मेक श्योर टू लाइक एंड सब्सक्राइब, जिसने भी अभी तक लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब नहीं करा है फटाफट से कर दो यार, फटाफट से कर दो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। एंड मेक श्योर कि आप लोग अपनी टीम का नाम स्पैम करते रहिए अगर आप लोगों ने अभी तक नहीं करा है। एंड जिस भी टीम को आप लोग कर रहे हो सपोर्ट, हैशटैग एंड टीम नेम फटाफट से स्पैम कर दो। अगर टीम 20 के पास अगर हम जाते हैं तो टीम 20 के प्लेयर्स भी हमें देखने को मिल रहे हैं, दे आर गोइंग टू स्टैंड विद ओनली लास्ट थ्री प्लेयर विच एज वेल एज सरप्राइज, एंड रोहन इज गोइंग टू बी द लास्ट थ्री प्लेयर्स स्टैंडिंग। एंड बात करने जाए तो आरएफ की स्क्वाड हमें देखने को मिल रही है, एंड आरएफ की बात करने जाए तो काफ़ी अच्छी स्क्वाड है, काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस हमें उनकी तरफ से भी देखने को मिला था प्रीवियस मैच में। एंड आई एक्सपेक्ट कि इस तरीके आज इस वाले मैच में भी ऐसे ही परफॉर्मेंस दिखा पाए, लेट्स सी कैसे आगे का मैच इंप्लीमेंट कर पाते अपने लिए। EMT के प्लेयर हमें देखने को मिल गए, एंड EMT आई थिंक हमें देखने को मिल रहे थे ऑन ओके लेट मी सी EMT के प्लेयर्स हमें कौन से स्लॉट में देखने को मिल रहे थे। ओके स्लॉट 19 के प्लेयर्स हैं, दे आर टेकिंग एन अमेजिंग फाइट राइट नाउ। शुभम यहाँ पे नॉक हो चुके हैं, जल्द से इगो की अगर हम बात करें तो इगो काफी अच्छी यहाँ पे मिनी 14+8x चला रहे हैं, एंड काफी कमाल यहाँ पे खेलते हैं नजर आ रहे हैं। किंग विल बी फिनिश्ड आउट राइट नाउ, एंड आरएपी इज गोइंग टू रिमेन विद ओनली लास्ट प्लेयर, फ्लिक इज गोइंग टू बी द लास्ट प्लेयर स्टैंडिंग फ्रॉम हिज टीम, एंड फ्लिक वाईटी देखते हैं कि अगर पाते हैं कि अपनी टीम के लिए यहाँ पे 1v4 कर पाएंगे या नहीं, इज गोइंग टू बी अ रियली बिग क्वेश्चन। एंड 1v4 मेरे को काफी मुश्किल लग रहा है उनके लिए। एकेएम यहाँ पे स्विच कर लिया है, जोनाथन के कपड़े पहने हुए हैं, देखते हैं क्या जोनाथन यहाँ पे बन पाते हैं या नहीं। एक भी बार स्पैम को ईपीएम को नहीं दिखाया। अरे दिखाता हूँ ब्रो, दिखाता हूँ ईपीएम ना दिखाते हैं, ईपीएम को ही तो दिखा रहा हूँ भाई भाई, हाँ ईपीएम ही दिखा रहा हूँ। हाँ ईपीएम की बात करने जाए तो ईपीएम के प्लेयर्स हमें देखने को मिल रहे हैं, निकल देगी यहाँ पे उन्होंने कोशिश करी है, एंड हमारा फिफ्थ सर्कल भी यहाँ पे आने वाला है विद इन 15 seconds। एंड अगर हम यहाँ पे बात करने जाए तो इज गोइंग टू बी वी कैन सी वी आर गोइंग टू सी सम अमेजिंग फाइट। अगर हम बात करने जाए तो आरएफ यहाँ पे फिनिश आउट हो जाएंगे, केओ ने यहाँ पे 4 किल अपने खाते में ले लिए हैं, एंड दे हैव प्लेड एब्सोल्युटली ग्रेट, एंड 4 किल खाते में लेने के वजह से अब आ चुके हैं 5 किल पे। एंड जोन के काफी एच पे भी हमें नजर आ रहे हैं, इजीली जोन के अंदर भी चले जाएंगे। अगर उनके पास एयर ड्रॉप के अगर हम बात करते हैं तो एयर ड्रॉप में हमें देखने को मिल रही है फिर से M249 विद 100 एमओ, लेवल 3 वेस्ट, लेवल 3 एमएट, एंड लेवल 3 बैकपैक भी हमें देखने को मिल रहा है। लेट्स सी क्या होता है, किस तरीके से यहाँ पे अपनी फाइट कंटिन्यू करते हुए हमें दिखाई देते आ रहे हैं। एफएल के प्लेयर हमें देखने को मिलेंगे, UP50 के प्लेयर भी हमें देखने को मिलेंगे, काफी अच्छा उन्होंने भी यहाँ पे नॉक निकाला है। लेट्स सी क्या होता है, किस तरीके से यहाँ पे हमें फाइट करते हुए दिखाई देते हैं। अगर हम अभी ब्लर के बाद जाते हैं तो ब्लर के प्लेयर्स ने काफी अच्छी अपनी पोजीशन होल्ड करके रखी है, एज वेल एज अगर हम दूसरी टीम के बाद जाते हैं तो टीम 18 के प्लेयर हमें यहाँ पे बॉय नॉक नजर आ रहे हैं, एज वेल एज अगर हम दूसरे टीम्स की यहाँ पे बात करती है तो उनके पास में हमें काफी टीम देखने को मिल रही है। ड्रोन व्यू अगर आपको एक बार मैं दिखा देता हूं तो टीम 17 बिल्कुल भी यहाँ पे छोड़ नहीं रहे, कंटिन्यूसली यहाँ पे शॉट्स टैप शॉट्स हमें देते हुए नजर आ रहे हैं उनकी तरफ में। लेट्स सी क्या कर पाते हैं अभी यहाँ पे। ऊपर की साइड में हमें नजर आ रहा है कि टीम 12 इज टेकिंग फाइट अगेंस्ट टीम 15 एज वेल एज टीम 11 एज वेल एज टीम 21, देखते हैं क्या यहाँ पे बच पाएंगे या नहीं। लास्ट लेवल शो, यस लास्ट लेवल को दिखाते हैं ब्रो, लेट्स गो। लास्ट लेवल की अगर हम बात करें जाए तो टीम 25 के प्लेयर्स हमें देखने को मिल रहे हैं, एंड दे आर वाइड आउटसाइड द जोन, वाइड आउटसाइड द जोन हमें नजर आ रहे हैं। एंड अगर हम बात करने जाए तो जोन के अंदर जाना उनके लिए काफी मुश्किल हो सकता है, बिकॉज इट इज एन ओपन एरिया। पहली बात तो काफी ओपन एरिया, अगर आप बात करें और थोड़ा मैथमेटिक्स इक्वेशन मल्टीप्लाई इक्वल टू प्लस डिवीजन इनटू टीटा बीटा जो भी होता है वो सब लगाए तो आप लोगों को दिखाई देगा कि काफ़ी ओपन एरिया है, एंड जोन के अंदर जाना इनके लिए काफ़ी मुश्किल है, एक तरीके से बहुत मुश्किल होने वाला है इनके लिए। देखते क्या कर पाते हैं अभी यहाँ पे। ओके कार 98 को यहाँ पे नॉक कर दिया गया है, एंड एग्जिस्टी ने काफी अच्छा यहाँ पे उनका नॉकआउट निकाला, एंड फिनिश आउट हो जाएंगे वो। ओके किसने फिनिश आउट कराया भाई, ओके ओमेगा ने, ओमेगा के ध्रुव जीजी ने उनको यहाँ पे फिनिश आउट कर दिया है। लास्ट के प्लेयर भी हमें देखने को मिलेंगे जिन्होंने इस साथ में यहाँ पे काफी अच्छा नॉकआउट निकाला है, एंड वो फाइट लेते हमें दिखाई दे रहे हैं अगेंस्ट टीम 18, एंड एक था सुअंकी हमें नजर आ रहे हैं उनकी तरफ में शॉट लेने की कोशिश कर रहे हैं, काफी अच्छा यहाँ पे हेडशॉट करने करेंगे, एंड अगर यहाँ पे उनको फिनिश आउट करते भी हमें नजर आएंगे, नॉकआउट कर दिया, फिनिश आउट करने के भी चांसेस बन चुके हैं। लेट्स सी कि यहाँ पे फिनिश आउट कर पाते या नहीं। Pegasus भी हमें नजर आएंगे, Pegasus is also playing absolutely great at this moment, and उन्होंने एक और लॉक यहाँ पे निकाल दिया है। टीम 21 की बात करें तो उनके लिए यहाँ पे किसी बदल का समय आ चुका है, यहाँ पे एक प्लेयर को वो नॉकआउट कर देंगे, ओमेगा ने काफी अच्छा नॉकआउट करा है। टीम 7 is going to stand with only last 2 players, देखते हैं क्या कर पाते हैं यहाँ पे। WNL को भी यहाँ पे नॉकआउट कर दिया जाएगा, Legends is going to be the last player stand from his team, देखते हैं क्या कर पाते अपने टीम के लिए। फिलहाल के लिए तो अपने टीममेट से हमें काफी दूर नजर आ रहे हैं, जोन के अंदर जाने की इनका संघर्ष अभी चालू है,
एज वेल एज आई डोंट थिंक ही इज गोइंग टू सर्वाइव बिकॉज टीम बीओडी ऑलरेडी उनका गेट कीप करके रखे है एंड उनको डेफिनेटली जोन के अंदर आने से रोकते हुए भी हमें दिख सकते हैं। टीम 11 की बात की जाए तो टीम 11 के प्लेयर्स भी एलएफ के प्लेयर्स हमें देखने को मिल रहे हैं एंड बीड़े के स्कूटर पे जा रहे हैं एंड बीड़े का स्कूटर यहाँ पे पलट जाएगा, हमेशा धोखा देता है बीड़े को भी, इनको भी धोखा दे दिया। एंड बात करने जाए तो उनके जस्ट पास में हमें नजर आ रहे हैं लेजेंड लेजेंड को यहाँ पे फिनिश आउट करते हुए भी हमें नजर आएंगे, इसलिए उनको यहाँ पे फिनिश आउट कर दिया गया। एज वेल एज टीम 11 के भी यहाँ पे वांदे लग चुके हैं बिकॉज दे आर गोइंग टू स्टैंड विद ओनली लास्ट प्लेयर वुड, यहाँ पे नॉकआउट हो चुके हैं वैम्पायर ओपी एज वेल एज हर्ष इज गोइंग टू बी द लास्ट प्लेयर स्टैंडिंग फ्रॉम ओके वैम्पायर को यहाँ पे नॉकआउट करते गया है। अब हर्ष बचे एज वेल एज इस शॉट इज गोइंग टू बी द लास्ट प्लेयर स्टैंडिंग फ्रॉम टीम 11। टीम 11 की बात करें जाए तो उनके लिए काफी मुश्किल हो गया इस सिचुएशन से निकलना, देखते हैं क्या कर पाते हैं। टीम 12 की बात करें जाए तो उन्होंने यहाँ पे नॉकआउट कर दिया, पावर दे अपनी पावर दिखा एंड यहाँ पे नॉकआउट कर दिया एक था को एंड यहाँ पे मुश्किलें हो चुकी है घटता टीम 18 के लिए। एक और प्लेयर को यहाँ पे डैमेज देंगे, काफी कमाल यहाँ पे डैमेज दिया उनको एंड नाउ वी आर गोइंग टू स्टार्ट विद ओनली लास्ट 17 एंड इज गोइंग टू बी 4v4v3v2v3v2v3 फाइट। एंड ड्रोन व्यू की अगर मैं यहाँ पे बात करता हूँ तो कमाल का हमें ड्रोन व्यू देखने को मिल रहा है फिलहाल के लिए टीम 11 के, हमें हर्ष देखने को मिल रहा है जो हील बैटल करने की कोशिश कर रहे हैं, देखते हैं कब तक यहाँ पे सर्वाइव करते हैं। एज वेल एज अगर हम यहाँ पे बात करने जाए तो वी आर सीइंग सम फाइट बिटवीन टीम 10 वर्सेस टीम 17 एट दिस मोमेंट एंड टीम 10 के हमें यहाँ पे जोगर नॉकआउट नजर आ रहे हैं एंड दे आर ऑल्सो टेकिंग फाइट अगेंस्ट टीम LSM एंड LSM के चारों प्लेयर यहाँ पे अलाइव हमें नजर आ रहे हैं। अगर LSM पीयूष की बात करने जाए तो LSM पीयूष ग्रेनेड करने की फिलहाल तो कोशिश कर रहे हैं, देखते हैं ये ग्रेनेड कनेक्ट कर पाते हैं, अगर ये ग्रेनेड कनेक्ट हो जाता है तो हमें पीक्स निकालते हुए भी दिख सकते हैं पीयूष। अगर हम नूब के बाद जाते हैं फटाफट से तो नूब इज प्लेइंग एब्सोल्युटली ग्रेट एट दिस मोमेंट, उनके खाते में हमें फिलहाल के लिए सिर्फ एक ही किल देखने को मिल रहा है बट अपने टीम को काफी अच्छा सपोर्ट दे रहे हैं एंड ही कैन बी नॉक्ड आउट बाय जोन, नहीं जोन की वजह से नॉक आउट नहीं हो पाएंगे, जस्ट 1 HP पे बचेंगे जोन के बाहर, जोन के अंदर टाइम रहते जाना पड़ेगा। एंड टीम 18 के बाद अगर हम जाते हैं तो टीम 18 के प्लेयर्स ने यहाँ पे टीम 10 के दो प्लेयर्स को फिनिश आउट कर दिया एंड टीम 10 इज गोइंग टू रिमेनिंग विद ओनली लास्ट टू प्लेयर्स जोकर एंड डॉग इज गोइंग टू बी द लास्ट टू प्लेयर्स स्टैंडिंग फ्रॉम देयर टीम जोकर को यहां पे स्पॉट पर देता है लेकिन नूब को फिनिश आउट कर दिया गया है। ओके बात करने जाए तो हॉग इज ऑन 5 HP अपने आपको हील आउट करने की कोशिश कर रहे हैं, देखते हैं क्या कर पाते हैं। यहां पे टीम मीटिंग के पास अगर हम फिर से जाते हैं तो देखो ड्यू सेल्फ विद ओनली लास्ट प्लेयर टीम 24 की अगर हम बात करते हैं बीयूडीएफ के प्लेयर्स हमें देखने को मिल रहे हैं मोशी एज वेल एज लीडर इज गोइंग टू बी द लास्ट प्लेयर एंड रीड लीडर का हमें लीडर गेम प्ले दिखेगा यानी ये भी देखने वाली बात रहेगी क्योंकि दो मैचेस से लगातार काफी अच्छा गेम प्ले दिखा रहे हैं, क्या लास्ट में भी अपनी टीम के लिए एक कर पाते हैं यानी केओ की बात करें तो केओ भी सिर्फ दो प्लेयर के साथ में अभी रिमेन कर रहे हैं, एलएसएम की बात करने जाए तो एलएसएम भी सिर्फ एक प्लेयर के साथ रिमेन कर रहे हैं। पीयूष इज गोइंग टू बी द लास्ट प्लेयर स्टैंडिंग फ्रॉम हिज टीम एज वेल एज अगर हम यहाँ पे 18 के पास फिर से जाते हैं तो स्मोक करके जोन के अंदर जाने का प्लान बना रहे हैं, इसीलिए जोन के अंदर चले भी जाएंगे एंड आई थिंक यहाँ पे ये शैक को ही अपना होल्ड करना चाहिए उन लोगों को वरना यहाँ पे उन लोगों के वांदे लगते हुए हमें दिख सकते हैं। केओ यहाँ पे बिल्कुल भी उनको चांस देना नहीं चाहते, स्मोक कर रहे हैं जोन के अंदर जाना है, देखते हैं क्या जोन के अंदर जा पाते हैं। ड्रोन व्यू की बात अगर हम यहाँ पे करते हैं तो काफी कमाल हमें देखने को मिलेगा, ओ भाई साहब क्या ही यहाँ पे नॉक निकला है LSM पीयूष का नाउ दिस कैंड इज गोइंग टू बी द लास्ट सेशन फ्रॉम LSM एट दिस मोमेंट। मोशी को भी यहाँ पे नॉकआउट कर दिया गया, लीडर की अगर हम यहाँ पे बात करते हैं तो लीडर मॉली करने की कोशिश कर रहे हैं लास्ट प्लेयर बच्चों अपनी टीम की तरफ से एंड मुश्किल होगा इनके लिए ये क्लच करना, उनको पता है कि उनके राइट हैंड साइड पे LSM की स्क्वाड है सामने उनके, उनको पता है कि 4ECX स्क्वाड है, देखते हैं कि यहाँ पे क्लच कर पाएंगे या नहीं। मॉली लिया एक और मॉली करने की कोशिश कर रहे हैं, ज्यादा आगे जाएंगे तो शायद से फिनिश आउट भी हो सकते हैं, जैसे कि मैंने बोला था जागे है ज्यादा आगे जाएंगे तो फिनिश आउट हो जाएंगे, वही हुआ एंड फिनिश आउट हो गए हैं। नाउ इज गोइंग टू बी अ 1v2v3 LSM पीयूष यहां पे फिनिश आउट हो रहे हैं। नाउ टीम 18 ने फिर से चिकन डिनर ले लिया है, भाई क्या चल रहा है ये, ओ भाई साहब व्हाट इज दिस बिहेवियर ब्रदर, ओ भाई रैंगल में भी भाई आप लोगों ने चिकन डिनर लिया, इसमें भी आप लोगों ने चिकन डिनर लिया, मतलब दिखाना क्या चाहते हो, नहीं ये मजाक हो रहा है, एक सेकंड मजाक हो रहा है, ओ भाई मारो इन्हें कोई, मारो मारो भाई मारो इन्हें कोई, क्या हो रहा है ये 4ECX क्या चल रहा है ब्रो, ऐसा ना खोलो यार, ऐसा ना खेलो, ओ माय गॉड। अगर हम यहाँ पे बात करने जाए तो 4ECX आ चुके हैं फर्स्ट पोजीशन पे विद अ टोटल ऑफ 11 किल्स एज वेल एज सेकंड पोजीशन में देखने को मिलेंगे KO के प्लेयर्स विद अ टोटल ऑफ 8 किल्स एज वेल एज थर्ड पे हमें देखने को मिल रहा है LSM के स्क्वाड विद टोटल ऑफ 4 किल्स, फोर्थ पे हमें देखने को मिल रहा है UDF के प्लेयर्स विद 5 किल्स एंड पांचों के लिए यहाँ पे मोशी ने लिए है एंड अपनी टीम को एक तरीके से काफी ऐसा कैरी करके लेके गए यहाँ पे मोशी।
फिर पे अगर हम बात करने जाए तो फिर पे हमें देखने को मिलेंगे डेविल एंडरसन स्क्वाड विद अ टोटल ऑफ ओनली 2 किल्स। फिर पे हमें देखने को मिलेंगे टीडी पावर की स्क्वाड विद अ टोटल ऑफ 2 किल्स। फिर पे हमें देखने को मिलेंगे वीएसटी की स्क्वाड विद टोटल ऑफ 5 किल्स एज वेल एज 8th पे हमें देखने को मिलेंगे टीएफ की स्क्वाड विद 1 किल। 9th पे हमें देखने को मिलेंगे यूपी50 के प्लेयर्स विद टोटल ऑफ 4 किल्स। 10th पे हमें देखने को मिलेंगे लास्ट के प्लेयर्स की बात करने जाए तो आए हैं 10th पोजीशन पे विद अ टोटल ऑफ 3 किल्स एंड सो ऑन। हमें सारे प्लेयर्स देखने को मिलेंगे। सो दिस इज गोइंग टू बी द कंप्लीट लिस्ट के कौन से टीम कौन सी पोजीशन पे आई एंड काफी कमाल मैच हमें देखने को मिला। भाई मारो यार कोई उन्हें, क्या चल रहा है गाइस, बार बार दोनों मैच बैक टू बैक चिकन डिनर लेके गए, ऐसा चलता रहा तो भाई फाइनल तो इनका इनके मुट्ठी में होगा गाइस। चलो देखते हैं क्या होता है अगले मैच में। सो टिल देन जब तक हमारे थर्ड मैच का आईडी पास आता है यू गाइस एंजॉय द म्यूजिक एंड आई विल बी राइट बैक इन कपल ऑफ मिनट्स। प्लीज मेक श्योर टू लाइक एंड सब्सक्राइब, जिसने भी नहीं करा है मेक श्योर टू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब एज वेल एज मेरे चैनल को भी आप लोग विजिट कर सकते हैं। एजेंट 50 नाम है मेरे चैनल का एज वेल एज आप लोगों को मैं इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगा सेम नेम से। तो थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग एंड टिल देन यू गाइस एंजॉय द म्यूजिक एंड आई विल बी राइट बैक इन कपल ऑफ मिनट्स। थैंक यू सो मच। Just full of jealousy, yeah, this legacy. You gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen no rest of me. I just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it known. They call me obsessive, oh I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive even though. Joey ain't gonna lie, life's tough. Try to get by, life's rough. Try to do it right, it's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love. Still gonna die for what I love. Still gonna try, I won't give up. Still gonna fight until I've won. They say I'm way too obsessed and I've got nothing left. And I'm not quite there yet. But those words, they'll regret. Cause I've got something left. Studied them religiously so I don't repeat history. And people won't admit to me they don't want a victory. Bad enough to get a C, they'd rather just go leave it be. And all this journey I've been on since 13, working hard and learning, never stopping searching. Yeah, it's burning, all this passion hurts me. I took action working, writing down these words. No, I'm not okay, I just wanna be something. I don't wanna be nothing, living all alone. No, I'm not alright, I'm just barely getting by. But I'll tell you I'm just fine, so you leave me alone. They say I'm way too obsessed and I've got nothing left. And I'm not quite there yet, but those words they'll regret. Cause I've got something left and I'm not giving in. I will not let them win, I won't stop till the end.
Never gonna make it. There's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Aren't you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Aren't you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Or will you fucking fight back? Fucking fight back. Everything you only knew, a lesser me. You're now my enemy. Wish you never met with me.
problem, you're the one that let me down. I'm looking at myself right now. The mirror nearly breaks itself. I'm screaming out cause I need help. And you're the one that let me down. I'm looking at myself right now. The mirror nearly breaks itself. The world better figure out fast who the hell you could trust. If you wanna make it past all the fakes and the lust, better figure out fast. Nah, this ain't what you want, you don't want it that bad. Can you give up all your stuff, pay attention to the facts and forget the media, figure out your own path? Can you figure out love or do you feel wrath? Can you hone that feeling and create an impact? Go get it, if you wanna go get it, get with it, ain't nobody gon' give it your ticket, gonna take a quick minute, don't quit it. Figure out your own limit, life is a test, the best make progress. Figure out what is next and carve a path, yes, no they never second guess, take a chance, no regret. If you wanna take a breath, give your blood and your sweat. When everything just breaks from all of your mistakes, don't let yourself feel down. Don't let yourself just drown. Only when you've lost everything are you free to do anything. Only when you've lost everything are you free to do anything. Only when you've lost everything are you free to do anything. And then when you lost everything, you lose the chance. And when everything is gone and you're feeling all alone, ओके गाइस, वी आर बैक अगेन. आगे सबके मौत का तमाशा देखने आगे गाइस. चलो तो अगर आई गए हो तो फटाफट से लाइक एंड सब्सक्राइब कर दो, मेक श्योर टू लाइक एंड सब्सक्राइब. और अब अपन देखेंगे सबका मौत का तमाशा इन सैनॉक, सबसे छोटा मैप पूरे पबजी मोबाइल का एंड सबसे ज़्यादा मौतें भी इस वाले मैप में होने वाली है. देखते हैं क्या होता है एंड कौन सी टीम यहाँ पर जीत पाती है. टीम 18 द डोमिनेटिंग टीम कहाँ गई भाई. ये द टीम 4ECX भाई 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 ले लो भाई, दिल ले लो मेरा. आप क्या खेल रहे हो भाई, खासकर बॉय. बाय बाय बॉयस, क्या खेल रहे हो भाई आप, मज़ा आ गया. चलो देखते हैं क्या होता है इस मैच में, कौन सी टीम चिकन ले जा पाती है. सैनॉक का मैप है, सबसे छोटा मैप है पूरे पबजी मोबाइल का. एंड अगर हम यहाँ पे प्लेन बात की बात करने जाए तो हमारा प्लेन पर चल रहा है फ्रॉम हातिन से लेके लगा वी तक का हमारा प्लेन पाथ है. दैट मीन्स काफ़ी टीमें हमें लैंड होती है, देख सकती है. इन पैराडाइज रिजॉर्ट बूट कैम्प शहर से कोई नटकी हुई टीम जाएगी. खाहो एज वेल एज कैंप अल्फा भी हमें काफ़ी टीम जाती हुई दिख सकती है. लेट्स सी क्या होता है एंड किस तरीके से हमें इस वाले मैच में सारी टीम्स का परफॉर्मेंस जाता हुआ दिखाई देता है. अगर हम फिलहाल के लिए बात करने जाए तो हमें देखने को मिल रहा है ये टीम 18 SLS LSM हमें जाते हुए दिखाई दे रही है नियर द कैंप अल्फा एंड उसके साथ में हमें काफ़ी अच्छी फाइट देखने को मिल सकती है. तो देखते हैं क्या टीम LSM यहाँ पे जीतेगी या टीम 4ECX सेम प्रीवियस एंड उससे पहले वाले मैच जैसा तबाही मचाएगी या नहीं, ये देखने वाली बात रहेगी. अगर हम यहाँ पे 20 कैंड की बात करने जाए तो 20 कैंड उतरे हैं, थोड़ा यहाँ पे डिस्टेंस पे चले गए हैं LSM के प्लेयर्स. एंड अगर हम यहाँ पे बात करने जाए
तो डेफिनेटली हमें अभी तो फाइट लेते दिखाई नहीं देंगे एलिसन के लिए, बट फिलहाल हमें फाइट होती दिखाई दे रही है बिटवीन टीम ST8 वर्सेस टीम BODO। एंड टीम BODO की बात की जाए तो ST8 के उधर से ही वांदे लगा दिए हैं। यहाँ पे ब्लेस टू ओपी को फिनिश आउट कर दिया गया है। रॉबिन की बात की जाए तो रॉबिन रॉबिन पता नहीं क्या कर रहे हैं, आई थिंक यहाँ पे लूट कर रहे हैं, लेकिन पबजी ने थोड़ा सा ज्यादा गांजा ले लिया था जिसकी वजह से यहाँ पे हमारा ग्लिच हो चुका है। देखते हैं कब तक ये ग्लिच ठीक होता है। यहाँ पे आई थिंक अभी थोड़ी देर में ठीक हो जाएगा। लेट्स सी क्या होता है इन किस तरीके से हेलो। यहाँ पे मैचेस हमें जाते हुए दिखाई देते हैं। अगर यहाँ पे किंग एसर की बात करनी जाए तो किंग एसर के हाथ में फिलहाल के लिए हमें M16 देखने को मिली है, एज वेल एज VSG के प्लेयर्स भी हमें देखने को मिलेंगे। वुड ने यहाँ पे नॉकआउट कराया, हर्ष ने भी यहाँ पे नॉकआउट कर दिया है, लेकिन फायदा क्या हमारा तो ग्लिच है। लेकिन अभी ग्लिच ठीक हो चुका है। एस ने यहाँ पे काफी अच्छा डैमेज दिया है टीम BODO के प्लेयर को। KO के प्लेयर भी हमें देखने को मिलेंगे। जोकर ने काफी अच्छा यहाँ पे नॉक किया अपने प्लेयर को, यहाँ पे रिवाइव करने की कोशिश कर रहे हैं। लेट्स सी क्या होता है किस तरीके से यहाँ पे अपना गेम प्ले कंटिन्यू कर पाते हैं। अगर हम अभी बात करने जाते हैं इस वक्त हमें देखने को मिल रहे हैं हॉक एज वेल एज डार्किंग एंड फेथ हमें देखने को मिल रहे हैं फ्रॉम KO एट दिस मोमेंट। एंड अगर हम यहाँ पे बात करने जाए तो फेथ के हाथ में हमें देखने को मिल रही है विक्टर विद ओनली वन बुलेट। एक बुलेट से क्या करेंगे पता नहीं है, लेकिन यहाँ पे रिलोड कर दिया है तो 33 बुलेट पे फिरते आ चुके हैं। एंड अब यहाँ पे थोड़ी तबाही मचाते हुए भी हमें देख सकते हैं। अगर हम अभी बात करें जाए तो वी आर सीइंग सम सम बिटवीन टीम एनिमी वर्सेस टीम KO एट दिस मोमेंट। एंड टीम एनिमी की बात करें जाए तो एनिमी के तो वांदे लग चुके हैं, एक किल यहाँ पे चला गया है। जोकर यहाँ पे कुछ नहीं कर रहे हैं, स्टैचू बने हुए हैं काफी प्लेस उनके सामने, रोड क्रॉस करी फायर करना नहीं चाहते थे। उन्हें भी पता था कि अगर मैं फायर करूंगा तो मेरा ऑमलेट बन जाएगा, इसके लिए उन्होंने रहने दिया। अपने टीममेट से काफी दूर है एंड अपना ऑमलेट बनाना नहीं चाहते, इसलिए थोड़ा पीछे रहे, होल्ड करके रखा। ऐसा हम बोल सकते हैं कि ट्रिगर डिसिप्लिन हम बोल सकते हैं इस चीज़ को, कि ट्रिगर डिसिप्लिन हमें काफी अच्छा देखने को मिला जोकर की तरफ में। नहीं तो कुछ प्लेयर्स क्या होते हैं, बंदा दिखा अरे बंदा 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 मार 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 ऐसा मारना स्टार्ट कर देते, जिसकी वजह से आपका ऑमलेट प्लस ब्रेड ऑमलेट सब बन जाता है। सो ट्रिगर डिसिप्लिन हमें काफी अच्छा देखने को मिला जोकर की तरफ से। अगर हम KO की बात की जाए तो KO के प्लेयर्स हमें देखने को मिल रहे थे स्टैंडिंग विद फोर प्लेयर्स एट दिस मोमेंट, जोकर फेथ हॉक एंड डार्किंग हमें देखने को मिल रहे हैं फ्रॉम स्लॉट 10 एंड इस समय जोन के अंदर है। एज वेल एज अगर हम यहाँ पे बात की जाए तो हरामी की स्क्वाड की हमें काफी फायदे देख सकती है, काफी अच्छा यहाँ पे डैमेज भी दिया, एक प्लेयर यहाँ पे नॉक फिनिश कर दिया गया है। अगर हम बात की जाए तो RF के प्लेयर के भी यहाँ पे बंदे लग चुके हैं, दो प्लेयर यहाँ पे नॉक है। लास्ट प्लेयर स्टैंडिंग फ्रॉम RF दिखते हैं अभी क्या कर पाते, ब्लैक इसको निपटा लास्ट प्लेयर स्टैंडिंग फ्रॉम RF एट दिस मोमेंट। अगर हम यहाँ पे बात करने जाए तो उनके पास में फिलहाल के लिए M16 है एज वेल एज बैरल हमें उनके हाथ में देखने को मिल रही है। रौनक हमें देखने को मिलेंगे, रौनक अगर यहाँ पे स्पॉट करते हैं तो इजीली उनको यहाँ पे नॉकआउट करते हुए भी हमें दिख सकते हैं। अगर हम हरामी की बात करें जाए तो हरामी नेमेसिस हमें देखने को मिल रहे हैं, रौनक एज वेल एज पंजाबी भी हमें देखने को मिल रहे हैं। लेट्स सी क्या कर पाते हैं यहाँ पे। UMP उनके हाथ में हमें देखने को मिल रही है जो मेरे तत्ती का है, हेलो हेलो, लेकिन देखते हैं क्या कर पाते हैं उसे। रौनक की बात की जाए तो रौनक के हाथ में हमें QBZ देखने को मिल रही है, हरामी को यहाँ पे नॉकआउट कर दिया गया है, नेमेसिस यहाँ पे नॉक है, पंजाबी भी आएंगे, पंजाबी यहाँ पे उनको नॉकआउट तो हमें दिख सकते हैं। यस इजीली उनको यहां पे फिनिश आउट कर देंगे तो टीम 16 टीम RF विल बी एलिमिनेटेड फ्रॉम द मैच। मेरे को पता है ऑल पे आवाज आ रही थी किसी की। अगर हम यहाँ पे बात करें जाए तो रौनक भी हमें देखने को मिलेंगे, अपने टीममेट के पास जाएंगे काफी दूर थे अपने टीममेट से कि भाई तुम लोग लड़ो मैं आता हूँ। जैसे फिनिश आउट कर अपने टीममेट के पास गए, मस्त लूट करेंगे, डागी की फाइट्स हमें कंटिन्यू करते हुए देख सकते हैं रौनक। अगर हम इस समय बात करें जाए तो बूट कैंप द हेल ऑफ अ प्लेस पूरे पबजी मोबाइल के बूट कैंप के मैप में, उधर हमें सिर्फ और सिर्फ RIP की स्क्वाड देखने को मिल रही है। एंड RIP कैन यू सी द क्रोनोलॉजी द हेल ऑफ अ प्लेस और उधर है RIP। RIP मतलब समझ रहे हो, मतलब कैसे समझाऊं अभी छोड़ो। अभी हम अभी बात करने जाए तो टीम 18 के प्लेयर्स हमें काफी पास नजर आ रहे हैं RIP के प्लेयर्स के। टीम 18 की बात करने जाए तो ओमेगा की स्क्वाड है, 4ECSCXB है स्क्वाड का नेम। सो लेट्स सी क्या होता है एंड क्या यहाँ पे अपना परफॉर्मेंस सेम दिखा पाएंगे हमें प्रीवियस दो मैचेस के जैसा या नहीं। इट्स गोइंग टू बी अ रियल इंटरेस्टिंग टू वॉच, लेकिन बाय बाय बॉय की बात करने जाए तो बार बार यहाँ पे घोड़ा बन रहे हैं, खड़े हो रहे हैं, घोड़ा बन रहे खड़े हो रहे हैं, आई डोंट नो व्हाई, थोड़ा यहाँ पे एक्सरसाइज कर रहे हैं ताकि आगे की फाइट अच्छे से ले सके। दिखते हैं क्या कर पाते हैं अभी यहाँ पे। ऑन द अदर एंड अगर हम बात करने जाए तो जोन इस वक्त हमें पूरा का पूरा फेवर करता हुआ दिख रहा है इन द एरिया ऑफ पाइनान एज वेल एज बूट कैंप। एंड इट्स गोइंग टू बी अ मिडिल प्लेस, बूट कैंप इज गोइंग टू बी द मिडिल प्लेस ऑफ दिस जोन। एंड काफी टीम हमें इस वक्त लेफ्ट एंड ईस्टर्न साइड एज वेल एज वेस्टर्न साइड में देखने को मिल रही है, दैट मीन वी कैन सी सम अर्ली फाइट बिटवीन ऑल ऑफ दीज टीम्स। अगर हम अभी बात करें जाए तो ड्रॉप हमें देखने को मिल रही है MK14 बेस 60 MO लेवल 3 बेस लेवल 3 MO लेवल 3 बैकपैक एज वेल एज एंड मैड किट के भी हमें देखने को मिल रहा है इस ड्रॉप के अंदर। एंड स्नाइपर सप्रेसर भी है एंड MK14 बाई खतरनाक वेपन है, इट्स वन ऑफ माई फेवरेट वेपन। एंड MK14
आप लोग लॉन्ग रेंज में भी आप लोग काफी अच्छी फाइट ले सकते हैं, एज वेल एज आप लोग ले भी सकते हैं क्लोज रेंज में। तो आप लोग जानते ही है कि MK14 क्या ही कमाल गन है। प्लीज स्पैक ENR को भी करते हैं ब्रदर। चलो ENR को दिखा देता हूँ आप लोगों को। ENR के हमें काफी सपोर्टर्स देखने को मिल रहे हैं। सो स्लॉट 21 की टीम है, लेट्स गो टू देम। स्लॉट 21 की अगर हम बात करते हैं तो स्लॉट 21 इज प्लेइंग विद ओनली सिंगर मैन, TMT के प्लेयर, TMT ही हमें देखने को मिल रहे हैं। एंड EMT तो मुझे कहीं देखने को नहीं मिल रहे, सिर्फ एक ही प्लेयर खेल रहे हैं। लेट्स सी क्या कर पाते हैं अभी यहाँ पे। उनके जस्ट ऊपर हमें नजर आ रहे हैं टीम 6 के प्लेयर जो होंगे हमारे एलक्राफ्ट के। एंड एलक्राफ्ट की बात करनी चाहे तो ये भी काफी अच्छे स्क्वाड है, काफी अच्छी फाइट ली है इन्होंने दूसरे प्लेयर्स के साथ। मैं देखते हैं क्या कर पाते हैं अभी यहाँ पे। उर्दू में कुछ लिखा है, मेरे को कुछ समझ नहीं आ रहा, बट ठीक है भाई, मैं तो पढ़ा लिखा नहीं हूँ। अगर मैं बात करने जाऊँ तो स्कैम विजेता हमें नजर आ रहे हैं, विला डेविल एंड खुशी इज गुड विद अ 4 प्लेयर फ्रॉम तांडव एट दिस मोमेंट। एंड तांडव की बात करने जाए तो तांडव ने भी हमें काफी अच्छा परफॉर्मेंस देके दिखाया है इन द लास्ट 2 मैचेस। देखते हैं क्या इस वाले मैप में भी ये सेम परफॉर्मेंस कायम रखते हैं। एंड इज गुड टू बी अ रियली इंटरेस्टिंग थिंग टू वॉच। एंड आफ्टर 7 मिनट्स अगर हम बात करने जाए तो वी आर स्टैंडिंग विद 17 टीम्स एज वेल एज 60 प्लेयर्स आर स्टिल अलाइव इन द मैच। एंड एज सच हमें कोई भी क्वालिफाई होती है दिखाई नहीं दे रही है एक्सेप्ट टीम UDF एज वेल एज टीम हरामी। एंड टीम हरामी की बात करने जाए तो एक रफ्तार यहां पे फिनिश आउट हो चुके हैं। एंड रौनक पंजाबी एंड नेमेसिस इज गोइंग टू बी द लास्ट प्लेयर स्टैंडिंग फ्रॉम टीम हरामी एट दिस मोमेंट। एंड हरामी भाई क्या ही नाम रखा है, खतरनाक। बात करने जाए तो पंजाबी भी हमें देखने को मिल रहा है अपने टीम में, इसके बाद जाने की यहाँ पे कोशिश कर रहे हैं। लेट्स सी क्या टाइम रहते जा पाते हैं या नहीं। एंड गाइस जिसने भी अभी तक लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं करा है फटाफट से लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिए। एंड प्लीज मेक श्योर कि आप लोग अपनी टीम का नाम स्पैम करते रहिए जिस भी टीम को आप लोग सपोर्ट कर रहे हैं। RIB के पास अगर हम जाते हैं तो RIB के प्लेयर्स हमें देखने को मिल रहे हैं नियर द एरियाज ऑफ बूट कैंप। एंड बूट कैंप के काफी आगे आ चुके हैं, एक तरीके से मिडल कंपाउंड्स में अपनी पोजीशन होल्ड करते हुए हमें दिखाई दे रहे हैं। एंड RIB की बात करने जाए तो वर्सेस हमें देखने को मिल रहे हैं जैकॉब एज वेल एज फ्लिक व्हाइट इज गुड टू बी द 3 प्लेयर्स फॉर RIB एट दिस मोमेंट। देखते किस तरीके से हमें फाइट कंटिन्यू करते दिखाते हैं। UDF की बात करें तो UDF इज टेकिंग फाइट अगेंस्ट TEF एंड EF की बात करें तो उनके प्लेयर्स को आप स्पॉट किया, थोड़ा बहुत डैमेज भी दिया है। लेकिन हरामी के प्लेयर्स के साथ में भी हमें यहाँ पे फाइट कंटिन्यू होते दिखाई दे रहे हैं। रौनक यहाँ पे फंस चुके हैं काफी मुसीबतों में। एंड रौनक की बात करने जाए तो ही कैन बी नॉक्ड आउट इजीली, यहाँ पे नॉकआउट भी हो सकते हैं या तो किसी प्लेयर को हमें यहाँ पे नॉकआउट करते हुए भी हमें दिख सकते हैं। TF की बात करें जाए तो TF इज ऑल्सो स्टैंडिंग विद 3 प्लेयर्स, कार्टून अयाम एज वेल एज ब्राउन इज गोइंग टू बी द 3 मेन प्लेयर्स फ्रॉम TF एट दिस मोमेंट। 3v4 खेल रहे हैं, डिफिकल्ट सिचुएशन है इनके लिए कि वो लोग यहाँ पे जीत पाए, बट देखते हैं क्या कर पाते हैं यहाँ पे। अगर हम फिर से यहाँ पे UDF के बाद जाते हैं तो UDF के लीडर जिन्होंने काफी अच्छे यहाँ पे क्लचेस दिखाए थे हमें प्रीवियस मैचेस में, आई एक्सपेक्ट कि इस मैच में भी हमें वैसे क्लचेस उनकी तरफ से देखने को मिले, बट काफी मुश्किल होने वाला है उनके लिए भी बिकॉज अकेले प्लेयर बेचारे कितना ही करें क्लचेस क्या कर पाते हैं अभी यहाँ पे। अगर मोशी की बात करें जाए तो मोशी भी हमें देखने को मिलेंगे, एक प्लेयर चाइनीज प्लेयर यहाँ पे नॉकआउट हो चुके हैं, शिंगशांग पे नॉकआउट हो चुके हैं। एंड रौनक हमें देखने को मिलेंगे, रौनक की तरफ में फ्री फायर देने की कोशिश कर, बट अनफॉर्चुनेटली उनको यहाँ पे शॉट कनेक्ट नहीं कर पाएंगे। चाइना की बात करें तो चाइनीज हमें देखने को मिल रहे हैं जिन्होंने कोरोना वायरस फैलाया था, देखते क्या कर पाते हैं अभी यहाँ पे। भाई कोरोना वायरस फिर से लेके जाओ नहीं चाहिए हमें। अगर हमें बात करें जाए तो लेंसर भी हमें देखने को मिल रहे हैं, देखते क्या कर पाते हैं यहाँ पे। लेंसर किस तरीके से हमें यहाँ पे फाइट कंटिन्यू करते हुए दिखाई देते हैं। लेंसर ने रौनक को स्पॉट कराया, उनके तो फायर भी कराया, उनको यहाँ पे फिनिश आउट करते हुए भी हमें नजर आएंगे। सो टीम हरामी इज एलिमिनेटेड फ्रॉम द मैच। एंड फिर से एक तरीके से अर्ली एग्जिट यहाँ पे ले लिया हरामी के प्लेयर्स ने, आई डोंट नो व्हाई, लेकिन काफी अच्छी टीम है यार, अच्छे से खेलते भी है एंड काफी अच्छे किल्स भी हमें उनके खाते में देखने को मिल रहे थे। ओके सो नहीं मिल रहे थे, नहीं मिल रहे थे, लेट मी जस्ट सी। ओके 4 किल्स थे उनके खाते में। एंड देखते हैं अब आगे अगले मैच में अपना कैसे परफॉर्मेंस करते हुए हमें दिखाई देते हैं। टीम 22 की बात करें जाए तो TF के प्लेयर हमें देखने को मिलेंगे, कार्टून आयाम एज वेल एज ब्राउन इज गोइंग टू बी द 3 प्लेयर। और एनिमी के पास अगर हम जाते हैं तो एनिमी के प्लेयर्स भी काफी कमाल यहाँ पे खेल रहे हैं, सो लेट्स क्विकली गो टू देम, देखते हैं वो लोग यहाँ पे क्या कर रहे हैं। अगर एनिमी की बात करें जाए तो वैम्पायर हमें देखने को मिल रहे, जोकर भी हमें देखने को मिल रहे, जोकर की बात करें तो वो यहाँ पे नॉक है। एंड डेफिनेटली यहाँ पे उठ के डेफिनेटली कुछ ना कुछ करना चाहते होंगे अपनी टीम के लिए, लेट्स सी क्या कर पाते हैं। BODO की बात करें जाए तो पावर हमें यहाँ पे नॉकआउट नजर आ रहे हैं, उनको इजिली यहाँ पे रिवाइव मिल जाएगा, बट क्या वो आगे अपनी फाइट अच्छे से कंटिन्यू कर पाएंगे या नहीं, इट्स गोइंग टू बी अ रियली बिग क्वेश्चन। टीम 13 की बात करने जाए तो 7 सिस्टर्स के प्लेयर हमें देखने को मिल रहे हैं एंड दे आर आल्सो होल्डिंग देयर प्लेसेस क्वाइट वेल एट दिस मोमेंट। जोन के बाहर है, जोन के अंदर आने की कोशिश करना चाहते हैं लेकिन उनके जस्ट आगे हमें नजर आ रहे हैं UDF के प्लेयर। एंड UDF की बात करने जाए तो डेविल आई थिंक उन्होंने यहाँ पे एक नॉक निकाल, ओके डेविल इनके प्लेयर नहीं है, सो डेविल हमें देखने को मिल रहे हैं।
फ्रॉम स्लॉट 17 जिन्होंने काफी अच्छा यहाँ पे नॉक निकाला है ऑफ टीम 20। देखते हैं कैसे बाकी की फाइट कंटिन्यू करते हुए दिखाई देते हैं। आरएफ के प्लेयर्स है, आरएफ बची हुई है सिर्फ और सिर्फ तीन प्लेयर्स के साथ में। विजन यहाँ पे फिनिश आउट हो जाएंगे। नाउ इट्स गोइंग टू बी द लास्ट थ्री मैन शो जो होंगे हमारे इस वक्त रोहन एज वेल एज सरप्राइज एंड CNOP। देखते हैं क्या कर पाते हैं यहाँ पे तीनों प्लेयर्स। सरप्राइज ओपी की बात की जाए तो सरप्राइज ओपी के बाद में हमें फिलहाल के लिए देखने को मिल रही है M4 एंड M4 इज एन रियली गुड वेपन, गॉड वेपन हम बोल सकते हैं M4 को। एंड अगर आपके पास में M4 है एंड अगर आपको स्प्रे देना आता है तो आप लोग इजीली यहां पे किसी भी प्लेयर को नॉक एंड फिनिश आउट कर सकते हैं। ENR is eliminated, brother. Team 21 is eliminated from the match and I'm really sorry to say that but they are RIP. टीम 22 की बात करने जाए तो कार्टून हमें देखने को मिलेंगे आयाम एज वेल एज ब्राउनी। तीनों ही प्लेयर्स ने अपनी पोजीशन होल्ड करके रखी है। चुप, बिल्कुल रिस्क नहीं लेने का है, रिस्क लेने का ही नहीं है इनको, चुपचाप बैठने का कोने में एंड देखने का सबको कोई कैसे फाइट ले रहा है, समझ रहे हो। TF वही कर रहे हैं अभी, बाबू भैया का स्टाइल है। अगर हम UDF की बात करने चाहे तो मोशी हमें देखने को मिल रहे हैं, लीडर चाइना एज वेल एज लेंसर हमें देखने को मिल रहे हैं फ्रॉम स्लॉट 24। देखते हैं क्या कर पाते। ओके एलिमिनेट नहीं हुए, सॉरी ENR नहीं हुई एलिमिनेट, सॉरी मैंने देखा नहीं था। ओके सो ENR के TMT उर्दू यहाँ पे बचे हुए हैं एंड ही इज ट्राइंग टू गो इन जोन, जोन के उनके साथ रेस लगा रहे हैं एंड आई थिंक ये रेस हार जाएंगे। इन जोन के अंदर आ चुके हैं तो जोन को इन्होंने हरा दिया है, कॉन्ग्रेचुलेशंस टू हिम। TM विला को यहाँ पे स्पॉट करा है एंड अब फिनिश आउट हो जाएंगे एंड लेजेंड ने उनका यहाँ पे केल ले लिया है। सो आई वुड से कि मैं सही था, फिनिश आउट हो चुके हैं जैसे मैंने स्पॉट करा फिनिश आउट हो। लेकिन अभी अगर हम भी बात करने जाए तो यहाँ पे गॉड ने फिनिश आउट कर दिया है GSK क्लियर को, फंस चुके हैं उनको यहाँ पे नॉकआउट कर दिया। एंड नाउ टीम 13 इज गोइंग टू बी गोइंग टू स्टैंड विद ओनली लास्ट टू प्लेयर्स। एंड टीम 13 की बात करें जाए तो दो प्लेयर यहाँ पे बचे हुए, WNL एज वेल एज लेजेंड। एंड लेजेंड के यहाँ पे जंड कर दी उनकी जिंदगी, उनको यहाँ पे डैमेज कर दिया है। ही जॉन 60 HP दिस मोमेंट अपने आप को हील करना चाहते हैं लेकिन देखते हैं क्या हील कर पाते हैं या नहीं। WNL की बात के अंदर तो जोन के बारे अपने टीममेट्स के बिल्कुल भी पास हमें नजर नहीं आ रहे। आई डोंट नो व्हाई, कहां जाने की कोशिश कर रहे हैं, नदी पार कहीं जाने की कोशिश कर रहे हैं। लेट्स सी क्या कर पाते हैं अभी यहां पे। टीम 17 की बात की जाए तो टीम 17 हमें देखने को मिलेंगे टांडव की स्क्वाड एंड टांडव इज होल्डिंग द प्लेस क्वाइट वेल राइट नाउ। लेटे हुए हैं, विला को पता चला है कि एक प्लेयर को नॉकआउट करा है। डेविल एकदम मर्दों की तरह यहां पे खेलते हुए नजर आ रहे हैं एंड यहाँ पे स्पॉट करा है सरप्राइज को, उनकी तरफ फायर भी करेंगे। अनफॉर्चुनेटली उनके यहाँ पे फिर नॉकआउट करते हमें दिखाई नहीं देंगे। खुशी की बात करने जाए तो खुशी काफी खुश है, हड्डी के पास में लेटी हुई है एंड प्रोन डाउन है। देखते हैं क्या कर पाती है अभी यहाँ पे। टीम एटिंग की बात की जाए तो ओमेगा ध्रुव यहाँ पे नॉक है एज वेल एज बिनोद ओपी हमें देखने को मिल रहे हैं एंड बॉय भी यहाँ पे नॉक है। मेरा फेवरेट प्लेयर यहाँ पे नॉक है, मेरा फेवरेट फिनिश आउट हो गया। एंड नाउ ओमेगा इज गोइंग टू स्टैंड विद ओनली बिनोद ओपी एंड बिनोद फिर से अपना नाम स्पैम करेंगे कमेंट्स में एंड ही विल गेट फेमस राइट नाउ। टीम 19 की बात करने जाए तो EPM के प्लेयर हमें देखने को मिल रहे हैं, लास्ट के यहाँ पे स्पॉट करा है एंड लास्ट के यहाँ पे वांदे लगाते हुए हमें नजर आ रहे हैं बट अनफॉर्चुनेटली यहाँ पे नॉकआउट करते हुए हमें नजर नहीं आएंगे। वाओ का 98 की अगर हम बात करें जाए तो का 98 तो नाम रखा है इन्होंने लेकिन का 98 हमें उनके हाथ में देखने को नहीं मिल रहा है, डोंट नो व्हाई। M4 चला रहे हैं हाथ में, स्पॉट कर रहे हैं यहाँ पे शुभम को, शुभम की तरफ फायर करते हुए नजर आ रहे हैं। तो शुभम कैन बी नॉकड आउट इजी, यहाँ पे स्प्रे देने की कोशिश कर बट अनफॉर्चुनेटली शुभम को यहाँ पे नॉकआउट नहीं कर पाएंगे। UDF की बात करें तो मोशी हमें देखने को मिले चाइनीज लैंसर एज वेल एज लीडर इज गोइंग टू बी द फोर्थ प्लेयर फ्रॉम UDF एट दिस मोमेंट। टीम 22 की बात की जाए तो TTEF हमें देखने को मिल रहे हैं एंड फिर से रिस्क नहीं लेने का, बाबू भैया का स्टाइल है, होल्ड करके रखा है एंड करे भी क्यों नहीं, जोन के अंदर है यार फिलहाल एंड बाबू भैया का स्टाइल बहुत अच्छे से कॉपी कर रहे हैं, रिस्क लेने का इच्छा नहीं है भाई। 3v4 खेल रहे हैं, 4 किल खाते में और क्या चाहिए भाई, आराम से होल्ड करो, लास्ट में निकलो, बुम बम दे दो, चिकन ले लो, देखते क्या कर पाते हैं। तो फाइनली यहाँ पे फिनिश आउट हो चुकी है 4 ECS X स्क्वाड, तब देखते क्या कर पाते हैं यहाँ पे। टीम 10 की बात करने जाए तो टीम 10 के भी अब यहाँ पे थोड़ी बहुत मुसीबतें बढ़ चुकी है बिकॉज जोकर इज गोइंग टू बी द लास्ट प्लेयर स्टैंडिंग फ्रॉम KO एट दिस मोमेंट। यहाँ पे KO जोकर ने स्पॉट कराया आयाम को, उन्होंने फायर भी करा, अनफॉर्चुनेटली उनको यहाँ पे नॉकआउट नहीं कर पाएंगे एंड जोकर यहाँ पे हमें 1 HP देखने को मिल रहे हैं। यहाँ पे उन्होंने स्पॉट कराया आयाम को, उनके तो फायर भी करा है लेकिन अगर थोड़ा और पीक दे देते तो शायद से यहाँ पे फिनिश आउट हो सकते थे। जोकर अपने आप यहाँ पे हील आउट कर लेंगे एंड आयाम आ चुके हैं उनके ऊपर, देखते हैं कि आयाम यहाँ पे उनको नॉकआउट कर पाएंगे, फिनिश आउट कर पाएंगे। इजीली फिनिश आउट कर दिया आयाम के भी, अब यहाँ पे थोड़ी बहुत मुसीबतें बढ़ चुकी है बिकॉज ही इज ऑन 1 HP। देखते हैं क्या कर पाते हैं अभी यहाँ पे। टीम सिंह की बात की जाए तो टीम सिंह के लिए भी हमें देखने को मिल रहे हैं, दे आर स्टैंडिंग विद 3 प्लेयर्स एट दिस मोमेंट
किंग हमें देखने को मिल रहा है, किंग ग्रेनेड करेंगे नियो की तरफ में, ये ग्रेनेड कनेक्ट होता है तो नियो विल बी नॉक्ड आउट। ओके थोड़ा सा दूर रह जाएगा नियो से ये ग्रेनेड, वरना नियो के यहाँ पे वांदे लग जाते। ब्लर के सर यहाँ पे डॉक है, उनको इजीली यहाँ पे फिनिश आउट करने के चांसेस बन चुके हैं, देखते क्या कर पाते हैं। टेल पांडा हमें देखने को मिल रहे हैं, उनका यहाँ पे स्कोप ग्लिच है। नियो हमें देखने को मिल रहा है, नियो यहाँ पे नॉकआउट होते हैं। पांडे सेकंड में लास्ट प्लेयर, देखते क्या कर पाते हैं यहाँ पे, किया अपने टीममेट्स को बचा पाएंगे या नहीं। LSM की बात करने जाए तो LSM के चारों प्लेयर अभी दमे जिंदा नजर आ रहे हैं। मौत बीस्ट का नूब एज वेल एज पीयूष इज गोइंग टू बी द लास्ट होप प्लेयर स्टैंडिंग फ्रॉम LSM एट दिस मोमेंट, देखते हैं क्या कर पाते हैं। एंड वी आर गोइंग टू स्टैंड विद ओनली लास्ट 9 टीम्स एंड ओवरऑल अगर हम बात करने जाए तो इट्स गोइंग टू बी 2 vs 2 vs 3 4 vs 1 vs 4 vs 1 vs 1 vs 3 vs 2 fight, देखते हैं कौन सी टीम यहां पे जीत पाती है। जोन की बात करने जाए तो जोन हमें पूरा खाली नजर आ रहा है भाई। पबजी वाले जोन इसलिए देते हो ताकि तुम उनके अंदर खेल सको गाइस, तो जोन के अंदर जाइए, जोन के अंदर खेलिए, बाहर खेल के क्या मिलेगा। जस्ट जोकिंग गाइस, अकॉर्डिंग टू द सिचुएशन चलना पड़ता है जो यहाँ पे हर एक टीम कर रही है जोन के एजेस पे, जोन के अराउंड पोजीशंस होल्ड कर रहे हैं, देखते हैं क्या कर पाते हैं। अभी यहाँ पे टीम तांडव या अकेली टीम हमें देखने को मिल रही है जोन के अंदर जो आ चुके हैं, देखते हैं क्या कर पाते हैं अभी यहाँ पे, किस तरीके से यहाँ पे खेलने खेलते हमें दिखाई देते हैं। LSM की बात करें जाए तो LSM इज प्लेइंग एब्सोल्युटली ग्रेट एट द मोमेंट, चारों प्लेयर यहाँ पे जिंदा है, 4 किल ऑलरेडी हमें उनके खाते में देखने को मिल रहे हैं। एंड चिकन डिनर के काफी पास हमें नजर आ रहे हैं, पीयूष अपने आप को हेल्थ केयर लगाते हुए नजर आ रहे हैं, बाय सेल्थ केयर टू माय गॉड, तो हील बैटल के पूरा रेडी है यहाँ पे पीयूष, देखते हैं क्या कर पाते अभी। TD 2 KD TBD की अगर हम बात करने जाए तो उनके हाथ में हमें सिर्फ लास्ट हेल्थ किट देखने को मिल रहा है, ही विल बी फिनिश्ड आउट ऑफ द जोन, फिनिश आउट हो जाएंगे। एंड वी आर नाउ वी आर गोइंग टू स्टैंड विद ओनली लास्ट 6 टीम्स, अगर हम यहाँ पे बात करने जाए पूरे ड्रोन व्यू की तो ड्रोन व्यू तो काफी हमें खतरनाक देखने को मिल रहा है। विनोद ओपी यहाँ पे फिनिश आउट हो जाएंगे आयाम की तरफ से, एंड आयाम यहाँ पे काफी खतरनाक खेल भी रहा है। विजेता की बात करने जाए तो विजेता ने अपनी पोजीशन होल्ड करके रखी है शेक के अंदर, एंड नूब हमें देखने को मिलेंगे जिन्होंने अपने ऊपर पूरी तरीके से धूम्रपान कर दिया है एंड धूम्रपान के अंदर बैठे हुए एंड अपने आप को बचाने की कोशिश कर रहे हैं। एक और स्मोक करेंगे अपने लेफ्ट साइड में ताकि थोड़ा बच सके, आगे साथ जाने की कोशिश कर रहे हैं, लेट्स सी यहाँ पे बच पाएंगे या नहीं। नाउ वी आर गोइंग टू स्टैंड विद ओनली लास्ट 4 टीम्स एंड पीछे के साथ में हमें नजर आ रहे हैं रोहन ओपी जिनके पास में 5 ही हेल्थ किट है, तो है एज सच हमें इतनी हील बैटल करते हुए दिखाई नहीं देंगे, एंड अगर हील बैटल के चांसेस बन जाते हैं तो ही विल बी फिनिश आउट ऑफ द जोन ओनली। टीम 17 की बात करने जाए तो टीम 17 के प्लेयर हमें देखने को मिल रहे हैं, डेविल स्मोक करने की यहाँ पे कोशिश कर रहे हैं, उनके तरफ ग्रेनेड आया काफी कमाल का, हमें ग्रेनेड करा नूब ने बट अनफॉर्चुनेटली कनेक्ट नहीं कर पाएंगे। एक और ग्रेनेड कराए, स्मोक कराए, ओके स्मोक वेट करने की कोशिश करी है, देखते क्या कर पाते हैं। टीम 22 की बात करने जाए तो आयाम हमें देखने को मिलेंगे, लास्ट 3 हेल्थ किट है एज वेल एज बैकपैक अपने यहाँ पे फेंक दिया है, तो लिमिटेड नंबर ऑफ एमोज, लिमिटेड नंबर ऑफ हेल्थ किट एज वेल लिमिटेड नंबर ऑफ हील्स भी हमें उनके पास देखने को मिल रही है, देखते क्या कर पाते हैं। यहाँ पे खुशी को अगर हम यहाँ पे स्पॉट करते हैं तो खुशी यहाँ पे अपनी पोजीशन होल्ड करते हमें दिखाई दे रहे हैं, लेट्स सी क्या कर पाते हैं अभी। यहाँ पे डेविल की अगर हम बात करते हैं तो डेविल की तरफ में ग्रेनेड आएगा, खुशी की तरफ में भी, तो दोनों को यहाँ पे थोड़ा थोड़ा डैमेज दिया है ग्रेनेड ने, बट LSM के पास में मौका है तो वो यहाँ पे सेकंड ले जा सके। रोहिन हमें देखने को मिलेंगे, डेफिनेटली यहाँ पे प्लेयर को नॉकआउट करा है, अयान के पास यहाँ पे मौका है कि वो जाके दो खेल अपने खाते में ले सके, लेट्स सी क्या कर पाते हैं। बीस कैंड की अगर हम बात करें, नूब यहाँ पे नॉकआउट है, उनको यहाँ पे फिनिश आउट कर देगा, LSM को यहाँ पे बॉक्स में यहाँ पे स्पॉट कर रहा है, उनको यहाँ पे नॉकआउट भी कर देंगे। अयाम इज प्लेइंग एब्सोल्युटली ग्रेट, 20 कैंड उनके जस्ट नीचे हमें नजर आ रहे हैं, स्पॉट भी कर लिया है 20 कैंड को, उजी उन्होंने हाथ में ले लिया, उनको पता है कि उजी इज अ बीस्ट वेपन इन क्लोज रेंज, बट 20 कैंड को क्या फायदा, 20 कैंड को तो कोई परवाह ही नहीं, इजिली उनको फिनिश आउट कर दिया। उजी लाओ या AKM, इजिली आप हार जाओगे अगर आपके पास एक्यूरेसी एंड जिगल आपका अच्छा है तो। लास्ट हेल्थ किट पीयूष के पास, 22 हेल्थ किट उन्होंने ऐसे ही खाली कर दिए है, हेल्थ किट अब लास्ट बचा हुआ है, देखते हैं क्या कर पाते हैं। यहाँ पे 20 सेकंड की अगर हम बात करने जाए सो इज गोइंग टू बी 1 vs 1 fight, जो हमें अब देखने को मिलने वाली है इन दोनों प्लेयर्स के बीच में। पीयूष अपने टीममेट को कवर फायर देने की कोशिश कर रहे हैं, थोड़ी अच्छी से नजर बचे हुए हमें नजर आ रहे हैं। नाउ 1 प्लेयर इज रिमेनिंग, 1 अभी हमें नजर आ रहे हैं, कौन प्लेयर जीतेगा। What was that? 1 HP पे थे, 1 HP पे थे, 1 HP पे था भाई तांडव का प्लेयर, only on 1 HP. Then also he has taken the chicken dinner, absolutely great. LSM के पास में काफी कमाल मौका था कि वो चिकन डिनर ले जा सके, बट उन्होंने गवा दिया।
दैट वॉज रियली अनएक्सपेक्टेड फ्रॉम दैम, बट काफी कमाल यहाँ पे खेले LSM के प्लेयर्स भी. सो टांडव ने यहाँ पे ले लिया है चिकन डिनर विद अ टोटल ऑफ 8 किल्स एंड काफी कमाल यहाँ पे खेले. एज वेल एज LSM की बात करने जाए तो फिफ्थ पोजिशन सेकंड पोजिशन पे आया विद टोटल ऑफ 5 किल्स. थर्ड पे हमें देखने को मिलेंगे TEF के प्लेयर्स विद टोटल ऑफ 11 किल्स. फोर्थ पे हमें देखने को मिलेंगे RFX के प्लेयर विद अ टोटल ऑफ 5 किल्स. एज वेल फिफ्थ पे अगर हम बात करें तो BODO एग्जिस्ट की टीम हमें देखने को मिलेगी विद अ टोटल ऑफ 6 किल्स. ओके देन उसके बाद में हमें सिक्स पे देखने को मिलेगी ओमेगा एंड इज स्क्वाड विद 1 किल. सेवंथ पे हमें देखने को मिलेंगे फिलहाल के लिए हमारे एलक्राफ्ट के प्लेयर्स विद 5 किल्स. एट पे हमें देखने को मिलेंगे EMP के प्लेयर्स विद 2 किल्स. नाइन्थ पे नियो एंड इज स्क्वाड. टेंथ पे हमें RIP के प्लेयर्स देखने को मिलेंगे विद ओनली 2 किल्स. इलेवंथ पे UDF के स्क्वाड हमें देखने को मिलेगी एंड दे आर कम ऑन 11th पोजिशन विद अ टोटल ऑफ 8 किल्स. एंड ट्वेल्थ पे हमें देखने को मिलेंगे लास्ट के प्लेयर्स एंड लास्ट के प्लेयर्स आए हैं 12th पोजिशन पे विद 2 किल्स एंड सो ऑन. हमें सारे स्क्वाड्स देखने को मिल रही है. So this is going to be the complete overview of the match. कि कौन सी स्क्वाड कौन सी पोजीशन पे आई है एंड दैट दिस इज एन अमेजिंग मैच. काफी कमाल मैच हमें देखने को मिला. एंड फॉर दिस गाइस वी आर जस्ट वेटिंग फॉर द फोर्थ मैच. जैसे ही फोर्थ मैच आता है मैं मिलता हूं आप लोगों से कुछ ही समय में. टिल देन यू गाइस एंजॉय द म्यूजिक एंड आई विल बी राइट बैक. थैंक यू सो मच फॉर कमिंग ऑन द स्ट्रीम. प्लीज मेक श्योर टू लाइक एंड सब्सक्राइब. फटाफट से लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए. थैंक यू सो मच फॉर कमिंग. A sick nut, I like a quick buck. Wanna know what? I'm about to blow up. Caffeine in my cup, not lean in the blood. On the scene like a flood, and I've been through the mud. No, I can't get enough, like a challenge make it tough. No, it's not a bluff, cause I live for this stuff. And I take off the gloves just to break on my knucks. When I'm down on my luck, pick myself back up. Heavy hitter, and you know I'm not a quitter. No beginner, gonna be a steady winner. Maybe sinner, every time I rhyme is killer. What's a dinner? About to be the breadwinner. No cake, cause it's not my birthday. It's a work day, every day's a Thursday, man. And I'm thirsty for the grind and wordplay. You can't hurt me cause I already hurt me. When everything just breaks from all of your mistakes, don't let yourself feel down. Don't let yourself just drown. Lost everything, are you free to do anything? Only when you've lost everything, are you free to do anything? Only when you've lost everything, are you free to do anything? And then when you lost everything, you lose the chance. When everything is gone. Do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act. Head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong. Always moving on. Feel I don't belong, tell my boss to move along. Push myself to be the best. Die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams. Then you hit your teens, life ain't really what it seems. Try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all the art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed. My own adrenaline, yeah, I do just what I do. And I hope you let me in, let me in. I'm grateful, oh yeah. Able, oh yeah. I'm stable. Let me in, let me in. You know me, yeah. I got only a path, I'm lonely. I'm grateful, oh yeah. Able, oh yeah. I'm stable. Let me in, let me in. You know me, yeah. I got only a path, I'm lonely. Fake love, I want the real stuff.
stuff. Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path. If you want it bad, I'm gonna show you where it's at. Yeah, how you can get it back. Yeah, cause I ain't never done. I'll be number one, working hella hard until I get just what I want. Yeah, rises like the sun. Yeah, fatal like a gun. Shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I won. Yeah. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all the art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in. I'm yeah. grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable. I'll be there. Never leaving you in the
نصيحه لشخصيتك. اي نوت باغاني تخاف. They say life will bring discomfort, and I discovered we all just suffer, 'cause no one feels that bad. And it comes from one another, we hurt each other just like a lover, and don't think twice about that. And I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah. And I wanna feel something, but all I feel is pain. I wanna make a change, but you either pick yourself up or you let yourself down. Life will always be tough, so who the fuck are you now? Will you make it alone, or do you need someone else? I don't need anyone, I'll do it all by myself. Put up my guard, I don't wanna get torn apart. I start to feel my heart race faster, it's pumping hard. And all I want is to be something, that's why I just keep on running. Can't stop what you don't see coming, yeah, and you know I'm coming. How can I trust you if you don't trust me? I do what I do, 'cause it is just me, and nothing is new. No, I'm not lucky, I work my ass off, so I'll be some. You either pick yourself up or you let yourself down. Life will always be tough, so who the fuck are you now? Will you make it alone, or do you need someone else? Pull me apart, take me away, tell me it's all.
things we keep inside. I know I'll be alright. I'll fight with will and time. Yeah, I won't lose mine. Wake up and every day told me a promise that I would make it one day as an artist. Music's the only thing keeping me honest. I know that I want it, I'm hoping I got it. Addicted to all this remotely melodic. See how some people become alcoholics. Addiction is real but mine isn't as toxic. Although sometimes I feel a little psychotic. I know that I got it in me. Can't stop what's in me to the top. Believe me, I'm not resisting. It's all beginning. I'm all but willing to break the ceiling. Oh, I take a chance and do it. Take a stance and prove it to yourself and prove it. Every day you're moving, every day's a new one. Don't fear to lose one, bounce back and move on. The things we keep inside, I know I'll be alright. I'll fight with will and time. I won't lose my. Some days are my worst days, but every day is a work day. I fell in love with the wordplay. If it's a dream, then you're never really working. Now the tides are turning, and as I keep on learning, I only do what's worth it. Don't waste my time, cause I earned it. Never got rid of the. ओके सो वी आर बैक गाइस. हम आ चुके हैं द फाइनल मैच ऑफ द डे, फाइनल सेमीफाइनल्स के लास्ट मैच के साथ हम वापस आ चुके हैं. एंड कल से होने वाले हमारे फाइनल्स के राउंड स्टार्ट. एंड देखते हैं क्या होता है सेमीफाइनल्स के लास्ट मैच में. इट्स गोइंग टू बी अ रियली इंटरेस्टिंग मैच, काफ़ी कमाल का मैच होने वाला है. सो मेक श्योर टू लाइक एंड सब्सक्राइब. जिसने भी अभी तक नहीं करा है फटाफट से लाइक एंड सब्सक्राइब कर दो. एंड मेक श्योर कि आप लोग वन शॉट को उनके इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए. एंड अगर आप हो सके तो प्लीज़ मेरा चैनल भी विजिट कर लीजिएगा जिसका नाम है एजेंट 15. सो थैंक यू सो मच गाइस. एंड कास्टिंग कैसी लग रही है प्लीज़ चैट में बताइए. सो हियर वी गो, द मैच हैज बीन स्टार्टेड. सेम स्लॉट लिस्ट हमें देखने को मिल रही है. एंड अगर मैं बात करनी चाहे तो प्लेन पाथ हमारा जा रहा है फ्रॉम स्टेलबर्ग टिल नोवर अपना. दैट मीन्स काफ़ी टीमें हमें लैंड होती है देख सकते हैं. द एरियाज ऑफ कामिस्ट स्टेलबर्ग यासना पोलियाना मैंशन प्रिजन लिपोव का शेल्टर मिल्टा मिल्टा पावर. ऑब्वियसली नोवर अपना में भी जाएंगे. रोजॉक स्कूल स्कूल अपार्टमेंट पोचिंग की हाँ मिल्टा मिलिट्री बेस में भी शायद से हमें कोई ना कोई टीम जाती हुई दिख सकती है. लेट्स सी क्या होता है एंड किस तरीके से हमें यहाँ पे फाइट कंटिन्यू होती हुई दिखती है हर एक प्लेयर की. इट्स गोइंग टू बी अ रियली रियली इंटरेस्टिंग टीम टू वॉच. अगर हमें यहाँ पे बात की जाए तो एलक्राफ्ट के प्लेयर्स हमें जाते हुए दिखाई दे रही है. दी एरियाज ऑफ सेवर्नी एंड स्टेलबर्ग के इजाज के साथ जा रही है. हम रियली सॉरी स्टेलबर्ग के इजाज के साथ जाके अपनी लूट कंप्लीट करने की कोशिश कर रहे हैं. देखते हैं कि अपनी लूट अच्छे से कंप्लीट कर पाएंगे या नहीं एंड कहाँ हमें रोटेशन लेते हुए दिखाई देंगे. इट्स गोइंग टू बी अ रियली इंटरेस्टिंग टीम टू वॉच. अगर हम अभी बात करने जाए तो उसी के साथ हमें जाते हुए दिखाई दे रहे हैं टीम 11 जो है हमारी वी एस जी की स्क्वाड कामेश की के एरियाज के साइड में. एंड स्प्लिट लूट करने की यहाँ पे कोशिश भी करेंगे. अगर लास्ट के स्क्वाड की बात करने जाए तो लास्ट के प्लेयर्स हमें इस वक्त यासना पोलियाना में उतरते हुए दिखाई दे रहे हैं एज वेल एज उनके साथ में हमें उतरते हुए दिखाई दे रहे हैं टीम ईपीएम एज वेल एज टीम 17 के प्लेयर्स भी. एंड टीम 17 की बात की जाए तो ये वही स्क्वाड है जिन्होंने प्रीवियस मैच में टिकट लिया था जो है हमारी टीम टांडव. देखते हैं क्या इस मैच में भी टांडव मचा पाएंगे या नहीं क्योंकि काफी काफी इंटरेस्टिंग मैच होने वाला है. काफी इंपॉर्टेंट मैच रहेगा ये हर एक टीम के लिए. इंपॉर्टेंट तो रहेगा लेकिन उससे पहले यार ये पबजी वाले को थोड़ा गांजा कम दो यार फिर से ग्लिच हो गया. हम क्या करूं मैं भाई पबजी भाई नहीं भाई. चलो गाइस वेट करते हैं और तो क्या कर सकते हैं. अगर हम टीम 17 की बात करें तो टांडव के प्लेयर्स हमें देखने को मिल रहे हैं. उनसे हमें देखने को मिल रहा है फिलहाल के लिए 8-bit मांबा देन स्कैम विजेता देन डेविल एंड कुशी इज गोइंग टू बी द 4 प्लेयर्स फ्रॉम टीम टांडव एट दिस मोमेंट. टीम ईपीएम की बात करनी जाए तो शुभम टैंगो समीन एंड अरबाज इज गोइंग टू बी द 4 प्लेयर्स स्टैंडिंग फ्रॉम ईपीएम एट दिस मोमेंट. 25 की बात करनी जाए तो लास्ट की तरफ से हमें देखने को मिल रहा है 4 प्लेयर जिनका नाम है पेगासस सागर का 98 एंड स्टार्क इज गोइंग टू बी द 4 प्लेयर फ्रॉम टीम लास एट दिस मोमेंट. अगर हम टीम ईपीएम के पास जाते हैं तो ईपीएम के शुभम के पास हमें देखने को मिल रही है शॉट गन एज वेल एज डीपी 47 हमें देखने को मिल रही है. लेट्स सी क्या होता है किस तरीके से यहाँ पे मैचेस हमें कंटिन्यू करते हुए दिखाई देते हैं. स्कारल के साथ में यहाँ पे एक्सचेंज कर लेंगे. एंड फिलहाल के लिए अगर हम बात करने जाए तो टीम 19 के पास में फिलहाल के लिए अच्छी लूट देखने को मिल रही है. बैरल है उनके हाथ में, मिनी 14 भी आ चुकी है उनके साथ में. दैट मीन्स काफी अच्छी लूट के साथ है इजिली यहाँ पे फाइट कंटिन्यू करते हुए भी हमें दिख सकते हैं. टीम 25 की बात करें तो काफी पास में हमें नजर आ रहे हैं उनके टीम 25. डीपी उनके हाथ में है, देखते हैं क्या कर पाते हैं, क्या कमाल करते हुए हमें दिखाई देते हैं डीपी की मदद से. अगर हम पेगासस की बात करने जाए तो उसी उनके हाथ में है द वन ऑफ द मोस्ट मोस्ट
पावरफुल वेपन इन क्लोज रेंज। एंड बात करने जाए तो ओमेगा ध्रुव हमें देखने को मिलेंगे फ्रॉम स्लॉट 18, जिन्होंने डेफिनेटली एक प्लेयर को यहाँ पे नॉक करा है। सो लेट्स क्विकली गो टू हिम, देखते हैं कि 4 ECX डेथ के प्लेयर्स यहाँ पे क्या कर रहे हैं, क्योंकि काफी कमाल स्क्वाड है। 2 चिकंडे ने ऑलरेडी ले चुके हैं, डोमिनेटिंग स्क्वाड फिलहाल के लिए बन के बैठे हैं। देखते हैं अगर पाते इस वक्त पोचिंग के एरियाज में। जॉर्ड आईजीएल यहाँ पे नॉक है, उनको यहाँ पे रिवाइव कर दिया जाएगा। ब्राउनी भी हमें यहाँ पे 1 HP देखने को मिल रहे हैं। देखते हैं अगर बात है अभी यहाँ पे अयाम की बात करें जाए तो अयाम के पास में हमें M16 देखने को मिल रही है। बिचारे के बाद में क्लोज रेंज के लिए कोई अच्छी गन नहीं है। कार्टून की बात करें तो कार्टून यहाँ पे नॉक कर देंगे टीम 18 के दो प्लेयर्स को। एंड बाय बाय बॉयज, गुड टू बी द लास्ट स्टैंडिंग फ्रॉम टीम 18 एट दिस मोमेंट। अपने टीममेट्स को रिवाइव करने की कोशिश कर रहे हैं, देखते हैं क्या रिवाइव अच्छे से कर पाएंगे या नहीं। इज गोइंग टू बी द रियली रियली बिग क्वेश्चन। काफी कमाल प्लेयर है, काफी कमाल यहाँ पे खेले भी है, अपनी टीम को काफी अच्छी सिचुएशन से बचाया भी है, काफी मुश्किल सिचुएशन से बचाया भी है। देखते हैं कि अभी भी वो कर पाएंगे या नहीं। बाइजन मारने की यहाँ पे कोशिश कर रहे हैं, फिर से नॉकआउट कर दिया गया है स्वैंकी को। ओके, बिना धोबी को फिर से नॉकआउट कर दिया गया है, स्वैंकी भी अभी तक यहाँ पे नॉकआउट है। अगर उनकी बात करते हैं तो वैसे भी बेयर एंडेड है, अगर बच भी जाते हैं तो काफी कुछ कर नहीं पाएंगे इनकी टीम के लिए, अपनी टीम के लिए। देखते हैं कर पाते हैं। अभी विनोद को यहाँ पे रिवाइव मिल चुका है, विनोद यहाँ पे अब फिर से विनोद फिनिश बॉय, फिर से फिनिश। भाई सारी टीम्स भड़क गई है भाई, तुम 2 चिकन लेके कैसे गए? हाओ हाओ, कैसे ऐसा कैसे हो सकता है? सारी टीम मिलके मार रही है भाई, फिनिश आउट ही क्या डाला भाई साहब। TF ओपी अवार्ड जॉर्ड आईजीएल देखने को मिल रहे, कार्टून अयाम एंड ब्राउनी ने तो भाई कमाल ही कर डाला। 0 किल के साथ है, लेकिन फिर भी भाई अपनी टीम को अच्छा सपोर्ट दिया। एंड अब 4 किल खाते में आ चुके हैं TF के, 3 किल जिसमें से कार्टून के है एंड 1 किल हमें अयाम का भी देखने को मिल रहा है। तो काफी कमाल खेले यहाँ पे टीम TF के प्लेयर्स। अगर उससे पहले उसके बाद अगर हम बात करने चाहे तो टीम 25 वर्सेस टीम 19 हमें देखने को मिल रहा है। एंड टीम 19 के पास अगर हम जाते हैं तो दे आर प्लेइंग एब्सोल्युटली ग्रेट एट दिस मोमेंट। दो प्लेयर यहाँ पे हमें बम बोल सकते हैं 50 HP पे हमें देखने को मिल रहा है, जिसमें से एक होंगे अगो एज वेल एज समीन इज गोइंग टू बी द सेकंड प्लेयर, ही इज ऑन 50 HP एट दिस मोमेंट। एंड टीम लास्ट की बात करने जाए तो कार 98 हमें देखने को मिल रहा है, पेगासस एज वेल एज सागर, पेगासस यहाँ पे नॉक है, सागर हमें देखने को मिल रहा है, स्टार यहाँ पे फिनिश आउट हो चुके हैं। सो यहाँ पे 2 प्लेयर फिनिश आउट है, 1 प्लेयर यहाँ पे फिनिश आउट है, 1 प्लेयर यहाँ पे नॉक है, तो लास्ट कैन भी फिनिश आउट क्योंकि 2 vs 4 की सिनेरियो यहाँ पे बन चुका है। ग्रेनेड आया है कार 98 की तरफ में, अगर ये ग्रेनेड थोड़ा सा अगर ये ग्रेनेड उनके करीब गिरता तो ये भी नॉकआउट होते और फिर सारी की सारी जिम्मेदारी आ जाती सागर के ऊपर। अगर हम कार 98 की बात करें तो M4 हमें उनके हाथ में देखने को मिल रही है, फिर फ्री फायर करने की कोशिश कर रहे हैं, अनफॉर्चुनेटली किसी को भी यहाँ पे नॉकआउट नहीं कर पाएंगे। कार 98 हो जाएंगे यहाँ पे नॉक एंड अब सारी दामोदरी आ चुकी है सागर के हाथ में। देखते हैं सागर अब क्या कर पाते अपनी टीम के लिए। M4 हमें इनके पास भी देखने को मिल रही है एंड ये क्या व्यू हो रहा है मेरे को नहीं पता, पबजी कब गांजा खाना बंद करेगा नहीं पता। अगर हम बात करने जाए तो टीम 19 के प्लेयर्स भी हमें देखने को मिल रहे हैं, जो है हमारे एक शुभम एज वेल एज हमें देखने को मिल रहा है EPM। तो EPM की बात करें तो ग्रेनेड करने की फिलहाल कोशिश कर रहे हैं, लास्ट की तरफ में सागर की तरफ ग्रेनेड करा है, काफी अच्छा ग्रेनेड था लेकिन थोड़ा सा अंदर नहीं जा पाएगा जिसकी वजह से यहाँ पे बच जाएंगे सागर। टीम 17 की बात करें तो उनके पास में मौका है कि वो आके थर्ड पार्टी कर सके एंड आ भी गए, मेरी बात सुन ली उन्होंने। टीम 19 के सैमुएल को यहाँ पे नॉक आउट कर दिया गया है डेविल की तरफ से, डेविल उनको फिनिश आउट करने के भी कोई चांस नहीं छोड़ेंगे। ग्रेनेड करने की कोशिश कर रहे, अगर एक ग्रेनेड कनेक्ट होता है तो सैमुएल विल बी नॉक आउट एज वेल एज यहाँ पे शुभम भी नॉकआउट होते हुए दिख सकते हैं। काफी अच्छा डैमेज दिया है, और ग्रेनेड करने की कोशिश कर रहे, ग्रेनेड दिया है, रिवाइव आउट यहाँ पे हो चुके हैं सैमुएल एंड उनको फिर से यहाँ पे नॉकआउट कर दिया जाएगा। एंड डेविल इज प्लेइंग एब्सोल्युटली डेविलिश ओवर हियर। शुभम को स्पॉट कर रहे हैं, उनके फायर भी करा है, प्री फायर देने की कोशिश कर, बट शुभम बेचारे कुछ भी नहीं कर पाएंगे, होल्ड करके रखा है एंड आएंगे एंड यहाँ पे फिनिश हो जाएंगे शुभम। पीक ही क्यों ली मेरे को समझ नहीं आया, पीक नहीं लेते तो शायद से बच भी जाते हैं लेकिन फिनिश आउट हो जाते हैं। EPM की बात करनी जाए तो EPM के प्लेयर्स भी अब थोड़ी मुसीबत हमें फंस चुके, बिकॉज दे आर ऑल्सो ऑन 3-man एडवांटेज एट दिस मोमेंट। एक प्लेयर उनके यहाँ पे उन्होंने गवा दिया है एंड नाउ सारी दामोदरी आ चुकी है हमारे सैमिल के ऊपर। देखते हैं अगर पाते अभी शुभम की बात करता है तो शुभम यहाँ पे रोटेशन लेने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन रोटेशन उनका रोकने के लिए ऑलरेडी टीम 17 के 2 प्लेयर्स आते हुए हमें नजर आ रहे हैं। यहाँ पे स्कॉट करते फायर भी करा, बट शुभम इजीली यहाँ पे नॉक हो सकते थे, टाइम रहते कवर के अंदर चले गए एंड शुभम को पीछे की तरफ से खुशी फिनिश आउट कर देंगी एंड टीम 19 इज ऑल्सो एलिमिनेटेड फ्रॉम द मैच। सो फाइनल सर्वाइवर इन यासना पुलियाना हमें देखने को मिली हमारी टीम, क्या नाम है, टीम तांडव की स्क्वाड एंड
प्रीवियस मैच के चिकन डिनर्स ने काफ़ी अच्छी यहाँ पे टीम 19 को फिनिश आउट करा है, 4 किल अपने खाते में उन्होंने ले भी लिया है, दैट इज़ रियली अमेजिंग। अगर हम यहाँ पे फर्स्ट एयर ड्रॉप की बात करने जाए तो फर्स्ट एयर ड्रॉप में हमें देखने को मिल रही है M2 400 एमओ लेवल 3 वेस्टर्न हेलमेट हमें देखने को मिल रहा है एंड इट इज अ रियली गुड एयर ड्रॉप। अब बीस्ट वेपन आपको इस एयर ड्रॉप में देखने को मिल रहा है, दैट मीन जिस भी प्लेयर के पास ये वेपन रहेगा वो इजीली यहाँ पे किसी भी प्लेयर को नॉकआउट करता हुआ हमें देख सकता है। सॉप बुलेट जब किसी के अंदर जाएगी तो आप सोचिए कि वो कैसे बच सकता है। अगर हम अभी बात किया जाए तो एनिमी के एम्पायर हमें देखने को मिल रहा है जिनके हाथ में स्कार प्लस 4x एंड यहाँ पे स्पॉट उन्होंने कर लिया है टीम 21 के प्लेयर को, गैलेडियस को यहाँ पे स्पॉट कराया, उनकी तरफ फायर करने की भी कोशिश, बट अनफॉर्चुनेटली उनको यहाँ पे नॉक करते हुए दिखाई नहीं देंगे। अगर हम बात किया जाए तो या पैथ को भी यहाँ पे स्पॉट कराया TMT के, उर्दू को भी यहाँ पे स्पॉट करा है उनको, यहाँ पे डेफिनेटली उनके पास में हमें डीपी देखने को मिल रही है, दैट मींस ही कैन टेक सम रियली गुड लॉन्ग रेंज फाइट। यहाँ पे स्पॉट करा एनिमी को, एनिमी के एक और प्लेयर को यहाँ पे स्पॉट करा, जोकर को भी स्पॉट करा उनकी तो फायर कर, बट अनफॉर्चुनेटली शॉट यहाँ पे कनेक्ट नहीं कर पाएंगे। यहाँ पर के पास अगर हम जाते हैं तो बेचारे फंसे हुए पत्थर के पास में, यहाँ पे उनका बचना काफी मुश्किल है, देखते हैं क्या कर पाते हैं। स्मोक कर दिया है, पीछे जाने की कोशिश करेंगे लेकिन यहाँ पे से गोपी उनको नॉकआउट कर देंगे, ऑन द स्पॉट फिनिश आउट करने की भी कोशिश कर रहे हैं, लेट्स सी यहाँ पे फिनिश आउट कर पाएंगे या नहीं, टाइम रहते हैं इस रियली बिग क्वेश्चन। जिसने भी अभी तक लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं करा है मेक श्योर टू लाइक एंड सब्सक्राइब, फटाफट से कर दीजिए लाइक एंड सब्सक्राइब जिसने भी अभी तक नहीं करा है। अगर हम अभी बात किया जाए तो टीम 22 के प्लेयर्स भी हमें देखने को मिल रहा है, TF ब्राउनी आयाम कार्टून एंड जॉर्ड IGL हमें देखने को मिल रहा है फ्रॉम स्लॉट 22, देखते हैं कैसा इनका गेम प्ले जाता है। यहाँ पे ड्रॉप के बाद जा रहे हैं, ड्रॉप इजीली लूटेंगे एज वेल एज। अगर हम यहाँ पे टीम 11 की बात करें जाए तो LF हमें देखने को मिल रहे हैं, VSG एम गॉड वुड एज वेल एज हर्ष इज गोइंग टू बी द फोर्थ प्लेयर फ्रॉम टीम 11 एट दिस मोमेंट, एंड टीम KO की बात करें जाए तो काफी बात में हमें नजर आ रहे हैं, टीम KO के प्लेयर्स एंड ऑन द पोजिशन नियर मिल्टा पावर होल्ड करने की कोशिश कर रहे हैं, लेट्स सी क्या ये उनकी टैक्टिक्स यहाँ पे कामयाब हो पाएगी या नहीं। एनिमी एम्पायर के पास अगर हम जाते हैं तो एनिमी एम्पायर इज प्लेइंग एब्सोल्युटली ग्रेट, एनिमी के स्क्वाड के पास हम फटाफट से जाते हैं, M4 की मदद से काफी अच्छा उन्होंने यहाँ पे नॉकआउट निकाला है, एक स्क्वाड को यहाँ पे फिनिश आउट भी कर देंगे एनिमी के प्लेयर्स एंड दे आर प्लेइंग रियली गुड। एंड जोन की बात करें तो जोन हमारे इस वक्त फॉर्म हो चुका है इन द मिडल एरियाज एंड डेफिनेटली यहाँ पे फेवर करता हूँ मैं, दिखाई दे रहा है ब्रिज को ब्लर के सारा में देखने को मिलेंगे, डीपी की मदद से काफी अच्छा उन्होंने यहाँ पे नॉकआउट निकाला है, सो लेट्स क्विकली गो टू हिम, देखते हैं यहाँ पे क्या कर रहे हैं। ब्लर की स्क्वाड के मेंबर हमें देखने को मिल रहे हैं, डीपी प्लस 3x की मदद से काफी अच्छा नॉक निकाला है, पांडा भी हमें देखने को मिल रहे हैं जिनको यहाँ पे नॉकआउट कर दिया गया है, एल क्राफ्ट के प्लेयर्स ने यहाँ पे नॉकआउट करा है, दे आर प्लेइंग एब्सोल्युटली ग्रेट अपने प्लेयर को बचाने के लिए, लेफ्ट राइट एंड फ्रंट साइड में इजीली यहाँ पे स्मोक करके फिनिश आउट करने की भी यहाँ पे कोशिश करेंगे, लेकिन अगर ब्लर के ऐसा थोड़ा और पीक देंगे तो वो भी शायद यहाँ पे फिनिश आउट हो सकते हैं। पांडा की बात करने जाए तो पांडा पीछे की साइड में अपने अपने आप को रिवाइव देने के लिए बोल रहे हैं कि भाई जल्दी से रिवाइव दो मुझे वरना मैं फिनिश आउट हो जाऊंगा, एंड यहाँ पे शिनचैन को स्पॉट करेंगे तो डीपी का काफी कमाल स्प्रे, हेडशॉट प्लस बॉडी शॉट, भाई क्या ही कमाल स्प्रे दिया है, दैट वाज अ रियली क्लीन स्प्रे फ्रॉम हिम फ्रॉम हिम साइड, देखते हैं क्या कर पाते हैं। अभी यहाँ पे सचिन की बात करने जाए अगर तो सचिन भी हमें नजर आ रहे हैं, लिटरली गो टू हिम एंड जोन के अंदर है फिलहाल के लिए, यहाँ पे आ जाएंगे ब्लर के प्लेयर्स एंड उनको शायद से गाड़ी से निकालते हुए हमें दिख सकते हैं किसी न किसी प्लेयर को। ब्लर की बात करने जाए तो ब्लर एंड UP50 बोथ आर प्लेइंग रियली गुड ओवर हियर, UP50 न्यू हमें देखने को मिलेंगे एज वेल एज KSR पांडा एंड सरकार इज गोइंग टू बी द फोर प्लेयर फ्रॉम UP50 एट दिस मोमेंट, देखते हैं क्या कर पाते हैं, किस तरीके से इनका गेम प्ले यहाँ पे हमें इम्प्लीमेंट होता हुआ दिखाई देता है। सचिन यहाँ पे फायर करने की कोशिश कर रहे हैं एज वेल एज यहाँ पे सचिन शिनचैन को भी रिवाइव करना चाहते हैं, देखते हैं क्या कर पाते हैं या नहीं। अगर यहाँ पे रौनक की बात करने जाए तो रौनक ने एक प्लेयर को यहाँ पे नॉकआउट करा है, सो लेट्स क्विकली गो टू हिम, देखते हैं उनके पॉइंट ऑफ व्यू से कि वो यहाँ पे कैसा खेल रहे हैं। रौनक हमें देखने को मिलेगा फ्रॉम स्लॉट 23, यहाँ पे टैप आउट दे के फिनिश आउट करने की कोशिश कर रहा है RF के प्लेयर को, देखते हैं क्या कर पाते हैं यहाँ पे फिनिश आउट या नहीं। नॉक करा था फिर से रिवाइव हो चुके हैं, यहाँ पे ब्लैक फिर से नॉकआउट हो जाएंगे, गॉड IGL जॉर्ड IGL यहाँ पे फिर से नॉकआउट करेंगे एक प्लेयर का, टीम 21 की बात करें जाए तो TMT हमें देखने को मिल रहा है जो काफी क्लोज में इस वक्त टीम हरामी के, देखते हैं क्या कर पाते हैं अभी यहाँ पे। टीम 21 की बात करें जाए तो दे आर गोइंग टू स्टैंड विद ओनली लास्ट टू प्लेयर, दो प्लेयर उन्होंने यहाँ पे अपने गवा दिया है, 4E Ento एज वेल एज ENR या पेथ SF यहाँ पे फिनिश आउट हो चुके हैं, देखते क्या होता है अभी यहाँ पे। टीम 16 विल बी एलिमिनेटेड फ्रॉम द मैच, अभी तो हमने देखा था अभी तो सर्वाइव कर रहे थे लेकिन टीम RF इज एलिमिनेटेड, ओके नहीं टीम RF अभी जिंदा है, टीम 16 विल बी एलिमिनेटेड एंड टीम RF की अगर हम बात करने जाए तो रोहन ओ भी हमें देखने को मिल रहा है सरप्राइज रेडन एज वेल एज
सी एन ओ पी हमें देखने को मिल रहे हैं फ्रॉम स्लॉट 20। देखते हैं कैसे अपना गेम प्ले यहाँ पे इम्प्लीमेंट कर पाते हैं। टीम 24 की बात करने जाए तो यूडीएफ मोशी हमें देखने को मिल रहा है। यूडीएफ मोशी की बात करने जाए तो मिनी 14 प्लस 8 एक्स हमें उनके पास में देखने को मिल रहा है। दैट मींस लॉन्ग रेंज फाइट काफी अच्छी यहाँ पे लेते हुए हमें दिख सकते हैं। देखते हैं क्या कर पाते हैं अभी यहाँ पे। टीम हरामी के पास अगर हम जाते हैं तो हरामी के प्लेयर्स हमें देखने को मिल रहे हैं। काफी खतरनाक यहाँ पे खेल रहे हैं। उनकी तरफ में फायर भी आ रहे हैं। पंजाबी को यहाँ पे 40 एचपी कर भी दिया गया है। डी भी हमें हाथ में देखने को मिल रही है। नेमेसिस के एंड रॉक बीटीसी की बात करनी चाहे तो मिनी 14 उनके हाथ में है विद 6x। सो 6x की मदद से यहाँ पे किसी न किसी प्लेयर को नॉकआउट करते हमें दिख सकते हैं। रौनक की बात करने जाए तो रौनक अपने आप को यहाँ पे बूस्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। लेट्स सी यहाँ पे बूस्ट कर पाते हैं या नहीं टाइम रहते हैं। UDF की बात करने जाते हैं UDF चाइनीज हमें देखने को मिल रहे हैं। लीडर लेंसर एंड मोशी हमें देखने को मिल रहे हैं फ्रॉम UDF। देखते हैं क्या कर पाते हैं अभी यहाँ पे एंड किस तरीके से उनका यहाँ पे गेम प्ले हमें इम्प्लीमेंट होता हुआ दिखाई देता है। UDF की बात करने जाए तो UDF लीडर गाड़ी लगाएंगे कवर में अपने टीममेट के पास आके M24 निकाल लेंगे हाथ में एंड लीडर का लीडर गेम प्ले हमें यहाँ पे देखने को मिलेगा या नहीं इट्स गोइंग टू बी द रियली बिग क्वेश्चन। देखते हैं क्या कर पाते हैं यहाँ पे या नहीं। अगर हम जोन की बात करें तो जोन हमारे इस सेंटर में फॉर्म है पूरी तरीके से। NTEF के एक प्लेयर हमें यहाँ पे नॉक भी नजर आ रहे हैं एंड एनिमी की स्क्वाड टोटली यहाँ पे रशिंग करने से टकराएंगे नहीं। कम फायर देने की यहाँ पे कोशिश कर रहे हैं टीम TEF के प्लेयर्स अपने प्लेयर को बट अनफॉर्चुनेटली कम फायर देने का कोई मतलब यहाँ पे नहीं बनेगा क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पे एनिमी के प्लेयर्स उनको फिनिश आउट कर देंगे। एंड सिक भी यहाँ पे नॉक है इसलिए उनको यहाँ पे रिवाइव आउट भी मिल जाएगा। एंड एम्पायर की बात करने जाए तो एम्पायर हमें अपने टीममेट से काफी दूर नजर आ रहे हैं अपने टीममेट्स के पास में जाने की कोशिश भी कर रहे हैं। लेट्स सी के यार टाइम जैसे पहुंच पाते हैं इसलिए पहुंच गए हैं। एंड टीम 22 TEF वर्सेस टीम 15 हमें काफी अच्छी फाइट देखने को मिल रही है फिलहाल के लिए। रौनक हमें देखने को मिलेंगे जिन्होंने फिर से M4 की मदद से यहां पे ग्लेडियस को नॉकआउट कर दिया है। एंड रौनक इज प्लेइंग एब्सोल्युटली ग्रेट एट दिस मोमेंट। काफी अच्छी लॉन्ग रेंज फाइट हमें लेते हुए दिखाई दे रहे हैं रौनक फिलहाल के लिए। एंड टीम 7 के प्लेयर्स भी हमें उनके काफी पास में नजर आ रहे हैं। अगर हम ड्रोन व्यू देते हैं उनके पास का सो यू कैन सी के काफी स्क्वाड हमें इस वक्त टीम हरामी के पास में नजर आ रही है। यूपी 50 प्लस हमें यूडीएफ की स्क्वाड भी नजर आ रही है। यूडीएफ के प्लेयर यहाँ पे जाते हुए नजर आ रहे हैं। टीम 7 के प्लेयर्स को भी यहाँ पे स्पॉट करा है। टीम 17 जो हमारे तांडव की स्क्वाड है उनको भी यहाँ पे स्पॉट करा है। रोटेशन देते हुए हमें नजर आ रहे हैं। लेट्स सी क्या होता है यहाँ पे किस तरीके से यहाँ पे फाइट कंटिन्यू कर पाते हैं। टीम 17 की बात करें जाए तो टीम 17 के डेविल हमें देखने को मिल रहे हैं। उनकी गाड़ी का टायर यहाँ पे फोड़ दिया जाएगा। खुशी को यहाँ पे नॉकआउट कर दिया गया है। उनको बचाने के लिए जरूर से यहाँ पे रुकेंगे हमारे तांडव के प्लेयर्स। देखते हैं कर पाते हैं क्या यहाँ पे रिवाइव कर पाते हैं या नहीं। काफी अच्छा स्प्रे आता हुआ हमें दिखा टीम 23 के प्लेयर्स का। रामी के प्लेयर्स ने काफी अच्छा यहाँ पे स्प्रे दिया जिसकी वजह से खुशी को यहाँ पे नॉकआउट भी कर दिया है। UDF की बात करने जाए अगर हम फटाफट से तो UDF के प्लेयर्स भी हमें देखते हैं। अगर हम बात करने जाए तो 7S ने भी अपनी पोजीशंस फिलहाल के लिए तो काफी अच्छी होल्ड करके रखी है इन दी एरियाज ऑफ मिल्टा आई थिंक सो यस मिल्टा एरियाज में अपनी पोजीशन काफी अच्छी होल्ड करके रखी है। देखते हैं कि यही पोजीशन होल्ड करके रख पाते हैं नहीं सारा टाइम तक इज गोइंग टू बी अ रियली बिग क्वेश्चन। एटम लेजेंड की एग्जाम लेजेंड की अगर हम बात करने जाए तो उनके हाथ में हमें फिलहाल के लिए देखने को मिल रही है M4 जिसमें है रेड ग्रिप एंड हाफ ग्रिप है उसमें एंड उजी का कॉम्बो उनके पास में। सो लॉन्ग रेंज वेपन उनके पास काफ़ी अच्छा है एज वेल एज क्लोज रेंज वेपन तो बेस्ट क्लोज रेंज वेपन उनके पास में हमें देखने को मिल ही रहा है। UDF के मोशी हमें देखने को मिलेंगे टीम 24 के प्लेयर जिन्होंने यहाँ पे काफी अच्छा नॉकआउट निकाला है। एंड अगर हम यहाँ पे लेंसर के पास जाते हैं तो लेंसर के पास में भी हमें मिनी 14 देखने को मिल रही है। एंड मोशी के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम देखते हैं तो ये भी काफी अच्छा फिलहाल के लिए हमें खेलते हुए दिखाई दे रहे हैं। लेट्स सी क्या कर पाते हैं अभी यहाँ पे। गाइस हमारा टारगेट रहेगा 50 लाइक्स का। फटाफट से कर दीजिए 50 लाइक्स एज वेल एज सब्सक्राइब कर दीजिए जिसने भी नहीं करा है एंड मेक श्योर टू शेयर ऑल्सो जिसने भी अभी तक शेयर नहीं करा है। इसके हम विजेता हमें देखने को मिलेंगे जो यहाँ पे नॉकआउट कर देंगे ब्लास्टर को। KSR भी हमें देखने को मिलेंगे विजेता को उन्होंने यहाँ पे नॉकआउट कर दिया है। सो वी आर सीइंग साइन फाइट बिटवीन टीम ब्लर वर्सेस टीम 14 एट दिस मोमेंट एंड टीम 14 थोड़ी मुसीबतों में हमें फंसती हुई नजर आ रही है। जैनो की स्क्वाड थोड़ी बहुत यहाँ पे मुसीबतों में फंस चुके हैं। देखते हैं क्या यहाँ पे इस मुसीबतों से निकल पाएंगे या नहीं। ब्लर के प्लेयर यहाँ पे स्पष्ट रूप से सार को यहाँ पे थोड़े बहुत शॉट्स भी कनेक्ट करेंगे थोड़ा यहाँ पे डैमेज देंगे। इज ऑन 60 एचपी इस मोमेंट इजीली अपने आप यहाँ पे हील आउट करते हुए भी हमें नजर आएंगे। टीम 20 के पास अगर हम जाते हैं तो LF के प्लेयर्स हमें देखने को मिल रहे हैं। रोहिन ओपी सरप्राइज ओपी रेंडर एज वेल एज एन ओपी हमें देखने को मिल रहा है फ्रॉम स्लॉट 20। लीडर हमें देखने को मिलेंगे जिन्होंने काफी अच्छा यहाँ पे नॉकआउट निकाला है। लेट्स क्विकली गो टू हिम देखते हैं उनके पॉइंट ऑफ व्यू से M24 कैसी चला रहे हैं।
M24 की बात करने जाए तो M24 तो आप लोग जानते ही है, कमाल की स्नाइपर है, बोल्ट एक्शन राइफल काफी कमाल है। अगर आप एक भी हेडशॉट कनेक्ट करते हैं M24 का तो इजीली आप किसी भी प्लेयर को नॉकआउट कर सकते हैं। अगर हम अभी बात करने जाए तो लीडर की बात करें तो लीडर इज एन रियली गुड प्लेयर, काफी अच्छी हमें क्लचेस देखने को मिले आज के दिन पे लीडर की तरफ से। देखते हैं कि इस मैच में भी क्लचेस करते हैं या नहीं। चाइनीज की बात करने जाए तो चाइनीज हमें गाड़ी निकाल रही है, लेंसर के साथ बैठ के निकलने का यहाँ पे प्लान बना लिया है। देखते हैं कि अगर बातें क्योंकि प्री प्लेयर्स की भी हमें यहाँ पे फाइट होती है दिखाई दे रही है अगेंस्ट टीम 13 आई थिंक सो। एंड बात करने जाए तो सिर्फ ओके चारों प्लेयर यहाँ पे अलाइव है, जोकर भी अलाइव है, किंग एज वेल एज रॉक एंड केक बोल्ड बोल्ड के साथ फिर लाइव फोर किंग के फोर एस के प्लेयर को यहाँ पे स्पॉट करा था। WNL को यहाँ पे काफी लो एस पे कर दिया है, एक प्लेयर को यहाँ पे नॉकआउट कर दिया जाएगा। WNL की बात करें जाए तो WNL अपने आप को यहाँ पे इजीली हील आउट कर लेंगे, यहाँ पे स्पॉट कर रहे हैं जोकर को, उनके पास फायर भी कर रहे हैं अनफॉर्चुनेटली, उनको यहाँ पे नॉकआउट नहीं कर पाएंगे, जोकर यहाँ पे बच जाएंगे 5 HP पे। देखते हैं कि यहाँ पे सर्वाइव कर पाते हैं या नहीं। STAT इज एलिमिनेटेड ब्रो, STAT इज एलिमिनेटेड, अपनी तरफ स्मोक करा है और फिर डिस्प्ले कर पाते हैं। ओके गोस उनको ओके जोकर यहाँ पे उनको डीपी की मदद से काफी अच्छा नॉकआउट दे देंगे। नाउ टीम 7S के यहाँ पे मुसीबतें बढ़ चुकी है बिकॉज दे आर लेफ्ट विद ओनली लास्ट टू प्लेयर्स एंड यहाँ पे एक प्लेयर को नॉकआउट कर दिया है ओमेगा ने एंड लास्ट वन प्लेयर स्टैंडिंग फ्रॉम स्लॉट 10। देखते हैं क्या कर पाते हैं यहाँ पे, स्पॉट करा उनको तो उनको भी नॉकआउट कर दिया जाएगा। तो लास्ट प्लेयर अब बचे हुए हैं स्लॉट 10 के जो होंगे हमारे फेथ भी यहाँ पे नॉक है, सब यहाँ पे नॉक है एंड जोकर इज गोइंग टू बी द लास्ट प्लेयर स्टैंडिंग फ्रॉम हिज टीम। डीपी उनके हाथ में हमें देखने को मिल रही है, स्विच कर लेंगे इस कारल पे, देखते हैं कर पाते हैं यहाँ पे कुछ कमाल या नहीं। ओए मेरे को क्लच चाहिए, मेरे को देर से क्लच चाहिए। अपने टीममेट्स की तरफ हमें स्मोक कर दिया है, देखते हैं क्या क्लच कर पाएंगे या नहीं, बहुत बड़े क्वेश्चन है यहाँ पे। स्मोक कर दिया अपने टीममेट को, पीछे बुलाया है बसंते, पीछे आ, इन कुत्ते के सामने मत नाचना, पीछे आ जा, तेरे को रिवाइव दे दूंगा, पीछे बुला लिया रिवाइव देने के लिए, इजी रिवाइव दे देंगे। एंड टीम 21 की बात करें जाए तो TMT हमें देखने को मिल रहा है, TMB उर्दू में कुछ लिखा हुआ है, नाम नहीं पता मेरे को इनका। एज वेल एज ग्लेडियस की अगर हम बात करें जाए तो वो यहाँ पे नॉक है, सो टीम 21 इज गोइंग टू स्टैंड विद ओनली लास्ट वन प्लेयर, देखते क्या कर पाते हैं यहाँ पे। टीम 22 की बात करें जाए तो टीम 23 भी सिर्फ नेमेसिस और पंजाबी के साथ यहाँ पे अलाइव है, देखते क्या कर पाते यहाँ पे ये दोनों ही प्लेयर। एंड हम आ चुके हैं अब हमारे फिफ्थ सर्कल में, आफ्टर 20 मिनट्स वी आर स्टैंडिंग विद 15 टीम नजर, 41 प्लेयर्स आर स्टिल अलाइव इन द मैच। एंड अगर हम टीम 24 के बाद फिर से जाते हैं तो जोन के एज पे अपनी पोजीशन होल्ड करके रखी है एंड ब्लर की टीम के साथ में फाइट ले रहे हैं, ब्लर के पास जाते हैं तो डीपी चला रहे हैं काफी अच्छी। टीम 24 की बात करें तो टीम 24 फंस चुके हैं काफी मुसीबतों में, देखते हैं क्या निकल पाएंगे या नहीं। KD के सारे प्लेयर्स यहाँ पे रिवाइव तो हो जाएंगे लेकिन फेथ बेचारे रह जाएंगे रिवाइव होने से, यहाँ पे फिनिश आउट हो जाएंगे। पावर यहाँ पे प्लेयर को यहाँ पे फिनिश आउट कर दिया जाएगा, नेमेसिस को यहाँ पे फिनिश आउट कर दिया गया है फ्रॉम डार्क किंग एंड डार्क किंग अब जोन के अंदर जाके चैन की सांस लेंगे, अपने आप को हील आउट भी करेंगे। टीम 11 की बात करें तो VSG के एम गॉड हमें देखने को मिल रहे हैं, एम गॉड की तरफ में ऐसा एम लगाया कि एम गॉड भी सोच रहे हैं कि क्या एम लगाया। हर्ष की बात करने जाए तो हर्ष भी हमें देखने को मिल रहा है जिनके हाथ में M4 है, एंड M4 की तो क्या ही बात करने जाए, गॉड वेपन है एंड कमाल का यहाँ पे फाइट लेते हमें दिख सकते हैं। टीम 13 की बात करें जाए तो टीम 13 के जी शॉक हमें देखने को मिल रहा है, अपने टीममेट्स के पास जाने की कोशिश कर ओके टीममेट्स के पास आई एम रियली सॉरी अकेले प्लेयर बचे हुए हैं, कोशिश नहीं कर रहे हैं, स्टिल जिंदा रहेंगे, जिंदा बने रहेंगे, डोंट वरी। हम अगर हम यहाँ पे बात करने जाए तो UP50 के नियो हमें देखने को मिलेंगे, जी शॉक इज ऑन 1 HP, क्या यहाँ पे फिनिश आउट हो पाएंगे या नहीं। आ चुके हैं यहाँ पे उनकी मौत, बहुत आ गई है तेरी, यस मौत आ गई एंड इनको लेके भी चली गई। सो टीम 13 इज ऑल्सो एलिमिनेटेड फ्रॉम द मैच, नाउ वी आर लेफ्ट विद ओनली 12 टीम्स एंड यहाँ पे स्पॉट करा है एल कैप्टन मयंक ने NOP को एंड NOP की बात करने जाए तो ही इज ऑन 50 HP, काफी कमाल एक्यूरेसी हमें उनकी देखने को मिली, LSM मौत हमें देखने को मिली, ये द ओनली प्लेयर स्टैंडिंग फ्रॉम LSM एट दिस मोमेंट, K98 हमें उनके बाद देखने को मिल रही है एंड K98 से काफी कमाल उन्होंने यहाँ पे नॉकआउट भी निकाला है। टीम 6 की बात की जाए तो टीम 6 इज स्टैंडिंग विद ओनली लास्ट 3 प्लेयर्स, क्या कमाल दिखा पाएंगे यहाँ पे थोड़ी देखने वाली बात रहेगी। AK यहाँ पे नॉक है एंड नाउ दे आर स्टैंडिंग विद शिन चैन जो अपनी मम्मी को हमेशा परेशान करते हैं, देन मयंक एंड सचिन इज गोइंग टू बी द 3 प्लेयर्स।
UP50 की बात करें तो काफी स्ट्रॉन्ग पोजीशन पे हमें देखने को मिल रही है फिलहाल के लिए। स्पॉट करें यहाँ पे डिंग 11 के प्लेयर को, एक जगह यहाँ पे नंबर को दे देगा, दूसरे प्लेयर को यहाँ पे फिनिश आउट कर देंगे। तो दो किल अपने खाते में, एक किल अपने खाते में लिया है यहाँ पे नियो ने, एंड दूसरा किल जरूर देंगे एनिमीज यहाँ पे ले लेंगे। देखते हैं अब क्या कर पाते हैं यहाँ पे। पांडा को यहाँ पे रिवाइव करना करने की कोशिश कर रहे हैं फिलहाल के लिए नियो, देखते हैं क्या रिवाइव टाइम रहते कर पाते हैं या नहीं। टीम बीओडीओ की अगर हम बात करने जाते हैं तो बीओडीओ इज गोइंग टू बी द लास्ट टू प्लेयर्स, एंड बात करने जाए तो केडी एंड एग्जिस्ट इज गोइंग टू बी द लास्ट टू प्लेयर्स। टीम 17 जो होंगे हमारे तांडव के प्लेयर एडविन मामा के साथ लाइव है एज वेल है, तो हमें देखने को मिल रहा है विजेता, एंड विजेता की बात करने जाए तो वो यहाँ पे नॉक है, रिवाइव देना चाहते हैं अपने टीममेट को बट काफी दूर है तो अब यहाँ पे रिवाइव नहीं हो पाएंगे। एंड टीम 24 विल बी एलिमिनेटेड फ्रॉम द मैच, यस टीम 24 इज एलिमिनेटेड। एंड टीम 22 की बात करने जाए तो दे आर रिमेनिंग विद ओनली लास्ट टू प्लेयर गॉड जॉर्ड आईजीएल को यहाँ पे रिवाइव कर दिया जाएगा एज वेल एज। अगर हम यहाँ पे टीम 12 की बात करने जाए तो एग्जिस्ट ही बचे हुए हैं एंड दो केडी यहाँ पे बचे हुए हैं, दोनों रेंगते हुए हैं अपने छोटे भाई को भी यहाँ पे रिंगा रहे हैं, देखते हैं क्या कर पाते भी यहाँ पे। इनसेन की बात करने जाए तो इनसेन दो वेब हमें देखने को मिल रहे हैं एंड एक प्लेयर को यहाँ पे नॉक कर दिया जाएगा। शायक के अंदर अपनी पोजीशन होल्ड करने की कोशिश कर रहे हैं, देखते कब तक यहाँ पे सफाई कर पाते हैं। टीम 10 की बात करने जाए तो टीम 10 के हमें सिर्फ और सिर्फ लास्ट प्लेयर यहाँ पे बचते हुए दिखाई दे रहे हैं। ड्रोन व्यू अगर मैं यहाँ पे आपको यहाँ से दिखाता हूँ तो उनके जस्ट ऊपर हमें ब्लर के प्लेयर नजर आ रहे हैं, देखते क्या कर पाते हैं यहाँ पे ब्लर के प्लेयर। ओके यहाँ पे स्पॉट कर दिया KSR को, उनको यहाँ पे नॉकआउट कर दिया है लेकिन ही इज ऑल्सो फिनिश्ड आउट यस ही इज। एंड LSM की बात करें जाए तो LSM बिचारे से वे की प्लेयर के साथ यहाँ पे अलाइव है, देखते हैं कब तक यहाँ पे सर्वाइव कर पाते हैं। एंड काफी अच्छा गेम प्ले हमें LSM के पास से देखने को मिला, अभी तक सर्वाइव करा हुआ है मौत ने अपनी टीम को, दैट इज अ रियली बिग थिंग। अगर हम यहाँ पे टीम 22 की बात करने चाहते हैं तो टीम 22 इज स्टैंडिंग विद कार्टून एज वेल एज जॉर्ड आईजीएल, देखते हैं यहाँ पे क्या कर पाते हैं। 7 किल के साथ में TEF की स्क्वाड रिमेनिंग स्टैंड कर रही है, दैट इज रियली अमेजिंग। एंड गाइस प्लीज मेक श्योर टू लाइक एंड सब्सक्राइब, जिसने भी नहीं करा है मेक श्योर टू लाइक एंड सब्सक्राइब फटाफट से कर दीजिए। एंड नाउ वी आर गोइंग टू रिमेन विद ओनली लास्ट 5 टीम। देन ग्रेनेड करने की कोशिश करी, गलत ग्रेनेड, काफी गलत ग्रेनेड मौत ने करा है, खुद को यहाँ पे मारना चाहते हैं क्या। एलक्राफ्ट की बात करने जाए तो एलक्राफ्ट के पास में मौका है कि वो ये चिकन ले जा सके। एंड ड्रोन व्यू अगर मैं उनके पॉइंट ऑफ व्यू से आप लोगों को दिखाता हूँ तो ड्रोन व्यू तो हमें काफी कमाल का देखने को मिल रहा है, थोड़ा और ऊपर जाने दीजिए। एंड हियर वी गो, ड्रोन व्यू जैसे कि आप लोग देख सकते हैं काफी कमाल हमें फिलहाल के लिए ड्रोन व्यू देखने को मिल रहा है। एंड सरकार इज द लास्ट प्लेयर स्टैंडिंग फ्रॉम यूपी 50 एज वेल एज TEF इज स्टैंडिंग विद टू प्लेयर्स नाउ, दैट मींस इट गोइंग टू बी अ 1v4v2v1 फाइट, देखते हैं कौन सी टीम यहां पे जीत पाती है। एंड टीम 7 के प्लेयर की बात करने जाए तो यूपी 50 के सरकार अभी तक सर्वाइव कर रहे हैं। एंड यहाँ पे LSM के मौत ने यहाँ पे थोड़ा बहुत डैमेज देने की कोशिश करी, डैमेज भी देंगे बट अनफॉर्चुनेटली नॉक करते हुए हमें दिखाई नहीं देंगे। TEF के एक और प्लेयर यहाँ पे फिनिश आउट हो जाएंगे तो जॉर्ड आईजीएल विल बी द ओनली प्लेयर रिमेनिंग। LSM मौत को भी यहाँ पे फिनिश आउट कर दिया जाएगा मयंक की तरफ से, तो नाउ इज गोइंग टू बी अ 1v1v4 फाइट, देखते क्या होता है। सरकार को यहाँ पे फिनिश आउट कर दिया गया है, जॉर्ड के पास अगर हम जाते हैं तो जॉर्ड आखिरी बचे हुए M249 के हाथ में, M249 से कोई कमाल कर पाएंगे या नहीं देखते हैं। एक प्लेयर को नॉक करा है, फिनिश आउट करेंगे भाई, फिनिश आउट करने के लिए गए हैं, दूसरा प्लेयर था इसीलिए उनको फिनिश आउट नॉक कर सकते थे लेकिन उनको फिनिश आउट करना था जिसकी वजह से हमें फिनिश आउट हो चुके हैं वो खुद। सो नाउ टीम एलक्राफ्ट टेकिंग द चिकन डिनर विद अ रियली रियली गुड टोटल, विद अ टोटल ऑफ 12 किल्स के साथ में यहाँ पे चिकन डिनर लिया, दिस इज अ रियली गुड टोटल ऑफ किल्स। सेकंड बैट TEF के प्लेयर्स विद टोटल ऑफ 7 किल्स, थर्ड पे हमें देखने को मिलेंगे यूपी 50 के प्लेयर्स विद अ टोटल ऑफ 10 + 1 = 11 kills. फोर्थ पे हमें देखने को मिलेंगे LSM मौत के प्लेयर्स विद LSM के प्लेयर्स विद 0 kills. फिफ्थ पे हमें देखने को मिल रहे हैं Zeno के प्लेयर्स विद 1 kill. सिक्स्थ पे TO पावर के प्लेयर हमें देखने को मिले, अपना BODO के प्लेयर हमें देखने को मिल रहे हैं विद 3 kills. सेवन पे हमें देखने को मिल रहे हैं RF के प्लेयर्स विद 0 kill. एट्थ पे KO के प्लेयर्स विद टोटल ऑफ 4 kills. नाइन्थ पे 8 बेट मामा एंड हिज टीम विद अ टोटल ऑफ 12 kills. अगेन ओके सो काफी अच्छा हमें मैच देखने को मिला। अगर 10th पोजीशन की टीम की बात करें UDF के प्लेयर हमें देखने को मिलेंगे विद 3 किल्स। सो दिस वाज द टोटल स्टैंडिंग टोटल ओवरऑल ओवरव्यू ऑफ दिस मैच एंड काफी कमाल मैच हमें देखने को मिला। एंड फॉर दैट सेट गाइस मैं निकलता हूं, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग द स्ट्रीम, मिलता हूं मैं आप लोगों से कल विद द फर्स्ट डे ऑफ फाइनल। एंड कल काफी मजा आने वाला है तो सब आना, कहीं मत जाइएगा। एंड मेक श्योर कि आप लोग अपनी टीम को सपोर्ट करने के लिए कल डेफिनेटली आए क्योंकि कल काफ़ी बड़ी नेम की टीम्स भी आने वाली है। सो फॉर दैट सेट गाइस मिलता हूँ हम लोगों से कल एंड थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग एंड मेक श्योर टू लाइक एंड सब्सक्राइब, जिसने भी नहीं करा है मेक श्योर टू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। थैंक यू सो मच कमिंग, टिल देन एंजॉय योर लाइफ, पीस आउट एंड मिलते हैं कल।
thirst. So much it hurts. Listen to my words. Everyone's the worst. That's why I'm immersed in my own universe. And I know it's a curse. Probably put me in a hearse, but I still write a verse. Maybe time will reverse if I put in the work while everything hurts. Take a chance, make a plan. You can do it, yes, you can. Take a stand in your land and command of your brand. The things we keep